أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إليه يرد علم الساعة اسی کی جانب لوٹتا ہے قیامت کا علم, قیامت کا علم اسی کے پاس ہے. وما تخرج من ثمرات من اكمامها وما تحمل من انثى ولا تضع الا بعلمه, اور جو بھی کچھ جو پھلوں کے غلافوں کے اندر ہوتا ہے وہ بھی اس کے علم میں ہے, اور جو کچھ کوئی مادہ وہ اٹھائے ہوئے اپنے پیٹ میں وہ بھی اس کے علم میں ہے, اور جو وہ وضع حمل کرتی ہے وہ بھی اس کے علم میں ہے. یہ بات پھر اب آگے ہم جاری رکھیں گے انشاءاللہ اگلے گھنٹے میں. الیہ یرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من اكمامها وما تحمل من انثى ولا تضع الا بعلمه وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ أَيْنَ شُرَكَائِي قَالُوا آذَنَّاكَ مَا مِنَّا مِنْ شَهِيدٍ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَدْعُونَ مِنْ قَبْلُ وَظَنُّوا مَا لَهُمْ مِنْ مَحِيصٍ. صدق اللہ العظیم. اللہ ہی کے حوالے ہے قیامت کا علم کہ قیامت کب آئے گی. وَمَا تَخْرُجُ مِنْ ثَمَرَاتٍ, اور جو بھی نکلتا ہے میووں میں سے ان کے غلافوں کے اندر سے, وَمَا تَحْمِلُ مِنْ أُنثَى, اور جو بھی کوئی مادہ اٹھاتی ہے اپنے پیٹ میں حمل, ولا تضعو, اور نہ ہی وہ اس کو جنتی ہے, الا بعلم ہی, مگر وہ اللہ کے علم میں ہوتا ہے. اور اس کو صرف انسانوں پر نہ سمجھیے, تو تمام حیوانات کا معاملہ ہے. اسی لیے یہاں پر عورت کا نام نہیں لیا گیا, بلکہ یہ کہ جو بھی ہے, من انثیٰ, جو بھی ہے. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ أَيْنَ شُرَكَائِي, اور جب اس دن کے پکارے گا انہیں کہ کہاں ہے میرے وہ شریک, قَالُوا آذَنَّاكَ مَا مِنَّا مِنْ شَهِيدٍ, تو وہ کہیں گے ہم نے تو آپ سے عرض کر دیا ہے, ہم میں سے کوئی بھی اس کا اقرار نہیں کرتا کہ ہمارا کوئی شریک ہے. یعنی یہ کہ اس وقت وہ بالکل ایسے بے بس ہو جائیں گے کہ وہ نہیں کہہ سکیں گے کہ ہم نے واقعتاً کسی کو سمجھا تھا کہ وہ ہمارا سہارا ہوگا. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَدْعُونَ مِنْ قَبْلُ, اور گم ہو جائیں گے ان سے, ان کے ہاتھوں کے طوطے اڑ جائیں گے جن کو وہ پکارا کرتے تھے اس سے پہلے. وَظَنُّوا مَا لَهُمْ مِنْ مَحِيصٍ, اور انہیں یقین آ جائے گا کہ اب کوئی خلاصی کی کوئی شکل نہیں ہے, یہاں سے نجات پانے کی کوئی صورت نہیں. لا يسأم الانسان من دعاء الخير, انسان نہیں تھکتا ہے خیر مانگتے ہوئے. اگر اس کے پاس دولت ہے اور مانگے گا, اور نعمتیں ہیں اور مانگے گا. وَإِن مَسَّهُ الشَّرُّ, اور اگر کہیں اسے تکلیف پہنچ جائے, فَيَئُوسٌ قَنُوطٌ, تو بالکل مایوس ہو جاتا ہے اور نا امید ہو جاتا ہے. وَلَئِن أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِن بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَسَّتْهُ, اور اگر ہم انہیں اپنی رحمت کا مزہ چکھا دے اس کے بعد کہ اسے کوئی تکلیف پہنچی تھی, لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي, تو وہ کہے گا یہ تو میرا ہے ہی, یہ تو میری اپنی صلاحیت ہے, میں نے اپنے مسائل کو حل کر لیا, میں نے جتنی بھی مشکلات تھیں میں نے بڑے اپنے ناخن تدبیر سے تمام عہدے حل کر لیے. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً, یہ بالکل وہی الفاظ ہیں کہ جو سورہ کہف میں آئے ہیں کہ دو اشخاص کا مکالمہ ہوا تھا. میں نہیں سمجھتا کہ قیامت وغیرہ کوئی قائم ہونے والی شے ہے. وَلَئِن رُجِعْتُ, وہاں رُدِعْتُ ہے یہاں رُجِعْتُ ہے, اور اگر مجھے لوٹا ہی دیا گیا, گویا کہ بالفرض جیسا کہ تم کہتے ہو, اگر واقعتاً ہو ہی گیا, اول تو میرا گمان نہیں ہے, یہ ڈکوسلا تھا معلوم ہوتا ہے مجھے, اگر ہو ہی گیا, إِلَى رَبِّي إِنَّ لِي عِنْدَهُ لَلْحُسْنَى, تو میرے لیے تو پھر وہاں اور اچھائی ہوگی, اس لیے کہ جب یہاں مجھے نوازا ہے اللہ نے, سب کچھ دیا ہے, عزت دی ہے, پیسے دیے ہیں, دولت دی ہے, اولاد دی ہے, تو ظاہر بات ہے کہ میرے اندر کچھ ہے جو اسے پسند آیا ہے, تو یہ کہاں چلا جائے گا, میرے اندر جو خیر ہے, جو میرے اندر اللہ تعالیٰ کی محبوبیت کی کوئی چیز ہے, تو وہ وہاں بھی قائم رہے گی اور اللہ تعالیٰ وہاں بھی مجھے دے گا. فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا, تو پھر ہم پوری طریقے سے جتلا دیں گے ان کافروں کو جو کچھ کے عمل انہوں نے کیے ہوں گے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّن عَذَابٍ غَلِيظٍ, اور انہیں لازماً مزہ چکھائیں گے بہت ہی گاڑھے عذاب کا. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ, اور جب ہم انسان پر نعمتوں کی بارش کر دیتے ہیں تو پھر وہ ذرا اپنا رخ پھیر لیتا ہے اور اپنی جانب ایک جانب کو مڑ جاتا ہے, پہلو موڑ لیتا ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ, اور جب کوئی تکلیف اسے پہنچتی ہے تو بڑی لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُمْ بِهِ, اے نبی سے کہیے کہ ذرا سوچو, تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لو کہ یہ جو میں پیش کر رہا ہوں قرآن, یہ اللہ ہی کی طرف سے ہو, امکان تو ہے نا, 1%, 2%, 3%, کسی درجے میں تو امکان ہے. ثم کفرتم بہی, اور پھر تم نے اس کا کفر کیا. من اضل ممن ہوا فی شقاق بعید, تو کون ہوگا زیادہ بھٹکا ہوا اس سے کہ جو اس طرح کی زدم زدہ کے اندر جا پڑا ہے. یعنی سوچو ذرا, غور کرو,
जैसे इससे पहले आया है कि मैं तुमसे कहता हूं एक एक करके दो दो करके अकेले अकेले दो दो मिलकर गुफ्तगू करो, सोचो समझो कि क्या इस शख्स के अंदर कोई दीवानगी के आसार हैं, कोई इनके अंदर कोई कभी इनकी जिंदगी के अंदर इससे पहले जो 40 बरस इनको तुम्हारे दरमियान बसर की है कभी कोई झूठ बोला है। अब ये आखिरी मरतबा फिर कुरान मजीद का जिक्र आ रहा है और ये सबसे अहम है हमारे इस मौजूदा दौर के लिहाज से। सनुरीहिम आयातना फिल आफाक वफी अनफुसहिम हत्ता यतबैन लहुम अन्नहुल हक। अन करीब हम इन्हें दिखाएंगे अपनी आयात आफाक में भी, ये पूरी कायनात जो है आसमान और जमीन आफाक, वफी अनफुसहिम उनकी अपनी जानों के अंदर भी, हत्ता यतबैन लहुम अन्नहुल हक, यहां तक कि ये बात बिल्कुल वाज़े हो जाएगी उनके लिए, मुबर्रन हो जाएगी कि ये कुरान हक है। इससे इशारा हो रहा है इस मालूमात के एक्सप्लोजन की तरफ के जो आज हो रहा है, और यह कोई ज्यादा पुरानी बात नहीं है, यह ज्यादातर यूं समझिए कि यह साइंस की डेवलपमेंट 200 बरस का है मामला, और इसमें भी जो एक्सप्लोजन हुआ है यह तो हाफ सेंचुरी से ज्यादा का मसला नहीं, इसी के अंदर हुआ है। और असल में आज के दौर में कुरान मजीद के एजाज को साबित करने के लिए कि यह मौजजा है, सबसे अहम पहलू यह है। तो मैंने जो तारुफी गुफ्तगू की थी इस दौरा तर्जुमा कुरान से पहले, तो मैंने अर्ज किया था कि कुरान मजीद के एजाज के पहलू बेशुमार हैं, किस किस पहलू से कुरान मौजूदा है हम उसका एहसास नहीं कर सकते, लेकिन मोटी बात यह समझ लीजिए कि जब कुरान नाजिल हुआ है तो इसका मौजूदा होना सबसे ज्यादा इस एतबार से था कि अपनी अदबियत अपनी फसाहत अपनी बलागत के एतबार से मौजूदा था, और उसी पहलू से चैलेंज किया गया। तुम्हारे यहां शुरा है, तुम्हारे यहां खुतबा है, तुम्हारे यहां अदब का बड़ा जौक है, कोई एक इस जैसी एक सूरत बना कर ले आओ। बाकी ये कि न भी साइंसी मालूमात थी उनके पास, दूसरे ये कि जो फिनोमेना ऑफ द नेचर है कुरान में, आसमान जमीन देखो, अब जाहिर बात है उस वक्त वो आदमी क्या देख रहा था, अपनी नंगी आंख से जो कोई देखता था वही देख रहा था ना, लेकिन आज इंसान देख रहा है टेलीस्कोप की मदद से, आज इंसान देख रहा है माइक्रोस्कोप की मदद से, इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप से आज जो इंसान के मालूमात का जरिया जो है। तो गोया के वो आयात इलाहिया जो कुरान मजीद में जिनके इशारे कर दिए गए, उनको जो 1400 बरस कबल का इंसान देख रहा था और जो उन्हें आज का इंसान देख रहा है, तो जमीन और आसमान का फर्क है। और होते होते ये साबित होता चला जा रहा है कि जो कुछ कुरान मजीद ने कहा था वही हक है। इसमें अगरचे अभी कुछ हिस्से रह गए लेकिन बहुत से पहलू हैं जो वादे हो रहे हैं, और रोजाना कुछ शक्ल ऐसी आती है कि जिससे कि इन साइंसी हकायक से कुरान मजीद का हक होना साबित होता है। लिहाजा आज के दौर में इस काम को बहुत अहमियत हासिल है कि इसके लिए मेहनत की जाए, कोशिश की जाए। अब इत्तेफाक की बात है कि ये काम किया भी हमारे यहाँ, तो बहरहाल जो सबसे बड़ी नुमाया किताब है वो एक फ्रेंच सर्जन ने किया, वो ईमान ले आए मॉरिस बुकाई, लेकिन यह कि किसी मुसलमान को ये तौफीक नहीं हुई कि वो मुताला करता इन साइंसेस का और उनके हवाले से फिर वो कंपेरेटिव स्टडी करता बाइबल और कुरान के माबेन, और फिर कहता और दावे के साथ कह सकता कि साइंसी जो भी इंकशाफात आज तक हुए हैं कुरान का एक हरफ भी गलत साबित नहीं हुआ। हाँ, कुरान मजीद के उन अल्फाज से जो मानी पहले समझे गए थे जबकि मालूमात का दायरा महदूद था वो गलत हो सकते हैं, लेकिन कुरान का लफ्ज गलत साबित नहीं हुआ। आज कुरान का वो लफ्ज ज्यादा उजागर होकर रोशन होकर, जैसा कि मैंने आपसे अर्ज किया अलका, अब अलका कहां से ले आए, अब ये अलका फायदा फुआद फायदा उससे है, तो ये चीजें अब और ज्यादा वाजे होती जा रही है। या तमाम अजराम समाविया का कुल फी फलक यस्महून, जितना आज मालूम है ये पहले तो मालूम नहीं था। कई दौर आए हैं, पहले इंसान समझता था जमीन साकिन है सूरज चलता है, फिर सोचा कि नहीं नहीं ये तो सूरज साकिन है जमीन चलती है, आज हमें मालूम है कुछ है ही नहीं, सुकून हाल है कुदरत के कारखाने में, कोई जर्रा भी जो है अंदर जो एक एटम है वहां भी हरकत है, वो न्यूट्रॉन्स जो है वो किस तरीके से चक्कर लगा रहे हैं बेताबाना, हरकत ही हरकत है। तो इस एतबार से कुरान मजीद जदीद साइंसी इक्तशाफात के जरिए से जिस तरीके से इसके हकायक मुबर्रन हो रहे हैं, इस पर ज्यादा तवज्जो की जरूरत, अलबत्ता इसमें तकल्लुफ करना और जबरदस्ती करना नहीं, जहां वो बात अभी वाज़े नहीं है साफ मान लो, जो भी हम सूरह आल इमरान में पढ़ आए हैं कि ये बात अभी वाज़े नहीं है, लेकिन हमें यकीन है कुल्लु मिन इंद रब्बिना, ये सब अल्लाह की तरफ से है, वक्त आएगा कि साबित हो जाएगा कि जो कुछ कुरान ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे जो हकीकत मुनकशिफ होगी वो ऐन उन अल्फाज में सही सही फिट हो जाएगी, अगरचे अभी हम उसकी वजाहत नहीं समझ सकते। तो जहां तकल्लुफ ना किया जाए, तसन्नो ना किया जाए, खेचतान ना की जाए, ये ना किया जाए, ये बात लोगों ने यह किया है, लेकिन यह कि जहां तक के वो हकायक साबित हो चुके हों
तो उनको बहरहाल इस्तेमाल में लाया जाना चाहिए कि कुरान मजीद की हक्कानियत को उसके जरिए से मुबर्रर किया जाए। अब देखिए ये लफ्ज जो आया है सनुरीहिम, अब सीन जब आता है फेले मुजारे पर तो मुस्तकबिल की बात बन जाता है, मुस्तकबिल में हम दिखाएंगे इन्हें अपनी निशानियां। अब जाहिर बात है साइंस जो है वो स्टडी कर रही है, एक्सप्लोर कर रही है, खला को एक्सप्लोर कर रही है और समुद्रों में एक्सप्लोरेशन हो रही है, आर्कटिक और एंटार्कटिक की एक्सप्लोरेशन, कहां कहां तक इंसान पहुंचा है, कैसी जान जोखों में डालकर लोगों ने जो है वो चीजें जो है मालूमात का खजाना जमा किया है। सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक, ये बात और मुबर्रन होती जाएगी, मजीद वाज़ेह होती जाएगी, मजीद उजागर होती जाएगी कुरान हक है। अवलम यक्फ़ बिरब्बिक अन्नहु अला कुल्लि शैइन शहीद, क्या काफी नहीं है ये बात के रब के लिए कि वो तो हर चीज पर गवाह है, हर कायनात की हर शय उसकी निगाहों के सामने है। लेकिन आज से 1400 वर्ष पहले वो उन्हीं अल्फाज में उसने बयान किया था जिसे उस वक्त का इंसान समझ सकता, वो बातें आज के हवाले से जो बातें आ रही है वो बयान कर दी जाती है, समझ में किसकी आती है। इन्नहुम फी मिरयतिन मिन लिकाए रब्बिहिम, आगाह हो जा ये लोग अपने रब से मुलाकात के बारे में धोखे में पड़े हुए, शुकूक व शुबहात में पड़े हुए। अला इन्नहु बिकुल्लि शैइन मुहीत, आगाह हो जा वो हर चीज पर मुहीत है, हर चीज का इहाता किए हुए। सूरत शूरा, और ये सूरत जो है अब इन चार सूरतों में यूं समझ लीजिए कि क्लाइमैक्स है, इस मजमून का क्लाइमैक्स नुक्ता उरूज यहां आ रहा है, और वो है इज्तिमाई अमली तौहीद। इंसान जो है एक मुतमद्दिन हैवान है, ये मानते हैं सब लोग, तमद्दुन मिलजुल कर रहता है, उसे इज्तिमाई निज़ाम वजूद में आता है, इज्तिमाई निज़ाम के मुख्तलिफ पहलू हमने शुमार किए हैं, एक माशरती निज़ाम है, उससे भी पहले आयली निज़ाम है, खानदानी निज़ाम है, फिर माशरती निज़ाम है, फिर इक्तिसादी या माशी निज़ाम है, फिर सियासी निज़ाम है। ये तमाम जो निज़ाम है ये जब तक के अल्लाह की हाकमियत के ताबे नहीं होते तो गोया के इज्तिमाई सतह पर तो तौहीद नहीं है, वो तो शिर्क है। फिर अफराद जो है अकेले अकेले उसमें हो सकते हैं, वो वाहिद हों, और वो किस शक्ल में होंगे, जबकि वो तन मन धन इस बातिल और मुशरिकाना निजाम का कदा कमा करके और वहां तौहीद का निजाम कायम करने के लिए लगे हुए हों, उन्होंने उसके अंदर लगा दिए हों, तब तो वो है मुवाहिद, वरना तो वो मुशरिक है। अगर मुशरिकाना निजाम को उन्होंने दिल से तस्लीम कर लिया, उसी मुशरिकाना निजाम में वो अपनी दौड़ धूप कर रहे हैं, पांव फैलाने के लिए, जायदाद बनाने के लिए, अपने कोई प्रोफेशन में शाइन करने के लिए, किसी और मामले में सारी भागदौड़ इसके लिए हो रही है। इसका मतलब यह कि उन्होंने इस निजाम को ज़हनत कबूल कर लिया, तो जिन्होंने इस ताग़ूत को कबूल कर लिया उन्होंने अल्लाह का इनकार किया, चाहे वो नमाजें पढ़ते हो बल्कि तहज्जुद भी पढ़ते हो। तो इकामत दीन की इस्तिलाह इस सूरत में आ रही है, और इकामत दीन के मौजू पर यह कुरान मजीद का ज़रवा सलाम है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, हामीम ऐन सीन काफ, ये वैसे तो दो सूरतों में से एक है जिसमें पांच हरूफ आए हैं, एक हम पढ़ चुके हैं काफ हा या ऐन सौद, लेकिन ये इस एतबार से मुनफरिद है कि हामीम अलैदा और ऐन सीन काफ अलैदा, तो दो आयतें इस सूरह मुबारक की ये मुनफरिद है कि जो हरूफ मुकत्तात पर मुश्तमिल है। मुझे इस सूरह मुबारक से भी जो एक खसूसी मुनासबत है वो मैं अर्ज कर ही दूं कि सबसे ज्यादा तो सूरह हदीद, लेकिन मक्की कुरान में सूरह हदीद का जो मुतवाजिन और उसका जो बदल है वो सूरह शूरा है। जो मकाम सूरह हदीद को हासिल है मदनी कुरान में, वही मकाम सूरह शूरा को हासिल है मक्की कुरान में, और ये भी देख लीजिए कि तकरीबन ये दुगनी है उससे, उसकी आयात है 29, इसकी आयात है 53, और चूंकि मक्की कुरान जो है वो दुगना है मदनी कुरान से अपने हुज्म के एतबार से। कज़ालिक यूही इलैका व इलल लज़ीना मिन क़ब्लिक अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम, कज़ालिक इसी तरह वही करता है अल्लाह ए नबी आपकी तरफ और उन लोगों की तरफ भी करता रहा है जो आपसे पहले थे, वो अल्लाह जो अल अज़ीज़ है अल हकीम है। अब ये कज़ालिक किस चीज की तरफ इशारा हो रहा है, एक तो यह कि जो भी लोग थे उस वक्त उनके सामने था कि जिस तरीके से हुजूर कहते थे मुझ पर वही आई है, और एक इस सूरह मुबारक के आखिर में भी आ जाएगा वही की किस्में, जिनका कि मैंने उस तारुफ़ कुरान वाले लेक्चर में जिक्र किया था, तो वहां आगे जाकर आ जाएगा कि वही किस किस तौर से आती है, इंसानों पर आती रही है। तो कज़ालिक का की तशरीह इस सूरत में वहां मिलेगी। लहू माफी समावात व माफी लर्द, उसी का है जो कुछ कहे आसमानों में और जो कुछ कहे जमीन में, वह अलीयुल अज़ीम, और वो बहुत बुलंद वाला है और बहुत असमत वाला है। तकादु समावात या तो फत्तर न मिन फौक हिन्ना,
आसमान करीब है कि ऊपर से फट पड़े, यानी ऊपर उनके इतना बोझ है, इतना वजन है, इतने फरिश्ते हैं। एक हदीस में आता है कि बारिश भर जगह भी खाली नहीं है जहां कोई ना कोई फरिश्ता अल्लाह का या सरबसजूद ना हो या खड़ा ना हो क़याम में अल्लाह ताला के लिए। तो ये कैफियत है वहां पे। वमा यालम जुनूद रब्बिका इल्ला हु, उस जो तेरे रब के जो लश्कर है उन्हें कोई जानता ही नहीं सिवाय खुद उसके। तो वो फट पड़ने के तैयार हैं। बल मलाइका तो ये सब बेहून बेहमद रब्बिहिम, ये सूरह मोमिन में ये बात आ चुकी है कि फरिश्ते जो हैं वो अहले जमीन में से जो अहले ईमान हैं उनके लिए इस्तिग़फ़ार करते रहते हैं। वल मलाइका तो यसब्बिहून बिहम्द रब्बिहिम, वो अपने रब की तस्बीह के साथ हम्द भी करते हैं। यस्तग़फिरून लिमन फिल अर्द, और जमीन वालों के लिए जो जमीन में है अहले ईमान उनके लिए इस्तिग़फ़ार करते रहते हैं। अला इन्नल्लाह हुवल गफूर रहीम, आगाह हो जाओ यकीनन अल्लाह ही गफूर है, अल्लाह ही रहीम है। वल्लज़ीन तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया, और वह हस्तियां कि जिन्हें इन लोगों ने समझ लिया औलिया, हिमायती, मददगार, बचाने वाला, शाफ़े, और उनके जरिए से तकर्रुब हासिल कर लेंगे। अल्लाहु हफीज़ुन अलैहिम, अल्लाह ताला खुद उनका भी निगरान अल्लाह है। वमा अंता अलैहिम बिवकील, और ए नबी आप को उनके जिम्मेदार नहीं है। व कज़ालिका वहिना इलैका, कज़ालिका फिर आ गया, जैसे कज़ालिका पहली आयत में था और ये सातवीं आयत में भी है। इस कज़ालिका का मफहूम आगे जाके वाज़ेह होगा। इसी तरह हमने वही किया है आपकी तरफ है नबी, कुरआनन अरबियन, ये कुरान अरबी, लितुनज़िरा उम्मल कुरा वमन हौलहा, ताकि आप खबरदार कर दें बस्तियों की मां या बस्तियों की जड़, सबसे बड़ी बस्ती, सबसे अहम बस्ती। ये हम पढ़ चुके हैं सूरह कसस की आयत नंबर 59 में आया था, हत्ता नबअसा फी उम्मिहा रसूला, जो भी इलाका है उसकी जो मरकजी बस्ती है हम अजाब नहीं भेजते रहे जब तक कि उसकी मरकजी बस्ती के अंदर रसूल न भेज दें। तो अब ये उम्मुल कुरा है जो मक्के जो अरब के लिए उम्मुल कुरा है, वैसे ये पूरी दुनिया का उम्मुल कुरा है। लेकिन जरा उम्मुल कुरा, अगर हजरत आदम वाकईतन ये बात सही है कि बैतुल्लाह हजरत आदम का बनाया हुआ है, तो मालूम हुआ कि पूरी दुनिया का जो है वाकईतन उम्मुल कुरा फिर यही है। बैतुल अतीक, बहुत पुराना घर, ताकि आप खबरदार करें उम्मुल कुरा के रहने वालों को, अमन हौलहा, और जो उनके इर्द गिर्द हैं। ये मफहूम पहले भी आ चुका है, मैंने अर्ज किया इर्द गिर्द जो है वो तो दायरे खींचते जाइए तो पूरी दुनिया उसमें आ जाएगी। वह तुम जरा यौमल जम गए, और खबरदार करना है उस जमे होने वाले दिन, क्यामत का दिन, ला रहे वफी, जिसमें कोई शक नहीं है, फरीक उनफिल जन्नत, एक ग्रोह होगा जो जन्नत में जाएगा, वह फरीक उनफिल सईर, और एक जमात होगी कि जो जहन्नम में जाएगी। वलौ शाअल्लाहु लजअलहु उम्मतन वाहिदतन, अगर अल्लाह चाहता तो उन्हें एक ही उम्मत बना देता, सभी मोमिन होते। वलाकिन युदखिलु मन यशाउ फी रहमतिही, लेकिन नहीं, ये तो अल्लाह ताला दाखिल करता है जो चाहता है, जो ख्वाहिशमंद होता है, जो उसकी कीमत अदा करने को तैयार है, उसको अपनी रहमत में दाखिल करता है। ये मुफ्त में वो अल्लाह ताला अपनी ये रहमत और अपनी जन्नत जो है मुफ्त में देने को लिए उसने नहीं बनाई है, जो चाहता है इसका इरादा करे फिर उसकी कीमत अदा करे। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना व ज़ालिमून मा लहुम मिन वली वला नसीर, और जो जालिम होंगे, मुशरिक होंगे, काफिर होंगे, उनका फिर ना कोई वली और हिमायती है और ना कोई मददगार है। अभी तख़दु मिन दूनिही औलिया, दोबारा वही बात आई, क्या इन्होंने अल्लाह के सिवा जो है कि अपने और हिमायती इख्तियार कर लिए हैं। फल्लाहु हुवल वलीयो, तो ऐ कम अकलो, अल्लाह ही है वली, एक ही वली है, बस उसको पकड़ो, उसी को अपना वली मानो। अल्लाहु वलीयुल लज़ीना आमनू युख्रिजुहुम मिन ज़ुलुमाति इलन नूर वहुवा युहयिल मौता, वही है कि जो जिंदा करेगा मुर्दों को, वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, और वो हर चीज पर क़ादिर है। وَمَخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ, यहां से अब मजमून शुरू हो रहा है, उसकी तमहीद बन रही है। तुम्हारे माबैन जो भी इख्तलाफ हो उसके फैसले का हक अल्लाह के पास है, हाकिम वो है, उसके लिए है हाकिमियत, सॉवरेंटी बिलोंग्स टू हिम एंड हिम अलोन। सरवरी जेबा फकत उस ज़ात बेहमता को है, हुक्मरान है एक वही, बाकी मुतान आजरी। उसकी हाकिमियत के तहत पूरा निजाम जिंदगी का आ जाएगा, तो उसका नाम है अल्लाह का दीन कायम हो गया, तौहीद बिल फेल इस पूरे निजाम में कायम हो गई, एक अल्लाह की हुकूमत, एक अल्लाह की मर्जी, एक अल्लाह का कानून। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बी अलैहि तवक्कल, तो वो है अल्लाह मेरा रब, उस पर मैंने तवक्कुल किया है, व इलैहि उनीब, और उसी की तरफ मेरा रुजू करना है। फातिरुस समावाति वल अर्ध, वो आसमानों और जमीन का पैदा फरमाने वाला है। जाअला लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा,
उसने तुम्हारी ही नौ से तुम्हारे लिए बीवियां बना दी, जोड़े बना दिए। वह मिनर अनाम अजवाज है, इसी तरह चौपायों में भी हर स्पीशीज के अंदर नर भी है मादा भी है। यदरओ कुंफी, इसी से वो तुम्हारी अफजाइश करता है, अफजाइश नस्ल इसी से तुम्हें फैलाता है। लैस कमिस्ले ही शैयुन, उसकी यूनिक हस्ती उसके मिसाल की सी भी कोई शय नहीं। अब ये क्या करें, एक चीज एब्सोल्यूट निगेशन के लिए हमारे हमारी जबान में कोई उसलूब है ही नहीं, उस जैसी कोई शय नहीं, उसकी सी कोई शय नहीं, उसकी मिसाल किसी भी कोई शय नहीं। अब ये इससे ज्यादा ये और इसके अंदर एम्फेसिस का एब्सोल्यूटली यूनिक, ला मिसला लहू वला मिसाला लहू वला निज़िद्दा लहू वला निद्दा लहू, अब जो भी आप अल्फाज इतने भी जमा करते जाएंगे। वह हुआ समीउल बसीर, और वही है सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ देखने वाला। लहू मकालीदुस समावात वल अर्ध, उसी के लिए है आसमान और जमीन की तमाम कुंजियां। यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशा, वो बिछा देता है और खोल देता है, बस्त वसी कर देता है, कुशादा कर देता है रिज़्क़ को जिसके लिए चाहता है। वह यक़दिर, और जिसके लिए चाहता है माप तोल कर राशनिंग करके देना शुरू कर देता है। इन्नहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और यह भी उसके इल्म पर है कि किसके लिए यह बेहतर है किसके लिए वो बेहतर है, वह हर चीज का जानने वाला है। अब जो आयत आ रही है वो इस सूरह मुबारक का क्लाइमैक्स है, और इस मौजू पर कुरान मजीद का क्लाइमैक्स है इकामत दीन के मौजू पर। शरा लकुम मिनद्दीन, ए मोहम्मद पर ईमान लाने वालों, ए मुसलमानों, तुम्हारे लिए अल्लाह ने दीन में वही शय मुअय्यन की है, मा वस्सा बिही नूहन, जिसकी वसीयत की थी नूह को, वल्लज़ी औहैना इलैक, और जिसकी वही की है हमने ए मोहम्मद आपकी तरफ। क्योंकि पहले खिताब है लकुम, शरा लकुम, यहां उम्मत से खिताब हो रहा है, शरा लकुम, बस सिर्फ फर्ज यह कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू या नहीं आया, ये मक्की सूरतों के मिजाज का तकाजा है कि वह ना आए, लेकिन जमा के सीधे से वाजे कर दिया कि बाकी जगह हम देख रहे हैं कि वाहिद के सीधे में खिताब करके और बिलवास्ता उम्मत, यहां उम्मत से खिताब है। शरा लकुम मिनद्दीन, तुम्हारे लिए दीन में वही शय मुकर्रर की है, मा वस्सा बिही नूहन, जिसकी वसीयत की थी उसने नूह को, वल्लज़ी औहैना इलैक, और जिसको की वही की हमने मोहम्मद आपकी जानिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा, और जिसकी वसीयत हमने की इब्राहिम को और मूसा को और ईसा को, अन अकीमुद्दीन, के दीन को कायम करो। दीन एक तो मालूम हुआ इस आयत से कि दीन सबका एक है, दीन नूह का और हुजूर का और इब्राहिम का और मूसा का ईसा का अलैहि सलातो एक ही है, दीन तो एक ही है। इन हाजी उम्मतों को उम्मतों वाहिदम माना रब को फाबुदून, दीन तो एक ही है, शरीयतें मुख्तलिफ हैं, लेकिन दीन को कायम करो। मूसा के दौर में उन पर यह फर्ज था कि दीन को कायम करो, उसके लिए लड़ो, जाओ जंग करो और उस खत्ता जमीन को हासिल करो जिस पर अल्लाह का दीन कायम कर सको। तो सही सबकी यही थी जद्दोजहद, यही थी तौहीद का वो तकाजा था कि सिर्फ इंफरादी तौर पर, अव्वल तो यह कि सिर्फ अकीदे में नहीं अपने भी अमल में तौहीद जो है कबूल करो और इख्तियार करो, और अमल में भी सिर्फ इंफरादी नहीं, इज्तिमाई तौहीद को बरपा करने के लिए कायम करने की जद्दोजहद करो। अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रकू फी, दीन में तफरके में मुबतला ना हो जाओ। अल्लज़ीन फर्रकू दीनहुम, हम पढ़ चुके हैं दीन को फाड़ देना कि जिंदगी के एक हिस्से में अल्लाह का हुक्म माना जा रहा है, दूसरे हिस्से में किसी और का माना जा रहा है, यह तफरका। या दूसरा तफरका कि आप इख्तलाफ कर सकते हैं कि रफा यदैन ज्यादा साबित है, मैं करता हूं, ठीक राय है कि नहीं, इमाम अबू हनीफा का मौकफ जो है वो ज्यादा सही है, वो नहीं करता, कोई हर्ज नहीं, लेकिन दीन में, दीन एक है, दलील होगी अल्लाह उसके रसूल की, दीन में फर्क नहीं। वो तो चाहे हनफी हैं, मालिकी हैं, शाफी हैं, हम्बली हैं, सलफी हैं, दीन तो सबका एक है इस्लाम। इसी तरह शरीयत मूसवी और भी किसी और की होगी, शरीयत मोहम्मदी, दीन सबका एक, इसमें तफरका नहीं होना चाहिए। दीन को कायम करने की जिद्दोजहद करो, वला ततफर्रकूफी, दीन में तफरका ना हो। यह है वो इकामत दीन की फर्जियत। इसमें चूंकि आम तौर पर तर्जुमा जो है शायद आपके पास भी हो तो कायम रखो दीन को कर दिया गया है, वो भी सही है। दो ही सिचुएशन मुमकिन है, या तो दीन कायम है तो इसे कायम रखो, सही है, खेमा अगर खड़ा है तो खड़ा रखा जाएगा कि आंधी आ रही है तो आप उसकी रस्सियों को पकड़ रहे हैं, उसके बांसों को पकड़कर खड़े हो रहे हैं ताकि खेमा गिर ना जाए, इसको कायम रखो, खेमा गिर गया तो खड़ा करो,
अब असर नौ से आप इलेक्ट करेंगे। तो ये दोनों तर्जुमे बिल्कुल सही है, कायम करो कायम रखो, कायम है तो कायम करो, कायम नहीं है तो रखो, और कायम नहीं है तो कायम करो। अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रकूफी कबर आल मुशरिकीन मा तदऊ इलैह, बहुत भारी है ये मुशरिकीन पर बात जिसकी तरफ ए नबी आप उनको बुला रहे हैं। उन्होंने तो जिंदगी तकसीम की हुई है, जो खुदा का है वो खुदा को दो और जो कैसर का है वो कैसर को दो, हुकूमत का वो हुकूमत को दो और जो मौलवी का है वो मौलवी को दो। अब ये तकसीम है जिस पर दुनिया चल रही है, और इस पर अगर फर्ज कीजिए उलमा भी राजी हो गए ठीक है, हमें हमें तो जो कुछ है वो मिल ही रहा है ना, तो वो तो फिर गोया कि उस दीन की तरफ ही हो गई। जिसने इस तकसीम के ऊपर अपने दिल को मुतमईन कर लिया, जिसने रिकनसाइल कर लिया ज़हनन अपने आप को इस तकसीम के साथ, उसका फिर अल्लाह से कोई ताल्लुक नहीं, चाहे मुश्रिकों को कितना नागवार हो, मुश्रिक तो पसंद नहीं करेगा इसको। अल्लाह यज्तबी इलैहि मन यशा, अल्लाह जिसको चाहता है अपनी तरफ खींच लेता है, वयहदी इलैहि मन युनीब, और जो खुद रुजू करता है उससे वादा है उसका कि हिदायत देगा। ये अल्लाह की शान है, अल्लाह किसी को राह चलते को बुला लेता है। इसको सूफिया कहते हैं सालिक मजजूब और मजजूब सालिक। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो बड़ी मेहनत करते हैं, मुशक्कत करते हैं, सलूक तय कर रहे हैं, रूहानी मंजिलें तय कर रहे हैं, फिर कहीं जाकर वो ऐसी जगह पर पहुंचे कि वो कह सकते हैं कि हाँ आप किसी मकाम पर आ गए हैं, अल्लाह का कोई कुर्ब हासिल हो गया। एक वो होते हैं जिन्हें अल्लाह पहले खींच के अपने करीब कर लेता है पहले, और फिर वो सलूक तय करते हैं। तो कुछ लोग इस किस्म के होते हैं। सिद्दीकीन जो है वो सालिक मजजूब हैं, शुहदा जो है वो मजजूब सालिक है, खींच लिया हजरत उमर को अल्लाह ताला ने, उनके अपने मिजाज की वो कैफियत थी नहीं, उनको बिल्कुल मिजाज ही और था, उनकी दिलचस्पी और थी, वो तो खींच लिया। वह मा तफरको इलामाजा, और इन्होंने तफरका नहीं किया और ये नहीं तकसीम हुए मगर इसके बाद के इनके पास इल्म आ चुका था। अब ये जो इकामत दीन का दावत लेकर हुजूर खड़े हुए, तो एक तो इनके मुखातिबीन मुशरिक थे। फरमाया कि ए मुशरिक, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुशरिकीन के लिए तो है ही बहुत मुश्किल बात कि आपकी बात को कबूल कर सके। कबर अल मुशरिकीन मा तदऊ इलैह, तो बहुत बईद है इससे। अलबत्ता आपको अगर ये ख्याल हो कि ये अहले किताब जो है ये तो वाकिफ है अल्लाह से, किताब से, तौरात से, इंजील से, और ये तो कयामत को भी मानते हैं, फरिश्तों को मानते हैं, सब कुछ मानते हैं, ये तो आसानी से मान लेंगे, ये भी उम्मीद ना रखिए आप। यहां हुजूर को बताया जा रहा है कि आप ऐसी तवक्कुआत ना रखें, इसलिए कि इन लोगों ने तफरका डाला है जबकि इनके पास हक आ चुका था। किस लिए? वमा तफरको इल्ला मिन बाद मा जाहुम इल्म बगयम बैनहुम, ये आपस में जिद्दम जिद्दा है, आपस में कौन ऊपर और कौन नीचे की बहस में ये पड़े हुए हैं, तो ये आपको कैसे ऊपर मान लेंगे? आपका किबला कैसे मान लेंगे? ये एक दूसरे का किबला नहीं मानते, यरूशलम दोनों का किबला है, लेकिन एक ने शर्की कर लिया, एक ने गर्बी कर लिया। जब अहले किताब जो है आपस में झगड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, वह यतलून किताब, और जबकि वो पढ़ रहे हैं एक ही किताब। कालत यहूद लैसत नसारा अला शय, व कालत नसारा लैसत यहूद अला शय, वह यतलून किताब। तो नबी आपको कैसे मान लेंगे? तवक्को ना रखिए, तवक्को अगर होती है इंसान को तो फिर मायूसी होती है। बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट, फिर जो अल्लाह की तरफ से आ गया उसके ऊपर शुक्र अदा की, उम्मीद ना रखिए। उम्मीद ज्यादा रखेंगे तो जल्दी मायूस हो जाएंगे, थक जाएंगे। कबर आल मुशरिकीन, अब ये देखिए इकामत दीन की जिद्दोजहद इतनी मुश्किल शय है कि हुजूर से कहा जा रहा है कि आप जल्दी कामयाबी की तवक्को ना रखें। मुशरिकीन के लिए तो खैर ये बहुत भारी है ही, इन अहले किताब से भी कोई तवक्को ना रखिए। वमा तफर्रको इल्ला मिन बादे मा जाहुमुल इल्म बगयम बैनहुम वलौला कलिमतुन सबकत मिन रब्बिका इला अजलिन मुसम्मा, और अगर वो बात पहले ही से तेरे रब की जानिब से तय न हो चुकी होती कि इनके लिए एक अजल मुसम्मा एक मुअय्यन वक्त है, लकुज़िया बैनहुम, इनके जो इख्तिलाफात हैं उनके फैसले अभी चुका दिए जाते। वइन्ना लज़ीना ऊरिसुल किताब मिन बादिहिम, और जो लोग किताब के वारिस हुए हैं उनके बाद, लफी शक्किम मिन्हु मुरीब, वो धोखे में पड़े हुए हैं, शुकूक व शुभात में मुब्तला हो गए। जब अल्लाह ताला किसी उम्मत को किताब देता है और उस उम्मत के अंदर जो है फिर वहां के नौजवान फर्ज कीजिए तीसरी चौथी पांचवीं नस्ल में आकर देखते हैं कि जो इस किताब के आलिम है, पढ़ने पढ़ाने वाले हैं, आपस में दस्तों गरीबान हैं, लड़ रहे हैं, उनकी जिंदगियों को भी हम देखते हैं तो वो भी उसी तरह के दुनियादार हैं जैसे हम हैं, तो उनका एतमाद किताब पर से उठ जाता है।
क्या हमने तो ये किताब पढ़ी नहीं, इन्होंने तो पढ़ी हुई है, ये तो इस किताब को पिए हुए हैं और फिर इनका किरदार ये है, तो क्या है इस किताब में फिर? जरा नोट कीजिए इसको, वइन्ना लज़ीना ऊरिसु किताब मिन बादिहिम लफी शक्किम मिन्हु मुरीब, उनके अंदर शकूक शुबहात रैब पैदा हो जाते। फलेज़ालिका फदो, तो ऐ नबी आप इसी की दावत देते रहिए देते रहिए। ज़ालिका का इशारा किधर होगा? अन अकीमुद्दीन, इकामत दीन की दावत देते रहिए देते रहिए। वस्तकीम का मामूरता, आपको इकामत दीन का हुक्म दिया गया है, दीन को गालिब करने की जिद्दोजहद के लिए आपको भेजा गया है, आप उसी पर जमे रहिए। नेवर सेटल फॉर एनीथिंग लेस, ये तो चाहेंगे कंप्रोमाइज करना, वद्दू लौ तुदहिनू फयुदहिनून, ये काफिर तो चाहेंगे कि आप जरा नरम पड़े तो वो भी नरम पड़ जाए, लेकिन आप नहीं, आप खड़े रहे। अलहक्कु मिन रब्बिकुम, सूरह कहफ में हम पढ़ चुके हैं, अलहक्कु मिन रब्बिकुम फमन शाअ फलयूमिन वमन शाअ फलयकफुर, ये हक है तुम्हारे रब की तरफ से, जो चाहे पूरे पर ईमान लाए, जो चाहे छोड़ दे, दफा हो जाए। अल्लाह को तुम्हारी जरूरत नहीं है, तुम्हें अल्लाह की जरूरत है। فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ, ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے۔ یہی بات ہے جو پھر آگے سورہ بقرہ میں آئی، آگے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ نازل تو بعد میں ہوگی نا، ابھی پانچ چھ سال کے بعد نازل ہوگی سورہ بقرہ۔ لَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ, اے نبی یہودی اور نصرانی آپ سے راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ ان کی پیروی نہ کریں، وہ تو کہیں گے ہمارے پیچھے چلو، ہماری گدیاں ہیں، ہماری خانقاہیں چلی آ رہی ہیں، ہمارے مدرسے ہیں، ہمارے یہاں پہ یہ جو ہے مسندیں ہیں ہماری، ہمارے پیچھے چلو، ہم تمہارے پیچھے کیوں چلیں؟ بڑی اہم ہیں یہ تین آیتیں، بڑی اہم ہیں، بڑی اہم ہیں۔ شرع لکم من الدین سے شروع ہو کر اور یہ پندرہویں آیت، ان فلذالک فدعو واستقم کما امرت ولا تتبع اہواہم وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِن كِتَابٍ, اور کہہ دیجئے کہ میرا ایمان تو ہے اس کتاب پر جو اللہ نے نازل کی ہے۔ یہ گویا کہ خلاصہ آ گیا یہ سورہ حامیم سجدہ کا، وہ کتاب چھ دفعہ جو کتاب کا ذکر اس میں آیا ہے، اس کی دعوت ہے تو اس کتاب کے ذریعے سے، استقامت ہے تو اس کتاب کو پڑھنے سے استقامت ہوگی۔ اُتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِن كِتَابِ رَبِّكَ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ, وَأُمِرْ تُو لِعَادِلَ بَيْنَكُمْ, اور کہہ دیجئے مجھے حکم ہوا ہے تمہارے مابین عدل قائم کروں، تم مجھے کوئی وائز نہ سمجھو، وائز گو، وائز قصہ گو، وائز کہنے کے لیے آئے، اچھی باتیں کہیں، لوگ بھی گردن جھکا کے سن لیتے ہیں، یہ بھی وائز کہہ کے چلے جائیں گے، کچھ خدمت کر دیں گے ان کی، کچھ پیسے ان کو ہم دے دیں گے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، ایک محفل ہم نے منعقد کر لی، ثواب ہو گیا، باقی نہ وہ کہتے ہیں کہ حرام خوری چھوڑو، نہ ہم نے چھوڑنی ہے، کام وہی کرنا ہم نے جو ہم کر رہے ہیں۔ ہاں مجلس ہم نے کر لی، عید میلاد منا لی ہم نے، اتنا بڑا جلوس کر لیا، اتنے بڑے بڑے علماء آ گئے اس کے اندر، اور بڑا عمدہ ہمارا شو ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو میں وہ نہیں ہوں، حضور نے فرمایا مجھے حکم ہوا ہے عدل قائم کروں، جیسے کہ حضرت ابو بکر نے کہا تھا، لوگوں جب بیعت خلافت ہوئی ہے تم میں سے ہر کمزور میرے نزدیک قوی ہوگا جب تک کہ اسے اس کا حق دلوا نہ دوں، اور ہر قوی ضعیف ہوگا جب تک کہ اسے حق وصول نہ کر لوں۔ عدل کو قائم کرنے کے لیے مجھے بھیجا ہے۔ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ, اللہ ربنا وربکم, ویسے اللہ ہمارا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے, لنا اعمالنا ولکم اعمالکم, ہمارے لیے ہمارے اعمال ہے تمہارے لیے تمہارے اعمال ہے, لا حجت بیننا, آپس میں حجت بازی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں, اللہ یجمع بیننا, اللہ ہمیں جمع کر دے گا, یا تو اس دنیا میں جمع کر دے گا۔ یہ ان لوگوں سے بات کہی جا رہی ہے جو کچھ نسبتاً قریب ہوتے ہیں، وہ کہہ رہے نہیں اس طرح نہ کرو، اس طرح کر لو، مقصد تو تمہارا ٹھیک ہے، طریقہ کار یہ نہیں، یوں کرو۔ کہیے بھائی دیکھیے ہمارے سامنے جو طریقہ کار ہے ہم اس پر کام کر رہے ہیں، ہمیں وہی صحیح معلوم ہو رہا ہے، آپ کو کوئی اور اچھا لگتا ہے آپ اس پر کام کیجیے، اس میں حجت بازی کیا ضرورت ہے؟ آپ بھی مخلص ہیں، ہم بھی مخلص ہیں، مقصد ہمارا ایک ہے، آج نہیں تو کل جمع ہو جائیں گے، یا آپ پر واضح ہو جائے گا کہ ہمارا طریقہ کار غلط تھا، یا ہم پر واضح ہو جائے گا کہ ہم نے جسے صحیح سمجھا تھا وہ غلط تھا، جڑ جائیں گے۔ جب تک آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا طریقہ کار صحیح ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا طریقہ کار صحیح ہے، آپ اس پر عمل کیجئے، ہم اس پر عمل کریں گے۔ اللہ ربنا وربکم لنا اعمالنا ولکم اعمالکم لا حجت بیننا وبینکم اللہ یجمع بیننا, اللہ ہمیں جمع کر دے گا، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں۔ جیسے منا سے چلتے ہیں قافلے، لاکھوں قافلے ہوتے ہیں جو چلتے ہیں،
और वो 8-9-10 सड़कें हैं, सड़कें क्या है, वो सबके सब फुटबॉल के ग्राउंड हैं, चल रहे हैं काफले, लेकिन सब सड़कें जो है वो कन्वर्ज कर रही हैं अरफात पर। जैसे जैसे काफले बढ़ रहे हैं वो सड़कों के माबेन फासले कम हो रहे हैं। तो अगर तो हमारी मंजिल वाकई इकामत दीन है तो चाहे हम उस सड़क से आ रहे हैं चाहे इस सड़क से आ रहे हैं, आगे पहुंच जाएंगे, अल्लाह यजमाउ बैनना, मैदान अरफात में तो हम जमा हो जाएंगे ना। और बिलफर्ज अगर दुनिया में हम जमा ना हुए, इलैहिल मसीर, एक दिन तो आना है ना कयामत का जब अल्लाह की तरफ अल्लाह की अदालत में खड़े होंगे, वहां तो एक जगह होंगे कि नहीं, वहां दूध का दूध पानी का पानी अलहदा हो जाएगा। वल्लज़ीन युहाज्जून फिल्लाह मिन बाद मस्तजीब लहु हुज्जतुहुम दाहिज़तुन इंद रब्बिहिम, और वो लोग जो अल्लाह के बारे में हुज्जतबाजी ही में लगे रहे इसके बाद भी कि बहुत से लोगों ने उसकी दावत पर लब्बैक कह दी है, यानी अस्साबिकून अल्अव्वलून मैदान में आ गए हैं और अब तो इंतजार है कि वल्लज़ीन तबऊहुम बेहसान, अब लोग आए जौक दर जौक आए फौज दर फौज आए, लेकिन जो लोग अब भी खड़े हुए हुज्जतबाजी कर रहे हैं, हुज्जतुहुम दाहिज़तुन इंद रब्बिहिम, उनकी हुज्जतबाजी उनके रब के नजदीक बिल्कुल पसपा है, पादर हवा है, उसकी कोई हैसियत ही नहीं। वअलैहिम ग़ज़बुन, और उन पर अल्लाह का गजब है, वलहुम अज़ाबुन शदीद, और उनके लिए सख्त अज़ाब है। अल्लाहुल्लज़ी अंज़ला अल-किताब बिल्हक़ वल-मीज़ान, ये किताब और मीज़ान एक आयत में जमा या यहां है या सूरह हदीद में है, सूरह हदीद की आयत नंबर 25। لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط, या यहां है, अल्लाह ही है जिसने उतारी है किताब भी हक के साथ और मीजान, मीजान वो निजाम है दीन हक का, किताब ने हक मुकर्रर कर दिया है, मीजान तोड़ कर देती है, फिर अल्लाह ने दीन को मुकर्रर कर दिया, लेकिन दीन का निजाम जब तक नहीं होगा तो दीन के मुताबिक फैसले कैसे होंगे। अल्लाह ने तुम्हें किताब भी दी है और निजाम दिया है, मीजान दी है। वमा युदनी का लाल नसात करीब, क्या पता कि कयामत करीब आई खड़ी हो, और असात से मुराद मेरी कयामत तो मेरी मौत है। तुम अगर उस मीजान को नस्म करने के लिए तन मन धन नहीं लगा रहे हो तो क्या पता मोहलत अमल कल खत्म हो जाए, क्या पता हम में से किसी को कल सुबह का सूरज देखना नसीब ना हो, क्या पता। ताखीर और तावीर में वक्त जाय करना सबसे बड़ी हिमाकत है। यस्ताजिलु बिहल लज़ीन ला यूमिनून बिहा, उस क़यामत के लिए जल्दी मचा रहे हैं वो लोग के जो इस पर ईमान नहीं रखते। वल्लज़ीन आमनु मुशफिकून मिन्हा, जो ईमान रखते हैं वो तो उससे डरते हैं, लर्जा उतरसा रहते हैं, जो सूरह नूर में हमने पढ़ा, यखाफून यौमन ततक़ल्लबु फ़ीहिल क़ुलूबु वल अब्सार, वो लोग तो उस मकाम पर बुलंद पर पहुंचने के बावजूद लर्जा उतरसा रहते हैं उस दिन के ख्याल से जिस दिन अपने परवरदिगार के हुजूर खड़े होना होगा। फल्लज़ीन आमनू मुशफिकून मिन्हा वयअलमून अन अल-हक, वो जानते हैं कि वो हक है आकर रहेगी। अला इन्नल्लज़ीन युमारून फिस्साअति लफी ज़लालिन बईद, आगाह हो जाओ जो लोग क़यामत के बारे में झगड़ते हैं और उसमें शक शुबा करते हैं वो बड़ी दूर की गुमराही में पड़ चुके हैं। अल्लाह लतीफ़ुन बिइबादिही यरज़ुकु मन यशा, अल्लाह बहुत बारीक बीन है अपने बंदों के लिए और वो रिस्क देता है जिसको चाहता है। यानी इकामत दीन की जिद्दोजहद में ये फिक्र ना तुम्हें हो कि क्या खाएंगे क्या पिएंगे। मैं आपको हजरत मसीह का वो कौल भी सुना चुका हूं जो मत्ती की इंजील में है, क्यों फिक्र करते हो क्या खाओगे पियोगे, क्या जंगल की चिड़िया जो है जो ना हल चलाती हैं ना बोती हैं ना काटती हैं लेकिन सुबह को अपने घोंसलों से निकलती हैं और शाम को आसूदा होकर वापस आती हैं, तो वो रब जो इनको खिलाता पिलाता है वो तुम्हें नहीं खिलाएगा, क्यों तशवीश करते हो कि क्या पहनेंगे। जंगल की सोसन को नहीं देखते कि जैसा खूबसूरत लिबास अल्लाह ने उसे दिया है। सुलेमान भी अपनी सारी शान और शौकत के बावजूद वैसी पोशाक नहीं रखता था, तो जो उस घास को ये सब कुछ दे रहा है जो आज है और कल जला दी जाएगी, क्या वो तुम्हें नहीं, तुम्हारा तन नहीं ढकेगा, लेकिन तुम्हें ईमान नहीं है। तो फरमाया अल्लाह लतीफ है अपने बंदों के लिए, एक दफा यकसू होकर फैसला तो करो कि अब अपने आप को वक्फ करना है इस काम के लिए। अल्लाह ताला वहां से रिस्क देगा जहां से तुम्हें गुमान तक नहीं होगा। मन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजन व यरज़ुकहु मिन हैसु ला यहतसिब, लेकिन इसके लिए अल्लाह पर ईमान जरूरी है, तवक्कुल जरूरी है। हाँ थोड़ा सा अल्लाह ताला इम्तहान भी ले लेता है, सख्तियां भी आ जाती हैं, इम्तहान फिर आदमी साबित कर दे कि मैं तो यकसू हूं,
اے اللہ میں نے فیصلہ کر لیا، اللہ پھر راستے کھول دیتا. وہ القوی العزیز، وہ تو بہت قوی ہے، زبردست ہے. اب یہ جو مضمون آگے آ رہا ہے یہ وہ ہے جس کی کلائمیکس ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بنی اسرائیل میں، من کانا یرید العاجل تعجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید. یہاں وہی مضمون مختصر آ رہا ہے. من کانا یرید حرث الآخرت نزد له فی حرثہ، جو شخص کے طالب بن گیا ہو آخرت کی کھیتی کا، ہم اس کی کھیتی میں اضافہ کرتے رہتے ہیں، بڑھوتری ہوتی رہتی ہے. ومن کانا یرید حرث الدنیا، اور جو بن گیا ہے دنیا ہی کی کھیتی کا طالب، نوتی ہی منہا، ہم اس میں سے اسے کچھ دے دیتے ہیں. فما له فی الآخرت من نصیب، پھر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یعلم به اللہ، یہ شرک کے معاملے میں یہ مضمون بہت اہم ہے. ایک تو بار بار آیا ہے کہ نہ اللہ نے کوئی سند اتاری، نہ سلطان اتاری، نہ کسی کتاب میں اس کے لیے کوئی دلیل اتاری، کہیں کچھ ہے ہی نہیں. لیکن یہ بات جو ہے یہ منفرد ہے یہ سورہ مبارکہ اس بات میں، کیا ان کے کوئی ایسے شرکا بھی ہیں کہ جنہوں نے انہیں کوئی دین دیا ہو، کوئی قانون دیا ہو، کوئی نظام دیا ہو. لات عزا منات ہو، بل کوئی انہوں نے تمہیں کتاب دی ہے، کوئی شریعت دی ہے، کوئی نظام دیا. ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یعلم به اللہ، جس کے کہ اللہ نے اذن نہ دیا ہو، حکم نہ دیا ہو. اگر تو واقعی کوئی الہ ہے، کوئی واقعی ہے، تو اسے دینا چاہیے. یہ نظام ہے تمہارے لیے، نظام کے بغیر کیسے الہ ہو گیا. ام لہم شرکا، کیا ان کے کوئی ایسے شرکا ہے، شرعوا لہم من الدین، کہ انہوں نے دین میں کوئی شے ان کے لیے ایسی طے کر دی ہو کہ ما لم یعظم به اللہ، جس کا لیے حکم نہیں دیا اللہ نے. ولولا کلمۃ الفصل لقضی بینہم، اور اگر ایک فیصلے کی بات جو ہے وہ پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی، ان کے درمیان فیصلے کر دیے جاتے. وان الظالمین لہم عذاب الیم، اور ظالموں کے لیے تو بہت دردناک عذاب ہے. تر الظالمین مشفقین مما کسبوا، اب قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے. تم دیکھو گے ان ظالموں کو، مشرکوں کو، کافروں کو، کہ ڈر رہے ہوں گے، کانپ رہے ہوں گے اپنے کرتوتوں کے تصور سے. مما کسبوا، اب اسے تو پتا ہوگا. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، انسان کو تو معلوم ہے اپنی کیفیت، تو معلوم ہے اسے. تو لرزا و ترسا ہوں گے. وہو واقع بہم، اور وہ ان کے اوپر پڑنے والا ہوگا. اب جو بھی انہوں نے کمایا ہے وہ گویا کہ اب ان کے سروں پر ٹوٹنے گرنے والا ہوگا. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے تھے، جنہوں نے ایمان کے تقاضے پورے کیے، عمل صالح کا حق ادا کیا، فی روضات الجنات، وہ جنتوں کے باغات میں ہوں گے. لہم ما یشاؤون عند ربہم، ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا ان کے رب کے پاس، جو کچھ وہ چاہیں گے. ذالک هو الفضل الکبیر، یقین یہ بہت بہت بڑی فضیلت ہے جو انہیں حاصل ہو جائے گی. ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا، یہ ہے وہ انجام نیک جس کی بشارت دے رہا ہے اللہ اپنے ان بندوں کو. الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے. قل لا اسألکم علیہ من اجر، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ، کہہ دیجئے کہ میں تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا، کوئی اجر نہیں مانگتا، کوئی مزدوری نہیں مانگتا، کوئی انعام میں نے کبھی نہیں مانگا. الا المودۃ فی القربیٰ، سوائے قرابت داری کے لحاظ کے. اس آیت کو اہل تشیع نے توڑ بروڑ کر بنا دیا ہے کہ یہاں میں اہل تشیع نے اس کے مفہوم کو توڑ بروڑ کر بہت غلط اس سے نتیجہ نکالا ہے، اور وہ یہ کہ اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تم سے کوئی اجر طلب نہیں کرتا سوائے اس کے کہ میرے قرابت داروں سے محبت کرو. یعنی اور اس میں خاص طور پر چونکہ ان کے لیے جو ہے وہ حضرت علی، حضرت فاطمہ اور حضرات حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، ان کا خاص طور پر یہ کہ ان سے محبت جو ہے یہ مراد ہے یہاں پر. حالانکہ اس کا مفہوم بالکل جدا ہے کہ میں تم سے کوئی اجر تو نہیں مانگتا، لیکن یہ کہ میں تم سے یہ ضرور چاہتا ہوں کہ قرابت کا لحاظ تو کرو. میں آخر تمہارے کنبے کا آدمی ہوں، قبیلے کا آدمی ہوں. تم جو کچھ میرے ساتھ کر رہے ہو، جو عرب کی ایک تہذیب ہے، اس کا ایک کلچر ہے، قرابت کا جو لحاظ ہوتا ہے وہ تو کرو. تمہارا جو طرز عمل ہے اس میں تو گویا کہ تم نے ان ساری ہی جو بھی ہماری روایات میں سے جو اچھی چیزیں تھیں، میری زدم زدہ میں، میرے شقاق میں آ کر تم نے سبھی کو نظر انداز کر دیا ہے.
بس یہ ہے اس کا مفہوم. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربی ومن یقترف حسنۃ نزد له فیہا حسنا. اور جو کوئی بھی کوئی بھلائی کمائے گا تو ہم اس کے لیے اس میں اور بھلائی میں اضافہ کرتے رہیں گے. ان اللہ غفور شکور, یقینا اللہ تعالی غفور ہے اور شکور ہے. ام یقولون افترا علی اللہ کذبا, کیا ان کا یہ خیال ہے کہ یہ قرآن محمد نے خود گھڑ کر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کی طرف منسوب کر دیا ہے. فَإِن يَشَأْ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَىٰ قَلْبِكَ. اب یہاں پہ خطاب حضور سے کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے محمد, اگر ہم چاہیں, اگر اللہ چاہے تو آپ کے قلب کے اوپر مہر کر دے, یعنی پھر یہ کہ یہ جو آپ کے پاس وحی آ رہی ہے وہ وحی نہیں آ سکے گی. یعنی وحی کا آنا جو ہے اس میں آپ کے اختیار کو سرے سے یہ دخل بھی نہیں ہے, کو جائے یہ کہ آپ اس کو بنائیں گھڑیں اور اس کو خود تصنیف کریں, یہ تو بالکل خالصتاً آپ کے لیے وحی شے ہے. اگر ہم چاہیں, اللہ چاہے تو یہ کہ اسی طرح جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل میں آ چکا ہے کہ ہم چاہیں تو لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ, پھر ہم لے جائیں, سلب کر کے لے جائیں آپ سے اس وحی کو اور قرآن مجید آپ کے سینے میں سے ہم سلب کر لیں. اختیار مطلق ہمارا ہے. ان کو بتایا جا رہا ہے کہ اس میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شخصی طور پر کوئی دخل نہیں. وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ, اور اللہ تعالیٰ باطل کو تو محو کر دیتا ہے, مٹا دیتا ہے, اور حق کا حق ہونا اپنی باتوں سے, اپنے کلمات سے ثابت فرما دیتا ہے. بس اس میں وقت لگتا ہے, لیکن یہ کہ بالآخر احقاق حق اور ابطال باطل, یہ الفاظ آئے تھے سورہ انفال میں, اس لیے کہ اس کے بعد جو ہے غزوہ بدر میں وہ احقاق حق اور ابطال باطل کا جو ہے مرحلہ گویا کہ وہ مبرہن ہو گیا, واضح ہو گیا, اور الفرقان فرق کر دیا اس نے حق و باطل کے مابین. انہ علیم بذات الصدور, یقینا وہ واقف ہے اس سے بھی کہ جو سینوں کے اندر پوشیدہ ہے. وہ الذی یقبل التوبۃ عن عبادہ, اور وہی ہے کہ جو اپنے بندوں سے توبہ کو قبول فرماتا ہے. ویعفو عن السیئات, اور ان کی بہت سی برائیوں سے عفو درگزر سے بھی کام لیتا ہے بہت سی برائیوں کے بارے میں. ویعلم ما تفعلون, اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ اس کے علم میں ہے. ویستجیب الذین آمنوا وعملوا الصالحات ویزیدہم من فضلہ, اور جو لوگ ایمان لائے ہوں اور ایمان ان کے ساتھ نیک عمل کر رہے ہوں ان کی وہ دعائیں سنتا ہے, قبول فرماتا ہے, اور انہیں اپنے فضل سے اور دیتا ہے, مزید ان کے اندر ان کے ایمان اور اعمال کے اندر ترقی فرماتا ہے. والکافرون لهم عذاب شدید, اور جہاں تک کافروں کا تعلق ہے ان کے لیے تو پھر بہت سخت سزا ہے. ولو بسط اللہ رزقا لعباده لبغوا فی الارض, اگر اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے زمین میں رزق کو کھول دیا ہوتا, خزانے جو ہے بہت کشادہ کر دیتا, ہر ایک کو بالکل با فراغت ہر وقت بہت سہولت رزق مل رہا ہوتا, تو پھر تو یہ زمین میں اور زیادہ سرکشی کرتے. ابھی ان کا حال یہ ہے کہ محنت کرنی پڑتی ہے, مشقت کرنی پڑتی ہے, تب ان کو دو وقت کی روٹی ملتی ہے, تب تو ان کی سرکشی کا یہ عالم ہے. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ رِزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَٰكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَّا يَشَاءُ, لیکن اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے اندازے کے مطابق جو چاہتا ہے. اِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ, یقیناً وہ اپنے بندوں کے حالات سے باخبر بھی ہے اور دیکھ بھی رہا ہے. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ, اور وہی ہے کہ جو بارش برساتا ہے. مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا, جبکہ وہ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں, یعنی موسم گزر رہا ہے اور بارش نہیں ہوئی ہے تو دلوں کے اوپر جو ہے مایوسی کے سائے گہرے ہوتے جا رہے ہیں, لیکن اچانک پھر اللہ تعالیٰ بارش برسا دیتا ہے. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ, اور بارش کے برسنے سے پھر اس کی رحمت جو ہے وہ پھیل جاتی ہے, عام ہو جاتی ہے, اس کا بستر بچ جاتا ہے. وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ, اور یقیناً وہی ہے کہ جو پشت پناہ ہے, مددگار ہے, حامی ہے, اور اپنی ذات میں ستودہ صفات ہے, اسے کسی حمد کی حاجت نہیں ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اس کی نشانیوں میں سے ہے آسمان اور زمین کی تخلیق. وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِن دَابَّةٍ, اور یہ کہ ان دونوں میں جو اس نے جاندار پھیلا دیے ہیں, ظاہر بات ہے کہ آسمانوں میں فرشتے ہیں, زمین میں آپ کو معلوم ہے حیوانات ہیں, حشرات الارض ہیں, طرح طرح کے جاندار ہیں, اور پھر انسان ہیں. وَهُوَ عَلَى جَمْعِهِمْ اِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ, اور وہ جب بھی چاہے گا ان کو جمع کرنے پر قادر ہے, چاہے وہ پھیل گئے ہیں, پوری زمین میں پھیل گئے ہیں, آسمانوں میں پھیلے ہوئے ہیں, لیکن جب اللہ چاہے گا انہیں جمع کر لے گا. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, اور تم پر جو کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو در حقیقت وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے. وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ, اور بہت سے تمہاری جو خطائیں ہیں ان سے تو اللہ تعالیٰ عفو کرتا رہتا ہے, معاف کرتا رہتا ہے, تمام غلطیوں پر نہیں پکڑتا, البتہ کچھ غلطیوں کے اوپر اس کا خمیازہ کچھ تھوڑا بہت تمہیں اس دنیا میں بھی دکھا دیتا ہے. وَمَا أَنتُم بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ, اور تم اللہ تعالیٰ کو نہ تو زمین کے اندر
हरा सकते हो, शिकस्त दे सकते हो। और गोया कि यहां पर मुखफ्फ मानिए वला फिस समा, जिसका कि इससे पहले आ भी चुका एक मकाम पर, ना आसमान में, यानी यह कि अल्लाह ताला की मशीयत को कोई शख्स जो है उसको शिकस्त नहीं दे सकता, उसकी अपनी तदबीर है, वो फ़ालुल मा युरीद है, जो इरादा कर लेता है कर गुजरता है। वमा लकुम मिन दूनिल्लाह मिन वली वला नसीर, और नहीं है तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई वली और ना मददगार। वमिन आयातिही जवार फिल बहर कल आलाम, और उसी की उसकी निशानियों में से वो जहाज भी हैं जो चलते हैं दरियाओं में और समंदर में, और ऐसे हैं जैसे पहाड़, पहाड़ ऐसे जहाज, बड़े बड़े जहाज। इन यशा युस्किन रीहा, अगर अल्लाह चाहे तो वो हवा को खड़ा कर दे, हवा को साकिन कर दे। इसलिए जाहिर बात है ये बादबानी जहाज होते थे जो चलते थे और हवा ही उन्हें लेकर चलती थी। इन यशा युस्किन रीहा, अगर अल्लाह चाहे तो वो हवा जो है साकिन हो जाए। फयज़लल्ला रवा के दाला गहरी, तो फिर वो खड़े के खड़े रह जाएंगे समंदर की पीठ पर, यानी समंदर के जो है पानी की सतह पर वो खड़े रह जाएंगे। इन नफीजाल कल आयातिन लिकुल सब्बारिन शकूर, यकीनन इसमें निशानियां हैं उन सब लोगों के लिए जो सब्र करने वाले हों और जो शुक्र करने वाले हों। और युबिकुहुन्ना बिमा कसबू, या फिर अल्लाह ताला उनको गर्क कर दे, तबाह कर दे उन जहाजों को उनके गुनाहों की पादाश में। वह याफ़ुअन कसीर, लेकिन अल्लाह ताला बहुत सी गुनाहों से और बहुत सी खताओं और तकसीरात से तो दरगुजर फरमाता रहता है। वह यालमल्लज़ीना युजादिलून फ़ी आयातिना मा लहुम मिन महीस, और ताकि इंसान जान ले कि जो हमारी आयात में जो झगड़ा कर रहे हैं, कठोजतियां कर रहे हैं, कि उनके लिए भागने की कोई जगह नहीं है। ये मज़ामीन जो आए हैं सूरह मुबारका में, वो जो आम मक्की सूरतों के मज़ामीन हैं, वही रद्द व क़दा, वही उनके साथ गुफ्तगू मुशरिकीन के साथ, कुफार के साथ। लेकिन अब इस सूरत का इकामत दीन, जो इसका जो असल जो एक्सिस है, इसका जो अमूद है, उसके एतबार से दूसरा नहायत अहम मकाम अब आ रहा है। आठ आयात हैं। इकामत दीन की जिद्दोजहद करने वालों में क्या औसाफ होने चाहिए, अगर ये औसाफ नहीं होंगे तो वो इकामत दीन की जिद्दोजहद नहीं कर सकेंगे। तो यहां पर नक्शा खींचा जा रहा है उस सीरत का, उस किरदार का, कि जो लोग ये तय कर ले कि इन सलाती व नुसकी व महया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, जो उसूली तौर पर एक अज़्म कर ले कि अब हमें अपनी बेहतरीन तवानाइयां और कुव्वतें सर्व करनी है अल्लाह के दीन को कायम करने के लिए, तो उनके अंदर क्या औसाफ पैदा होने चाहिए। वो जो अल्लामा इकबाल का एक बड़ा सादा सा शेर है, हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकरे खाकी में जहां पैदा करे। तो ये औसाफ अपने अंदर पैदा करो ताकि तुम इकामत दीन की जिद्दोजहद के लिए वाकईतन मौजू हो सको। पहली बात, फमाउती तुम मिन शैइन फमताउल हयातिद दुनिया, जो शय भी तुम्हें दुनिया में दी गई है बस वो दुनिया की जिंदगी के का साजो सामान है, बरतना है। वमा इंदल्लाह खैरुम व अबका, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो खैर है और बाकी रहने वाला है। लिल्लज़ीन आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, उन लोगों के लिए कि जो ईमान रखते हो और अल्लाह पर अपने रब पर तवक्कुल करें। यानी पहली बात यह कि दुनिया और माफिया से उनका कल्बी ताल्लुक जो है वो इस तरह का हो जाए कि उसकी कोई अहमियत और वक्त उनके दिल में न रहे, और उन्हें यकीन हो जाए कि असल में हमारा मतलूब आखिरत है, हमें जो चाहिए वो आखिरत है, और उसकी तलब उनके दिल के अंदर रासिख हो चुकी हो। जब तक ये बेरगबती नहीं होगी दुनिया से, अगर कहीं भी ये दुनिया की मोहब्बत जो है कहीं वो लगी हुई है, फांस आपके दिल में चुभी हुई है, तो हो सकता है कि वो कहीं अड़ंगा लगाएगी और आप जो है अपने ख्याल में तो बड़ी तरक्की कर रहे हैं इकामत दीन की जिद्दोजहद में, लेकिन कहीं वो ऐसी अड़ंगा लगाएगी कि औंधे मुंह नीचे गिरेंगे। पहला फैसला यह है कि आदमी तय कर ले कि मैं तालिब आखिरत हूं या तालिब दुनिया हूं। और नंबर दो ये कि तवक्कुल अल्लाह पर, ये दो एक आयत के अंदर ये दो शर्तें आई। अब आगे चलिए, वल्लज़ीना यज्तनिबून कबायर अल-इस्म वल-फवाहिश, और वो लोग कि जो इज्तनाब करते रहे बड़े बड़े गुनाहों से और बेहयाई के कामों से। जाहिर बात है कि अपनी सीरत को इन चीजों से अगर पाक नहीं करेंगे तो इस कदम में, इस मैदान में आगे नहीं बढ़ सकते। लेकिन यहां दोबारा नोट कर लीजिए कि यही मजमून सूरह निसा में आ चुका है। इन तजतनिबू कबायर मातुल हौनान हो नुकफिर अनकुम सैयातकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा, दूसरी मर्तबा यहां आ गया है। यानी यह कि इकामत दीन के जो जिद्दोजहद करने वाले हों उन्हें कबायर के बारे में असल में ज्यादा हसास होना चाहिए। सगाई के मामले में जिस कदर ज्यादा हसास हम हो गए हैं वो असल में एक बिल्कुल गलत रुख है।
सगाइर के बारे में कम और कबाइर के बारे में हो। असल सगाइर तो आज खुद भी इन्दन हसनात इन्दन सैयात, जो नेकियां हम करते हैं उससे खुद ब खुद भी वो ऐसे सगीरा गुनाह जो है माफ होते चले जाते हैं, लेकिन हो जाता है उल्टा बरक्स हो जाता है मामला कि एक आदमी इन चीजों में तो बहुत ही जुजरस हो जाए और बहुत ही बारीक बीन हो जाए, लेकिन जो जो हजरत मसीह के अल्फाज हैं कि मच्छर तो छानते हो और समोचे ऊंट निकल जाते हो, ये सूरत हाल जो है ये बड़ी ही यूं समझिए कि पैथोलॉजिकल कंडीशन है, ये बीमारी की सूरत है। ये है कि बड़े बड़े गुनाहों से अपने आप को पाक करो और फवाहिश से और बेहयाई से। वहजा मा गजेबू हम यकफरून, और यह कि अगर कभी कहीं गुस्सा आ जाए, जैसा कि हम पढ़ चुके हैं सूरह हामी मसजदा में भी कि वह इम्मा यंदगन्न का मिन शैतान नज़्गुन, वो अगर शैतान की कुछ छूट लगने ही लगे तो फौरन अल्लाह की पनाह तलब करो। वहजा मा गजेबू हम यकफरून, जब उन्हें गुस्सा आता है तो उस गुस्से को ढांप देते हैं, गुस्से को पी जाते हैं। गफर के मानी ढांप देना है, वैसे इसके जो आम तर्जुमा है माफ कर देते हैं, बजाय इसके कि गुस्से में किसी पर हमला करें और किसी से इंतकाम लें, बल्कि उसके अंदर अफ की सूरत हो जब गुस्सा आए। एक है सोच समझ कर कोई इकदाम करना है, कोई आपने चैलेंज करना है किसी बातिल को और उसमें कोई आगे बढ़कर आपको इकदाम करना है, वो और बात है। एक है कि गुस्से में आकर कोई इकदाम किया जाए। वैजा मा गज़बू हुम यग़फ़िरून, तो वो माफ कर देते हैं, या यूं कहिए गुस्से को पी जाते हैं, यानी गुस्से के ऊपर वो पर्दा डाल देते हैं। गफर जो है मिग़फ़र कहलाता है, खौद कि जो सर को ढांप लेता है ताकि तलवार का वार अगर सर पर आए तो सर बच जाए और खौद उसको रोक ले, तो मिग़फ़र, गफर के माने ढांप देना। गुनाह को ढांप लेने वाली शय है अल्लाह की मग़फ़रत। इसी तरीके पर यह कि वह गुस्से को पी जाने वाला, वल काज़िमीन अल-ग़ैज़, यह हम पढ़ चुके हैं सूरह आले इमरान में। नंबर आगे चलिए, वल्लज़ीन इस्तजाबू लिरब्बिहिम, और वो लोग के जिन्होंने अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहा। वह पुकार कौन सी है? इस सूरह मुबारका में अब तक सिर्फ एक फेल अमर आया है जमा के सीगे में, अन अकीमुद्दीन, और एक फेल नहीं आया है जमा के सीगे में, वला ततफर्रकूफी, पूरी सूरत में अब तक नोट कर लीजिएगा जाकर। तो ये पुकार अल्लाह की कौन सी है? अकीमुद्दीन वला ततफर्रकूफी। इसी के लिए कहा था हुजूर से फलेजाले का फद हो, इसी की दावत देते रहिए। आपकी दावत इकामत दीन की दावत हो, या आपकी किसी जुजवी शय के ऊपर आप जो है वो हैमर ना कर रहे हो, किसी जुजवी सी शय को आपने हदफ ना बना लिया हो, असल हदफ इकामत दीन। फलेजाले का फद हो, वस्तकीम कमा उमिरता वला तरतब हवा हो। अब यहां फरमाया वल्लज़ीन इस्तजाबू लिरब्बिहिम, जिन्होंने अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहा, वह अकामुस्सलात, और नमाज कायम की, और वह अम्रुहुम शूरा बैनहुम, चूंकि अब इज्तिमाई जिंदगी है, जमाती जिंदगी है, इसमें मुशावरत का निजाम होना चाहिए कि वो जो फैसले करें, जो कदम उठाएं, वो अब बाहमी मुशावरत से हो। यह भी रूह जब तक कि उस इज्तिमाईत के अंदर नहीं होगी बाहमी मुशावरत की, और यह कि कोई एक शख्स समझे कि बस हर मामले के अंदर मुझे अपनी मर्जी चलानी है, तो जाहिर बात है कि फिर वो काम आगे नहीं चलेगा। हम पढ़ रहे हैं कि हुजूर से यहां तक कहा गया है कि ये जिन सहाबा से खता हुई है, गलती हो गई है, उनको भी आप व शाविर हूं फिल फाफुआन हूं वस्तक फिर लहूम व शाविर हूं फिल, हालांकि उनसे खता हुई है, गलती हुई है, लेकिन फिर भी आप उन्हें अपने मशवरों में शामिल रखिए, इसलिए कि इससे दिलजोई होती है, साथियों के अंदर म्यूचुअल कॉन्सेप्ट डेवलप होता है, एक कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, और वो समझते हैं कि हमारी भी बात सुनी जाती है। और हुजूर ने बसा औकात अपनी राय को पीछे रखकर अपने साथियों की राय के मुताबिक फैसला किया। गज़वा उहद में यही हुआ है, गज़वा बदर में यही हुआ है कि जहां पर आपने कैंप लगाने का फैसला किया था, जब बाद साहबा ने आकर कहा कि हमें अगर इजाजत हो हम अपनी राय दें, और जब उन्होंने कहा कि हमारे ख्याल में वो जगह बेहतर है, आपने कहा ठीक है यहां से कैंप उखाड़ो वहां लगा दो। वह अम्रहुम शूरा बैनहुम वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, एक और शय जो लाजिम है इकामत दीन की जिद्दोजहद में, जहां वक्त लगेगा, जहां आपकी तवानाई सर्फ होगी, उसमें पैसा भी लाजिम दरकार है, वो दावत दीन का काम हो, इकामत दीन की जिद्दोजहद हो। वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, ये इन्फाक का मज़मून आ गया, और जो कुछ के हमने उन्हें दिया है उसमें से वो इन्फाक करते हैं। वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़्यु हुम यंतसिरून, ये वो चीज है जिसके लिए मैंने नोट कराया था कि एक है दावत दीन का मरहला, उस दावत के मरहले में तो सूरत वो बताई गई कि इदफा बिल्लती है अहसन, अगर कोई तुम्हें गाली दे तुम दुआ दो, कोई तुम्हें पत्थर मारे तुम फूल पेश करो, लेकिन इकामत दीन की जिद्दोजहद उसके अंदर आगे चलकर मामला आता है। जैसे किताल का मरहला आ गया तो वहां तो फरमाया कातिलू फी सबीलिल्लाह अल्लज़ीना युकातिलूनकुम, अखरजूहुम मिन हैसु अखरजूकुम, निकालो उन्हें वहां से जहां से उन्होंने तुम्हें निकाला है। यहां आकर मामला क्या है? वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़्युहुम यंतसिरून, और वो लोग के जिन पर अगर कोई ज्यादती की जाती है तो वो बदला लेते हैं। यानी यहां पर अब
तो इसको असल में जद्दोजहद जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसके भी अगर आप दो मराहिल समझेंगे तो एक जो मक्की दौर में वो था, वो दावत का मरहला था, अभी उसमें इकदाम कोई नहीं किया गया, लेकिन जब इकामत दीन के लिए इकदाम शुरू हो जाएगा, आगे बढ़कर बातिल को चैलेंज करेंगे, तो अब वो बात नहीं चल सकती कि माफ कर दिया करें। वहां तो बल्कि ये है कि जो गज़वाए बदर में जो असीर हुए थे उनको भी अगर फिदिया लेकर छोड़ दिया गया तो अल्लाह ताला की तरफ से उस पर भी इजहार नापसंदीदगी हो गया, बल्कि हजरत उमर की राय की जो है गोया के तायद की वही ने कि उनको तो सबको कत्ल किया जाना चाहिए था, और वो हमारे अंदर जो इनके रिश्तेदार हैं करीबी, वो अपने हाथ से खत्म करते, इसलिए कि ये फदिया देकर चले जाएंगे, जाहिर बात है कि अगले साल वही लोग अक्सर व बेशतर आ गए कि नहीं आ गए, वो चढ़ाई करके आ गए ओहद के अंदर, तो इसलिए वहां पर आकर जब इकामत दीन का मरहला जो है इकदाम के मरहले में वो जिद्दोजहद आती है तो उसमें है वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़्युहुम यंतसिरून। ये गोया के इन दोनों मराहिल का आपस का फर्क और तफावत है, इस पर मजीद गुफ्तगू इंशाअल्लाह अगले सेशन में होगी। वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़्युहुम यंतसिरून वजज़ाउ सय्यतिन सय्यतुम मिस्लुहा فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ وَلَمَنْ انْتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ فَأُولَئِكَ مَا عَلَيْهِمْ مِنْ سَبِيلٍ إِنَّمَا السَّبِيلُ عَلَى الَّذِينَ يَظْلِمُونَ النَّاسَ وَيَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। ये मैं पिछली नशस्त में अर्ज कर चुका हूं कि कुरान हकीम में जो सूरतों के उमूद होते हैं, जाहिर बात है कि उस पर तदब्बुर करना पड़ता है कि असल इस सूरह मुबारका का मरकजी मजमून क्या है। बहुत से मजामीन तो किताबन मुतशाबिहन, बहुत से मजामीन जो है मक्की सूरतों के एक दूसरे से मुशाबे हैं, काफ़ी चीज़ें जो हैं दोहरा दोहरा कर आती हैं ज़रा मुख्तलिफ अल्फाज में, मुख्तलिफ असालीब में। तो सूरह शूरा का जो उमूद है वो है इकामत दीन। इसके एतबार से जो अहम तरीन आयात इसकी हैं उनको एक दफ़ा फिर गिन लीजिए। आयत नंबर 10 आई थी, वमख्तलफ तुम फी है बिन शाइन फ़ुक्मुहु इलल्लाह। हाकमियत अल्लाह की है, हुक्म देने का इख्तियार उसका है। ये तकरीबन वही बात हो गई जो सूरह यूसुफ में हम देख चुके हैं। हजरत यूसुफ ने क्या कहा था अपने जेल के साथियों से, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह ज़ालिका दीनुल क़य्यम। ये दीन क़य्यम है कि हाकमियत का इख्तियार अल्लाह के पास है। उसके बाद 13वीं आयत से लेकर वैसे तो 21वीं आयत तक ये 9 आयत का एक मजमून है जो अहम तरीन है, लेकिन इनमें पहली 3 आयतें जो है वो बहुत ही जामे बहुत अहम है, जिसमें से आयत नंबर 13 में आया, अन नकीमुद्दीन वला तफर्रकूफी, दीन कायम करो और दीन के मामले में तफरके में मुब्तला ना हो, और जुजियात में इख्तलाफ हो जाए कोई बात नहीं है, लेकिन दीन जो असल वहदत है और उसकी इकामत की जिद्दोजहद, इसमें तफरका नहीं। फिर इसमें हुजूर को हुक्म कि आप डटे रहिए, इसी बात का हुक्म देते रहिए, और इसमें यह कि इनकी ख्वाहिशात की पैरवी न कीजिए, और अहम तरीन बात आ गई, वह उम्र तो रे आदिला बैनकुम, कह दीजिए कि मैं अदल कायम करने आया हूं, मैं सिर्फ वाज कहने वाला नहीं हूं बल्कि अदल कायम करना यह मेरा फर्ज मनसबी है। फिर इसी सिलसिले की आखिरी आयत जो है 21वीं आयत, उसमें यह अम लहुम शुरका शराउ लहुम मिनद्दीन मालम यादम बिल्ला, क्या इनके शरीकों में कोई ऐसा भी है जिसने दीन दिया हो इनको। असल में तो अल्लाह हुआ जिसने तुम्हें दीन दिया है, दीन हक दिया है, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुम इस्लाम दीना, तुम्हें मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी दिया है। तो ये उसके बाद फिर ये आयात जो हम पढ़ रहे थे कि जो लोग अब इसके लिए कमर कस लें उन्हें देखना चाहिए कि उन्हें अपने अंदर क्या औसाफ पैदा करने हैं। इसमें भी पहली 3 आयतें, वैसे कुल आयतें ये 8 हैं, आयत नंबर 36 से 43 तक, लेकिन ये कि पहली 3 आयतें जो हैं जो हम पढ़ चुके हैं वो बहुत ही जामे हैं। इनमें जो चीजें हम पढ़ चुके हैं वो नोट कर लीजिए। सबसे पहली बात ये कि यह बात पूरी तरह वाज़े हो जाए कि दुनिया और माफिया इनकी कोई वक़्त नहीं है, असल शय वो है जो अल्लाह के पास है। इंसान फैसला कर ले कि मैं तालिब आखरत हूं, दुनिया में रहना है, जिंदा रहना है, उसकी जरूरियात फराहम करनी है, मता है, जरूरत की हद तक जो है उसमें वक्त लगाया जाएगा, लेकिन यह कि असल मतलूब आखरत है।
نمبر دو توکل اس جدوجہد میں صرف اللہ کی ذات پر ہو، اپنے وسائل پر نہیں، اپنی ذہانت پر نہیں، اپنی قوت پر نہیں، اپنی صلاحیت پر نہیں. نمبر تین، جو کبیرہ گناہ ہے ان سے انسان بالکل مجتنب ہو، ان میں سے کسی میں ملوث نہ ہو، فحش سے بالکل اپنے آپ کو پاک رکھے، اور پھر یہ کہ وہ غصے کو اپنے قابو میں رکھے. وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ. اس کے بعد اب وہ اللہ کی اس پکار پر جب لبیک کہتا ہے، اس کے لیے جدوجہد کرنے کے لیے وہ فیصلہ کر لیتا ہے، وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ، اور اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ کی ساتھ ایک قلبی رشتہ قائم رکھنے کے لیے التزام نماز، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، اور پھر مشاورت کا انتظام، اور آخری بات یہ کہ جو کچھ اللہ نے دیا اسے لگا دینا، کھپا دینا، جہاد بالمال. تین آیتوں میں اتنی باتیں ہیں کہ جو سامنے آئی ہیں، اور یہ مکی صورت ہے، یعنی یہ سمجھیے کہ جو کچھ مدنی دور میں آ کر پھر صحابہ کرام کی طرف سے جو چیزیں ظاہر ہوئی ہیں، اس کے لیے گویا کہ یہ ہے تمہید، یہ میدان تیار کیا گیا ہے ان کو، اس کے لیے ذہنن جو ہے پوری طریقے سے تیار کر لیا گیا ہے مکی صورتوں میں. البتہ اب جو پانچ آیتیں ہیں ان میں در حقیقت ایک ہی مضمون آ رہا ہے، جو میں عرض کر چکا ہوں کہ پچھلی صورت جو ہے وہ اس کا مرکزی مضمون تھا دعوت. اس میں تو یہ ہے دعوت کے مرحلے پر تو آپ کو خوش آمد بھی کرنی پڑتی ہے، لوگوں کو جا کر ان کے دروازوں پر دستک دینی پڑے گی، ان کی جلی کٹی باتیں بھی سننی ہوں گی، اور یہ کہ اگر وہ گالیاں دیں تو بھی صبر کرنا ہوگا، وہ اگر کچھ اور آپ پر زیادتی کرے برداشت کرنا ہوگا، وہ معاملہ اور ہے. لیکن اقامت دین کی جد و جہد میں ایک وقت وہ آتا ہے کہ پھر جب ایکٹیو ریزسٹنس ہوتی ہے. وہ پہلا دور ختم ہوا، اب جب آ گیا وہ دور ایکٹیو ریزسٹنس، چیلنج میدان میں آ کر اور باطل کو للکارنا، اب وہاں یہ ہے کہ اب یہ قانون بدل گیا. والذین اذا اصابہم البغی هم ینتصرون، وہ لوگ کہ جن پر اگر کوئی زیادتی ہو وہ بدلہ لیتے ہیں. وجزاء سیئت سیئت مثلها، آپ دیکھیں کس قدر اس میں بظاہر کنٹراسٹ ہے. لا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع بالتی هی احسن، وہاں تو یہ تلقین تھی اور یہاں پر تلقین مختلف ہے. اور یہی دو ادوار ہیں حضور کی سیرت کے. مکے میں حکم یہ تھا کہ تمہارے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو تم نے ہاتھ نہیں اٹھانا، کفو ہے دیا کو. مدینے میں آگے فرمایا گیا کہ لڑو جنگ کرو، اینٹ کا جواب پتھر سے دو، جو زیادتی وہ کریں اتنی زیادتی تم بھی کرنے کا تمہیں حق ہے. وہ اگر بٹا لگاتے ہیں اشعر حرم کی حرمت کو تو تم بھی اب اس وجہ سے رک نہ جاؤ کہ اشعر حرم ہے، ان کو اسی مہینے میں ان کو بھی قتل کرو. یہ ساری چیزیں جو ہیں اب سورہ بقرہ کے اندر پڑھ رہے ہیں. تو یہ انداز جو ہے، یہ دعوت اور اقامت، ان دونوں الفاظ کے حوالے سے اس کو سمجھ لیجئے کہ یہ فرق اور تفاوت ہے. جزاء سیئت سیئت مثلها، اور برائی کا بدلہ ویسی ہی برائی ہے. فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ، ہاں اگر کوئی معاف کر دے اور معاف کرنے میں اصلاح کی صورت نظر آ رہی ہو. یہ معاف کرنا اگر اس اعتبار سے ہو کہ کسی شخص کو معاف کرنے سے توقع ہو کہ وہ صحیح ہو جائے گا، درست اپنے آپ کو کر لے گا، فاجره علی اللہ، تو ایسے شخص کا اجر اللہ کے ذمے ہے. انہ لا یحب الظالمین، اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں بھی، ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، اے ہوش مندو قصاص میں زندگی ہے. ولمن انتصر بعد ظلمہ، اور جو شخص بدلہ لے، انتقام لے اس کے بعد کہ اس پر ظلم کیا گیا، فاولئک ما علیہم من سبیل، تو اس پر کوئی الزام نہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے بھائی تم نے معاف کیوں نہیں کیا، نہیں، اس کا حق ہے. اگر وہ معاف نہیں کرتا وہ بدلہ لے سکتا ہے. والے امانی انتصارا، دیکھیے انداز ہی بالکل مختلف ہے یہ. اور یہی دو مرحلے ہیں، اسی کو پھر ہائی لائٹ کیا ہے پروفیسر منگومری واٹ نے. محمد ایٹ مکہ کچھ اور ہے، محمد ایٹ مدینہ کچھ اور ہے. وہاں صورت یہ تھی کہ کفو ایدیکم، اپنے ہاتھ بندے رکھو. نغمہ ہے بلبل شوریدہ تیرا، خام ابھی اپنے سینے میں اسے اور ذرا تھام ابھی، ایک وقت آئے گا تمہیں اجازت دی جائے گی، تم اپنے پورا انتقام لینا ان سے. جیسا کہ میں نے عرض کیا، جس طرح پھر حضرت بلال نے قتل کیا ہے اپنے اس آقا کو، سابق آقا کو، عبیہ ابن خلق کو، وہ ان کو اس کا حق تھا. وَلَمَنِ انتصر بعد ظلمہ، یہ بالکل اسی طرح کی بات آ گئی جیسے کہ چھٹے پارے کی پہلی آیت تھی. لا یحب اللہ الجہر بالسوء الا من ظلم، اللہ کو کوئی بری بات زبان سے نکالنا بلند آواز سے پسند نہیں ہے، لیکن وہ شخص جس پر ظلم کیا گیا مظلوم ہے وہ اس سے مستثنی رہے گا. وَلَمَنِ انتصر بعد ظلمہ، جو بدلہ لیتا ہے، انتقام لیتا ہے جبکہ اس کے اوپر ظلم کیا گیا، فَأُولَئِكَ مَا عَلَيْهِمْ مِنْ سَبِيلٍ، اس پر کوئی ملامت نہیں ہے، کوئی الزام نہیں. اِنَّمَا السَّبِيلُ عَلَى الَّذِينَ يَظْلِمُونَ النَّاسَ، اصل میں تو الزام ان پر ہے کہ جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، ان کے حقوق تلف کرتے ہیں، انہیں ایکسپلائٹ کرتے ہیں. وَيَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ، اور زمین کے اندر سرکشی کرتے ہیں نا حق.
खुद हाकिम बनते हैं, कौमों को अपना गुलाम बनाते हैं, कौमों का इस्तेसाल करते हैं, उनका खून चूसते हैं, इल्जाम होगा तो उन पर होगा, ना ये कि जो लोग बदला लेते हैं। उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम। अब देखिए अदल और इंसाफ की क्या अहमियत है, और ये मैं नोट कराता आ रहा हूं आपको। सूरह आले इमरान में फरमाया अल्लाह की शान में कायमन बिल किस्त, वो किस्त का कायम करने वाला है। सूरह निसा में फरमाया मुसलमानों से या अय्युहल लज़ीना आमनु कूनु क़वामीना बिल क़िस्त शुहदा लिल्लाह। सूरह मायदा में फिर फरमाया या अय्युहल लज़ीना आमनु कूनु क़वामीना लिल्लाह शुहदा बिल क़िस्त। और उसके बाद अब आप देख रहे हैं इस सूरह मुबारका में हुज़ूर से कहा गया कि कह दीजिए मुझे भेजा गया है अदल कायम करने के लिए, वह उमिरतु लिअदला बैनकुम। और ये है असल जो कि लोगों के हुकूक को गसब करते हैं, उन पर ज़ुल्म ढाते हैं, और ये कि जमीन में सरकशी करते हैं नाहक, उन पर है इल्जाम। वाला मन सबरा उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम, ये वो लोग हैं जिनके लिए अज़ाब अलीम है। वाला मन सबरा व गफरा इन ज़ालिका लमिन अज़्मिल उमूर। हाँ, ये ऐसी कैफियत हो सकती है कोई शख्स सब्र करे और माफ कर दे तो ये बहुत बड़े ऊंचे और बड़ी हिम्मत के कामों में से है, लेकिन ये देख देख कर सिचुएशन के मुताबिक होगा। इसके बाद फिर वही मक्की सूरतों के जो मज़ामीन हैं उसको देखिए। वमन युद्लिल्लाहु फमा लहु मिन वलीय मिन बादिह। और जिसको अल्लाह ताला ने गुमराह कर दिया हो, यानी जिसकी गुमराही पर अल्लाह ताला की तरफ से मोहर लग चुकी है, तो उसके लिए फिर कोई नहीं है इसके बाद, कोई वली कोई नहीं है कि जो उसको हिदायत दे सके। वतरा ज़ालिमीन लम्मा राउल अज़ाब यकूलून हल इला मरद मिन सबील। और तुम देखोगे ज़ालिमों के कि जब वो देखेंगे अज़ाब को तो वो कहेंगे कि कहीं फिर जाने के लिए कोई रास्ता है या नहीं, लौट जाने के लिए दुनिया की तरफ वापस जाने का भी कोई रास्ता है या नहीं। व तराहुम यौरज़ून अलैहा। और जब तुम देखोगे उन्हें कि वो पेश किए जाएंगे अज़ाब के सामने, जहन्नम के सामने खड़े किए जाएंगे, खाशईन मिनज़्ज़ुल, उनकी निगाहें जमीन में गड़ी हुई होंगी उस जिल्लत की वजह से, यन्ज़ुरून मिन तरफिन खफी, अपनी कनखियों से देख रहे होंगे, अपने एक दूसरे से बात करेंगे। वक़ाल अल्लज़ीन आमनु, और अहले ईमान उस वक्त कहेंगे इन्नल खासिरीन अल्लज़ीन खसरू अनफुसहुम अहलीहिम यौमल क़ियामा, वाकईतन तबाह बर्बाद होने वाले तो वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को और अपने अहलो अयाल को क़ियामत के दिन इस खिसारे और इस तबाही में मुब्तला किया। अला इन ज़ालिमीन फ़ी अज़ाबिन मुक़ीम, आगाह हो जाओ कि यकीनन ये ज़ालिम एक मुसलसल अज़ाब में रहेंगे, कायम रहने वाला, दाइम रहने वाला अज़ाब। वमा कान लहुम मिन औलिया यंसुरूनहुम मिन दूनिल्लाह, और इनके कोई मददगार नहीं होंगे कि जो इनकी मदद कर सके अल्लाह के मुकाबले में। वमन युद्लिल्लाहु फमा लहु मिन सबील, और जिसे अल्लाह ताला ने गुमराह कर दिया हो अब उसके लिए कोई रास्ता नहीं। अब फिर दो आयतें बड़ी अजीम आ रही हैं कि जो इकामत दीन से मुतालिक हैं। इस्तजीबू लिरब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला मरद्द लहू मिनल्लाह मा लकुम मिन मलजा यौमइज़िन वमा लकुम मिन नकीर। वही लफ्ज़ इस्तजाबत आ गया, वल्लज़ीना इस्तजाबू लिरब्बिहिम, वहां वो मदह के अंदाज में था जिन लोगों ने अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहा। अब यहां पुकार है, ये सब कुछ तुमने सुन लिया, पढ़ लिया, देख लिया, समझ लिया। इस्तजीबू लिरब्बिकुम, अब अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहो। मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला मरद्द लहू मिनल्लाह, इससे पहले पहले कि अल्लाह के हुक्म से वो दिन आ जाए कि फिर जिसको लौटाया नहीं जा सकेगा। तुम्हारी मौत का वक्त भी आ सकता है, कल आ सकता है। तुमने लंबे चौड़े प्लान बनाए हुए हैं, ये मैं कर लूं, जरा ये कर लूं, इससे फारिग हो जाऊं, इस जिम्मेदारी से निबट लूं, फिर बस अपने आप को फारिग कर दूंगा दीन के लिए। पता नहीं वो वक्त आता है कि नहीं आता, तुम्हारे पास इतनी मोहलत है कि नहीं है। देर मत करो, इस्तजीबू लिरब्बिकुम, अपने रब की। और वो इस्तजावत किस बात की? अकीमुद्दीन वला ततफर्रकू फी, के दीन को कायम करो और इकामत दीन, दीन और इकामत दीन की जिद्दोजहद में इख्तलाफ न करो। इस्तजीबू लिरब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला मरद्द लहू मिनल्लाह मा लकुम मिन मलजा यौमइज़िन, नहीं होगा तुम्हारे लिए उस दिन कोई ठिकाना, कहीं जाए पनाह नहीं मिलेगी। वमा लकुम बिन नकीर, और नहीं होगा तुम्हारे लिए वहां मुनकिर हो जाना, इनकार कर देना, तुम अपनी खताओं से इनकार नहीं कर सकोगे। फइन आरज़ू, अब यहां खिताब है हुजूर से, ए नबी फइन आरज़ू, अगर ये एराज करें, अगर अल्लाह की इस पुकार पर लब्बैक न कहें, अगर इसके लिए कमर न कसें, फमा अरसलना का अलैहिम हफीजा, तो हमने आपको इन पर कोई जिम्मेदार बनाकर नहीं भेजा है, आप इनके ऊपर दारोगा बनाकर नहीं भेजे गए। इन अलैका इल्लल बलाग, नहीं है आप पर मगर साफ साफ पहुंचा देने की जिम्मेदारी। ये हुजूर की तरफ रुख करके फरमाया, व इन्ना इज़ा अज़क़ना इंसान मिन्ना रहमतन, और जब हम इंसान को अपनी रहमत का मजा चखाते हैं, फरेहा बेहा,
तो इतराता है और खुशी से फूले नहीं समाता। वहीं तुसिबुम सैया तुम बिमा कदमत एदीहिम, और अगर उन्हें कोई आ पड़े उन पर कोई बुराई उनके अपने हाथों के करतूतों के बदौलत, फैन इंसान कफूर, तो इंसान बिल्कुल नाशुकरा बन जाता है। लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीन की बादशाही अल्लाह ही के लिए। आम तौर पर आता है लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, यहां पर देखिए नोट किया लिल्लाहि मुल्कु समावाति, इसलिए कि इकामत दीन, अल्लाह की हाकमियत, निजाम का कायम करना, उसकी मुनासबत से लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द, जमीन और आसमान की बादशाही अल्लाह ही के लिए। यखलुकु मा यशा, वो जो चाहता है पैदा करता है। यहाँ वो लेमई यशाओ इदासन, जिसको चाहता है बेटियां ही बेटियां देता है। वह यहाँ वो लेमई यशाओ जुकूर, और जिसको चाहता है बेटे ही बेटे देता है। और युजव्य जो हम जुकरान उनसा, या जोड़े जोड़े कर देता है कि लड़के भी और लड़कियां भी, बेटे भी और बेटियां भी। वह यह जालोमई यशाओ वकीमा, और जिसको चाहता है बांझ कर देता है कि उसकी औलाद नहीं होती। इन्नहू अलीमुन कदीर, वो अलीम है, जो कुछ कर रहा है अपने इल्म की बुनियाद पर कर रहा है। कदीर है, उसे हर कुदरत हासिल है। अब वो आयत आ गई कज़ालिका, कज़ालिका क्या, किस तरह वही करता है अल्लाह। ये है वही के हकीकत के और अकसाम के मौजू पर कुरान मजीद की अहम तरीन आयत है। वमा काना लिबशरिन युकल्लिमहुल्लाह, किसी बशर का ये मकाम नहीं है कि अल्लाह उससे कलाम करे। यानी ये नहीं कि अल्लाह के लिए मुमकिन नहीं है, नहीं, इंसान वो इतनी पस्ती में है इस वक्त कि उसका यह मकाम नहीं है, उसके लिए ये मुमकिन नहीं है, उसके लिए मुमकिन नहीं है। अल्लाह तो जो चाहे करे। मा काना ले बशर युकल्लिमहुल्लाह, नहीं है किसी बशर का ये मामला और ये उसका मकाम नहीं है कि अल्लाह उससे कलाम करे। इल्ला वहयन, या सिवाय वही के, वह वही है जो बराह रास्त होती है, अल्लाह ताला किसी के दिल में डाल देता है। इल्का है, इल्हाम है, यह है वही की पहली शक्ल, बराह रास्त अल्लाह। औ मिन वराए हिजाब, या फिर बात करता भी है तो ओट से, पर्दे की ओट से, जैसे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से बात की है, वो बात हुई है कल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा, लेकिन मिन वराए हिजाब। तीसरी शक्ल औ युरसिला रसूलन, या फिर वो अपने किसी पैगाम पर को एलची को भेजता है, फरिश्ते को भेजता है। फयूहिया बिइज़्निही मा यशा, और फिर वो वही करता है अल्लाह के हुक्म से जो वो चाहता है। तो गोया के तीन शक्लें हो गई, वही बराह रास्त अल्लाह की तरफ से, ये इल्हाम है, इल्का है, जैसे कि वो शहद की मक्खी को वही कर रहा है, हर आसमान में वही करती है। गैर नबी थी हजरत मूसा की वालदा, उनको वही कर दी, वो जो दिल में डाल दे। और दूसरे ये कि कलाम की दूसरी शक्ल में वराए हिजाब, जैसे हजरत मूसा। तीसरा ये है, ये है कुरान के नुजूल की शक्ल, कि जिब्रील के जरिए से, फरिश्ते के जरिए से वो कुरान आया है और वो उन्होंने हुजूर के कल्ब मुबारक पर बराह रास्त नाजिल किया है। इन्नहु अलीयुन हकीम, अल्लाह बहुत बुलंद व बाला है, यानी अल्लाह की शान है वो इतनी बुलंद है कि वो इससे आगे इंसान से खुल्लम खुल्ला जो है कलाम करना उसकी शान से फरोतर है। और हकीम है, कमाल हिकमत वाला है, उसने जो भी तरीका बनाया कम्युनिकेशन का इंसानों के साथ, वो ये तरीका है जो उसने बता दिया। वह कज़ालिका वहीना इलैका रूहम मिन अम्रिना, इसी तरह हमने वही की है ए नबी आपके जानिब अपने अम्र में से एक रूह। अब यहां वही को फिर रूह कहा है, रूह मिन अम्र। वह कजाल का ओहना लेकर रूह मिन अम्रना, ये कुरान जो है ये रूह मिन अम्रना है, ये हमने आपकी तरफ वही किया है। और ये अब अहम तरीन मकाम आ रहा है कुरान में, ये बताने के लिए कि खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान जो है वो भी कुरान के जरिए से दर हकीकत उसने एक हकीकी और वाकई शक्ल इख्तियार की है। हुजूर को ईमान कहां से मिला? हुजूर खुद जो है वो तो एक ईमान की दहकती हुई भट्टी थे कि जो भी आपके करीब आया उसे ईमान मिल गया। अगर उसके अंदर, अगर तो बैड कंडक्टर ऑफ हीट है तो जाहिर बात है कि भट्टी के सामने बैठ जाओ, कुछ भी हो जाओ, बैड कंडक्टर को तो हीट नहीं पहुंचेगी। लेकिन गुड कंडक्टर होगा तो जो भी होगा भट्टी के सामने होगा उसे हरारत पहुंच जाएगी। हुजूर को कहां से मिला ईमान, ये सवाल है। मा कुंता तदरी मल किताब वलल ईमान, है नबी आप नहीं जानते थे क्या होती है किताब और क्या होता है ईमान। ना आपने कोई किताब पढ़ी थी, ना आपने कोई तालीम हासिल की थी, ना आपने तौरात पढ़ी थी, आप तो इन चीजों से नावाकिफ थे, आप तो उम्मीदीन में से थे। माकुन का तदरीम अल किताबों वाला ईमान, वलाकिन जालना हो, इस कुरान को हमने बनाया है नूरन नहदी बिही मन नशाओ मिन इबादिना, वो नूर बनाया है कि जिसके जरिए से हम हिदायत देते हैं अपने बंदों में से जिसको चाहते। और ये सबसे पहले यूं समझिए जो मैंने अर्ज किया है कि फितरत इंसानी में डॉर्मेंट ईमान मौजूद है,
तो रूह मोहम्मदी में सबसे ज्यादा कवी, जैसे पेट्रोल की मिसाल आई थी कि जरा सी वो दीवार सुनाई अभी दूर ही होगी, पेट्रोल आगे बढ़कर जो है उसको पकड़ लेगा। इस तरीके से नूर अला नूर, वो नूर जो नूर मोहम्मदी में मौजूद था डॉर्मेंट था। हमारे उलमा ने अक्सर यह कहा है कि वो इजमाली ईमान था, तफसीली ईमान आपको कुरान से मिला। मैं उसकी तावील कर रहा हूं कि वो पोटेंशियल ईमान था, उसने एक्चुअल ईमान की शक्ल इख्तियार की कुरान के जरिए से। ये ताबीर जो है ये उसकी ज्यादा सही तर ताबीर है कि कुरान रूह मोहम्मदी में वो ईमान जो है मौजूद था, डॉर्मेंट था, पोटेंशियल था, उसको कुरान ने आकर जगमगाया, एक्टिवेट कर दिया। وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا। और जब आपका आपके कल्ब मुबारक में वो ईमान नूर अला नूर जगमगा उठा है, अब आप हिदायत देंगे लोगों को सीधे रास्ते की तरफ। अब आप यूं समझिए कि रोशनी का मीनार बन गए हैं कि जो जहाजों को रास्ता दिखाता है। इन्नका लतहदी इला सिरातिल मुस्तकीम सिरातिल्लाहिल लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, उस अल्लाह के रास्ते की तरफ कि जिसके लिए मिल्कियत है हर शय जो आसमानों में है और हर शय जो जमीन में है। अला इल्लाह तसीरुल उमूर, आगाह हो जाओ कि अल्लाह ही की तरफ तमाम मामलात लौटा दिए जाएंगे। अब सूरह ज़ुख़रुफ़ आ रही है, ये सूरह ज़ुख़रुफ़ और इसके बाद सूरह दुखान है, ये भी एक बहुत हसीन जोड़े की शक्ल में है और दोनों जो है शुरू हुई है हामीम वल किताबिल मुबीन, अगली सूरत भी सूरह दुखान भी, और दोनों में एक और शय जो कदर मुश्तरक है कि इस कुरान का उम्मुल किताब में होना वो इस सूरत में है और उसका फिर लैला मुबारका में नाजिल होना वो सूरह दुखान के शुरू में है। तो ये भी इन दोनों के अंदर ये एक मानवी मुनस्बत है, कंप्लीमेंट्री। हामीम वल किताबिल मुबीन, कसम है इस किताब की कि जो बिल्कुल वाजे है। और यहां फिर नोट कर लीजिए कि इसमें जवाब कसम या मुकसम अलैह जिसको कहते हैं वो यहां महजूफ है। इन्नका लमिनल मुरसलीन, ये किताब गवाह है इस पर, ये आपका मौजदा है और ये सबूत है आपकी रिसालत का। हामीम वल किताबिल मुबीन, कसम है इस किताब वाजे की, किताब जो वाजे है कि आप अल्लाह के रसूल हैं, गवाह है ये किताब मुबीन कि आप अल्लाह के रसूल हैं। इन्ना जालनाहु कुरआनन अरबियन लअल्लकुम ताखिलून, हमने इसको बना दिया है कुरान अरबी ताकि तुम सोच सको, गौर कर सको, समझ सको। وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ, और ये तो हमारे पास उम्मिल किताब में है, असल कुरान वहां है, ये तो कुरान के मुसद्दका नकूल है जो हमने इसको कुरान अरबी बनाकर उतार दिया और अभी इसकी मुसद्दका नकूल है जो आपके पास है। असल में कुरान तो वहां है। इन्नहु फी उम्मिल किताबे लदैना लअलीयुन हकीम, वो तो हमारे पास है, हमारे पास है, अली है बहुत बुलंद बाला और हकीम हिकमत वाली। इसी को कहीं कहा किताब मकनून सूरह वाकया में, छुपी हुई किताब। इसी को कहा लौह महफूज, कि ये लौह महफूज के अंदर है। बल हुआ कुरान मजीद फी लौह महफूज। अफनज़्रिबु अन्कुम ज़िक्र सफ़न अन्कुम तुम कौमन मुसरिफीन, क्या हम अपने इस जिक्र को, अपनी इस याद दहानी को, इस कुरान को जो हमने नाजिल किया है, हम तुम्हारी तरफ से इसका रुख फेर देते हैं इसलिए कि तुम हद से बढ़ने वाले लोग हो, नाकदरे हो। हमने तुम्हारे लिए जिक्र नाजिल किया और तुम इससे रूगरदानी कर रहे हो, तो क्या हम इसके रुख को फेर दें? नहीं, अभी हम तुम्हारे तुम्हें मोहलत देंगे और ये किताब अभी तुम्हें तुम्हारे सामने पढ़कर सुनाई जाती रहेगी। वकम अरसलना मिन नबीयिन फिल अव्वलीन, और हमने कितने ही नबी भेजे पिछलों में भी। वमा याती मिन नबीयिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, और नहीं आया कोई भी नबी इनके पास मगर ये कि वो उससे ठट्टाई करते रहे, मजाक उड़ाते रहे। फअहलकना अशद्द मिनहुम बत्शन, और फिर हमने जो इनसे बहुत ज्यादा जोर आवर थे, जिनकी पकड़ बड़ी मजबूत थी, हमने उनको हलाक कर दिया। तो ये क्या है, ये किस खेत की मूली है, ये जो कुरैश है। वह मजा मसल अव्वलीन, और पिछलों की मिसालें गुजर चुकी हैं, उनकी हकीकत वाज़ेह हो चुकी है। वला इन सअलता मन खलक़ समावाति वल अर्ध लयकूलुन्ना खलक़हुन्ना अल-अज़ीज़ुल अलीम, अगर आप इनसे पूछेंगे कि किसने पैदा किया आसमान और जमीन, तो वो लाजमन कहेंगे कि उन्हें बनाया है उस हस्ती ने जो अल-अज़ीज़ है, अल-हलीम, अल-अलीम है। अल्लज़ी जअला लकुम अल-अर्ध महदन, जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछोना बना दिया। वह जअला लकुम फीहा सुबुलन, और फिर उसमें तुम्हारे लिए रास्ते बना दिए। लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम रास्ता पाओ और हिदायत पाओ और अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचो। वल्लज़ी नज़ला मिन अस-समाए माअ बिक़दरिन, और वो के जिसने उतारा आसमान से पानी एक अंदाजे के मुताबिक। फानशरना बिही बलदतन मैता, तो मुर्दा जमीन को हमने उठाकर खड़ा कर दिया, उसके अंदर फिर जिंदगी के आसार फैला दिए। कज़ालिका तुख़रजून, ऐसे ही एक दो तुम्हें भी निकाल लिया जाएगा।
والذی خلق الازواج کلھا اور وہ کہ جس نے بنائے ہیں تمام مخلوقات کے جوڑے، وجعل لکم من الفلک والانعام ما ترکبون اور تمہارے لیے بنائی ہیں کشتیاں بھی اور چوپائے بھی جن پر کہ تم سواری کرتے ہو، لتستووا علی ظهورہ تاکہ تم جم کر بیٹھو ان کی پیٹھوں پر، ثم تذکروا نعمت ربکم پھر اپنے رب کے اس انعام کا ذکر کرو اور اس کو یاد کرو، اذ استویتم علیہ جب کہ تم جم کر اس پر بیٹھ جاؤ، وتقولوا اور کہو سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون، پاک ہے وہ ذات جس نے ان حیوانات کو، ان چیزوں کو، ان سواریوں کو ہماری خدمت میں لگا دیا، ہمارے بس میں کر دیا، ہمارا تابع کر دیا، اور ہم تو ان کو قابو میں لانے والے نہیں تھے، اور یقیناً ہمیں اپنے رب ہی کی طرف لوٹ جانا ہے۔ وجعلوا من عباده جزءا اور انہوں نے اس کے بندوں میں سے اس کے بیٹے قرار دے دیا، اولاد قرار دے دیا۔ ہر لفظ جز دیکھیے کہ اولاد جو ہے وہ انسان کا جز ہوتا ہے، اولاد چاہے وہ ایک ہی سیل ہے سپرمیٹوزون وہ باپ کے جسم میں سے نکلتا ہے، اور ماں کا ایک سیل ہے چاہے وہ اوم وہ ماں کے جسم میں سے نکلتا ہے، تو گویا کہ ان کے جسم کا جز ہے، اور پھر اس نے بڑھ کر جو ہے وہ ایک انڈیویجول کی شکل اختیار کی ہے۔ ان الانسان لکفور مبین یقین انسان بہت ناشکرا ہے بہت ہی واضح طور پر، امت تخذ مما یخلق بناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے خود تو اختیار کر لی ہیں اپنی مخلوقات میں سے بیٹیاں، واسفاکم بالبنین اور تمہیں جو ہے اس نے ترجیح دے دی ہے، پسند کر لیا ہے بیٹوں کے ساتھ، وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ یہ مضامین پہلے بھی آ چکے ہیں، بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا اور جب ان میں سے کسی کو بشارت دی جاتی ہے اس کی کہ جس کے لیے یہ رحمان کے لیے قرار دے رہے ہیں جس کو یعنی بیٹیاں، ذَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ تو اس کا چہرہ جو ہے اس پر سیاہی تھپ جاتی ہے اور وہ دل میں اپنے صدمے کو گھوٹ رہا ہوتا ہے، اب امن یونشو فل ہلیت وہ فل خساب غیر مبین تو کیا بھلا وہ یعنی بچیوں کا معاملہ کہ وہ تو زیوروں کے اندر ہی کھیلتی ہیں، ان کو ہتھیاروں سے تو نہیں کھیلتے، مرد جو ہیں وہ لڑکے جو ہیں وہ شروع ہی سے ان کے جو ہوں گے وہ مارشل آرٹ ہوگا، مارشل گیمز ہوں گے، اور بچیاں جو ہیں وہ کھلونوں میں اور گڈیوں میں، اور پھر یہ کہ زیورات سے دلچسپی ہے، وہ ہوا فل خساب غیر مبین اور یہ کہ وہ گفتگو میں اور جھگڑنے میں وہ پوری طرح اپنی بات واضح کرنے پر قادر نہیں۔ وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا اور ان بدبختوں نے ان فرشتوں کو کہ جو اللہ کے بڑے بندے ہیں بڑے مقربین ہیں انہیں مؤنث بنا دیا، عورتیں بنا دیا، بیٹیاں بنا دیا اللہ کی، اشہدوا خلقہم کیا یہ موجود تھے ان کی تخلیق کے وقت، ستکتب شہادتہم ویسألون اب ان کی جو گواہی ہے کہ وہ مؤنث ہیں یہ لکھ لی جائے گی اور پھر ان سے بحث پرس کی جائے گی۔ وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرَّحْمَنُ مَا عَبَدْنَاهُمْ اور وہ کہتے ہیں اگر اللہ رحمان چاہتا تو ہم ان کی بندگی نہ کرتے نہ پوچھتے ان کو، مَا لَهُمْ بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ نہیں ہے ان کے پاس اس کے لیے کوئی علم کوئی سند کوئی دلیل، اِنْهُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ نہیں وہ مگر صرف اٹکل پچو کے تیر چلا رہے ہیں، ہم آتیناہم کتابا من قبلہ فہم بہ مستمسکون کیا ہم نے کوئی کتاب ان کو دی ہے اس سے پہلے کہ جس کو یہ مضبوطی سے تھامے ہوئے ہوں، جیسے وہاں فرمایا تھا کہ کیا ان کے شرکاء نے انہیں کوئی دین دیا ہے، ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یعلم بہ اللہ، اب یہاں فرمایا کہ آخر کوئی تو بتاؤ بھائی کوئی صحیفہ جو ہے وہ کسی لات نے عزا نے منات نے حبل نے کوئی چیز تو اتاری ہو، کچھ نہیں، بل قالوا انا وجدنا آباءنا اب ان کے پاس تو ایک ہی قوال تھا بلکہ وہ کہتے یہ ہیں کہ ہم نے تو اپنے آباء و اجداد کو پایا علی امت ایک راستے پر ایک راہ پر ایک طریقے پر، وانا علی آثارہم مهتدون اور ہم انہی کے نقش پا پر جو ہیں اب ہدایت پا رہے ہیں، وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ اور اسی طرح اے نبی آپ سے پہلے بھی ہم نے نہیں بھیجا کسی بھی بستی میں کسی خبردار کرنے والے کو، إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا مگر یہ کہ وہاں کے خوشحال لوگوں نے یہی بات کہی، کیا بات کہی، انا وجدنا آبانا علی امت و انا علی آثارہم مقتدون ہم نے اپنے آبا و اجداد کو ایک راہ پر پایا اور ہم انہی کے اقتداء کر رہے ہیں، انہی کے نقش پا پر ہم مقتدی ہیں، ہم ان کی اقتداء کر رہے ہیں، قال ولو جئتکم باحد مما وجدتم علی آباکم وہ بولا یعنی قال نبی نے کہا یعنی ہر قوم کے پاس جو نبی آیا، قال ولو جئتکم باحد کیا جو میں لایا ہوں تمہارے پاس بے احدا زیادہ ہدایت والی شے، مما وجدتم علی آباکم اس کے مقابلے میں کہ جس پر تم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا تھا، قالوا انا بما ارسلتم به کافرون انہوں نے ضد ہو کر کہا کہ ٹھیک ہے جو چیز آپ دے کر بھیجے گئے ہیں ہم اس کا انکار کرتے ہیں، دھڑلے سے کہا سینہ تان کر کہا، فانتقمنا منهم تو ہم نے ان سے انتقام لیا، فانظر کیف کان عاقبت المکذبین تو دیکھ لو کہ پھر جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ
और याद करो जबकि कहा था इब्राहिम ने अपने वालिद से और अपनी कौम से, यकीनन मैं बरी हूं, बेजार हूं, अलहदा हूं जिनको उसको उनसे के जिन्हें तुम पूछते हो। इल्लल लज़ी फ़तरनी फ़इन्नहु सयहदीन, सिवाय उसके उस हस्ती के जिसने मुझे पैदा किया है तो यकीनन वो मुझे रास्ता दिखाएगा, राह सुझाएगा। वजअलहा कलिमतन बाकियतन फ़ी अक़बिही, और उसने यही बात बाकी रखी अपनी औलाद में, अपने पीछे। ये हम सूरह बकरा में पढ़ चुके हैं, वसा बिहा इब्राहिम व बनी है व याकूब या बनी या इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि वो अल्लाह की जनाबी में रजू किए रहे। बल मत्ता तो हाउलाए वाबाहुम, लेकिन इन लोगों को हमने जरा साजो सामान दे दिया, आयश दे दिया, आराम दे दिया, इनके आबा व अजदाद को भी दिया था। हत्ता जाहुमुल हक व रसूल मुबीन, तो जब इनके पास आया हक और वाज़े कर देने खोल कर सुना देने वाला रसूल, व लम्मा जाहुमुल हक व कालू हाजा सहरुन व इन्ना बिही काफिरून, और जब आया उनके पास हक तो उन्होंने कहा यह तो जादू है और हम इस पर कुफ्र करते हैं, इसका इनकार करते हैं। वकालू लौला नुज़िल हाज़ा अल-क़ुरान अला रजुलिन मिनल क़रयतैन अज़ीम, और उन्होंने कहा कि क्यों नहीं उतारा गया यह कुरान इन दो बस्तियों में के किसी अजीम शख्स पर। रजुलिन अज़ीमिन, रजुल की सिफत आखिर में आई है, क़रयतैन दरमियान में आ गया है, मिन अला रजुलिन अज़ीमिन मिनल क़रयतैन, तरतीब यह होगी। लेकिन कुरान मजीद में जो रिद्म होता है, जो इसका सौती आहंग है, उसके एतबार से तकदीम और ताखीर होती है। उन्होंने ये कहा कि आखिर ये दो बस्तियाँ जो हैं, दो शहर हैं, यूं समझिए कि उस जमाने के हिसाब से ये ट्विन सिटीज थी, जैसे इस्लामाबाद और रावलपिंडी है, तो ताइफ और मक्का, ये इनके बड़े गहरे रवाबित थे। मक्के के सरदारों की वहाँ पर जो है जायदादें भी थी, बागात थे, वलीद मुगीरा के थे, वलीद बिन मुगीरा के उसके मकान थे, उसके बाग थे, जायदादें थी, तो ये लोग जो है बिल्कुल, तो ये दो बड़े बड़े शहर मौजूद हैं और इनमें बड़े बड़े चौधरी हैं, बड़े सरमायेदार हैं, बड़े कबीलों के लोग जो हैं वो बड़े हैं, तो आखिर इनमें से किसी के ऊपर क्यों नहीं, ये अल्लाह ताला को कुरैश का ये यतीम क्यों पसंद आ गया। वकालू लौला नुज़िल हाज़ा अल-क़ुरान अला रजुलिन मिनल क़रयतैन अज़ीम अहुम युक़सिमून रहमत रब्बिक, अब इसका जवाब अल्लाह की तरफ से ये, क्या ये तकसीम करेंगे तेरे रब की रहमत को। ये वही जो है रहमत है, नबूवत रहमत है, और हमने मोहम्मद को भेजा है रहमतन लिल आलमीन बनाकर, तो रहमत तो हम जानते हैं कि कौन उसका अहल है, हम उसका फैसला करेंगे, क्या ये तकसीम करेंगे तेरे रब की रहमत। नहनु कसमना बैनहु मईशतहुम फिल हयात दुनिया, हमने इनके माबैन इनकी मईशत, इनका जो भी दुनिया का जो इक्तिसादी मामला है, रोजी का मामला है, वो तो हमने तकसीम कर दिया है दुनिया की जिंदगी में। वरफाना अफबाज़हुम फौका बाज़िन, और बास को बास पर फौकियत दे दी है, बास को पैदाइशी तौर पर अपने वालदेन की तरफ से जायदाद मिल गई है, वो मुरफ़ाउल हाल है, बास बेचारे जो है जो भी मुशक्क़त करते हैं तो शाम को खाते हैं। दराजात, इन हमने दर्जे इसके अंदर मईशत के एतबार से किसी को किसी पर बुलंद कर दिया है, यत्तख़िज़ बाज़हुम बाज़न सुख़रिया, ताकि बाज़ को अपने खिदमतगार बनाए। अगर सबको एक जैसा बना देते तो कोई किसी का काम काहे को करता। अब यह कि मजदूर कहां से मिलते या कोई और, जब जाहिर बात है ये तो दर्जा बंदी अल्लाह ने की है, तभी ये मुख्तलिफ काम करने वाले लोग वो हैं और उसी के मुताबिक ये कारखाना तमद्दुन का चल रहा है। वरहमत रब का खैर मिम्मा यजमाउन, बाकी रह गई आपके रब की रहमत, तो वो यकीनन कहीं बेहतर है उन तमाम चीजों से जो जमा कर रहे हैं। जो सूरह यूनुस में हम पढ़ाए हैं वह आयत के या अय्युहन्नास का जात को मौइज़ा तुम रब्बिकुम व शिफाउन लिमा फिस सुदूर व हुदा व रहमतुल लिल मोमिनीन قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون, وہی الفاظ یہاں ہیں, یہ رحمت ہے تیرے رب کی, یہ قرآن یہ کہیں بہتر ہے اس چیزوں سے جو یہ جمع کر رہے ہیں۔ ولولا يكون الناس امتا واحدۃ, اور اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ تمام ہی لوگ ایک امت بن جائیں گے, سب کے سب ہی کافر اور ناشکرے ہو جائیں گے, لجعلنا لمن يكفر بالرحمن, تو ہم ان لوگوں کو جو رحمان کا کفر کرتے, ले बयूतहिम सुकुफम मिन फिज़्ज़तिन, हम उनके घरों की छतें बना देते चांदी की, वह मार्ज अलैहा यज़हरून, और सीढ़ियां जिस पर वो चढ़ते वो भी चांदी की बना देते, वले बयूतहिम अबवाबन व सुरुरन अलैहा यत्तकीऊन, और उनके घरों के दरवाजे और उनके तख्त भी होते चांदी के जिस पर कि वो तकिया लगाकर बैठते, एक टेक लगाकर, और न सिर्फ चांदी के, ज़ुख़रुफ़न सोने के बना देता। यानी हमारे नज़दीक इन चीज़ों की क्या वक़्त है। यह हदीस नबवी जो मैंने बारहा आपको सुनाई है कि अगर दुनिया और माफिया की वक़्त अल्लाह की निगाह में मच्छर के पर के बराबर भी होती तो यहां एक किसी काफिर को एक घूंट पानी भी ना देता। अल्लाह की निगाह में इनकी कोई वक़्त है ही नहीं, वो तो अल्लाह इन सबको जो है सोने चांदी के महल दे दे तो क्या है,
ये सब कुछ भी इन कुल्लुन ज़ालिका लम्मा मताउल हयात दुनिया, ये सब फिर भी दुनिया की जिंदगी का साजो सामान ही होता ना, और क्या होता। महल जो अपने साथ तो कब्र में नहीं ले जा सकता था, वो चांदी का हो या सोने का हो, आखिरत में तो नहीं लेके जा सकता, वो यही कर रह जाना था। वल आखिरत इन रब्बिका लिलमुत्तकीन, और आखिरत जो है तेरे रब के पास है, उसका जो उसकी कामयाबी जो है वो अहले तकवा के लिए है। वह मैं याशु अन ज़िक्र रहमान नुक़य्यिज़ लहू शैतानन, और जो अंधेरे में रहना चाहे आंखें चुराए रहमान के जिक्र से, नुक़य्यिज़ लहू शैतानन, हम उस पर एक शैतान मुसल्लत कर देते हैं। फ़हुवा लहू क़रीन, वो उसका साथी बना रहता है। वह इन्नहुम लयसुद्दूनहुम अनिस सबील, और वो फिर इनको रोकते रहते हैं, सीधे रास्ते की तरफ आने नहीं देते। वह यहसबून अन्नहुम मुहतदून, और समझते वो ये है कि हम तो हिदायत पर हैं और सही रास्ते पर चल रहे हैं, हमारी जिंदगी, हमारी दुनिया बन रही है, हमारी दौलत बढ़ रही है, कारोबार जम रहा है, एक के बजाय दो, दो के बजाय तीन फैक्ट्रियां बिल हमने बना लिए हैं, वो समझते हैं कि हम कामयाब हो रहे हैं। हत्ता इज़ा जाना काला, जब वो हमारे पास आएंगे, यहां तक कि जब वो आएगा हमारे पास, काला उस वक्त वो कहेगा, या लैता बैनी व बैनक बॉर्डर मशरकैन, वो अपने मुस्करीन से उस शैतान से कहेगा, काश के मेरे और तेरे दरमियान मशरक व मगरिब का फासला होता, फबेसल करीम, तू तो मेरा बहुत ही बुरा साथी साबित हुआ जो मुझे गलत रास्तों पर लेकर चलता रहा। वलयनफाकुम अलयौम इज़ ज़लमतुम अन्नकुम फिल अज़ाब मुश्तरिकून, अब ये बात कि तुम अजाब में सबके सब जमा हो जाओगे, तुम्हारा शैतान भी और तुम भी दोनों जाओगे जहन्नम के अंदर, इससे तुम्हें क्या फायदा पहुंचेगा, इससे तुम्हारे अजाब के अंदर तो कोई कमी नहीं होगी। अफानता तुस्मे सुम्मा और तहदिल उमिया, तो ए नबी क्या आप बहरों को सुना देंगे, क्या आप हिदायत देंगे, रहनुमाई करेंगे अंधों की। वमन का नफीज अलालिम मुबीन, और उनकी के जो खुली खुली गुमराही में मुबतला है। फ़ैम्मा नज़हबन नबे का फ़ैन्ना मिन्हुम मुंतक़िबून, तो ये हो सकता है हम आपको ले जाएं, आपका इंतकाल हो जाए, हम आपको कब्ज़ कर लें, आपको आलम आखरा में आपको ले जाएं, लेकिन ये इनसे तो फिर भी हम इंतकाम लेकर रहेंगे। और नुरियन्ना का अल्लज़ी वादना हम, या ये कि हम आप ही की जिंदगी में और आपको दिखा दें वो चीज़ें जिनका कि हमने इनसे वादा किया। फ़ैन्ना अलैहिम मुक्तदिरून, हमें इस पर भी कुदरत हासिल है, चाहे आपकी जिंदगी ही में वो अज़ाब ले आए फैसला कुन, और चाहे आपके बाद। फस्तमसिक बिल्लज़ी ऊहिया इलैक, अब वही लफ्ज आ गया कि क्या इनके पास कोई किताब है, मुस्तमसिकून हो, जिसको कि उन्होंने मजबूती से थामा हुआ हो। ए नबी आप मजबूती से थाम लीजिए उस चीज को जो आपकी तरफ वही किया गया कुरान के साथ, तमस्सुक बिल कुरान, यही लफ्ज़ हुजूर ने इस्तेमाल किया है अपने आखिरी खुतबे में कि मैं तो अब जा रहा हूं, कत तरक तो फीकुम मा इन तमस्सक तुम भी लन तदिल्लू अबदा किताबुल्लाह, मैं छोड़कर जा रहा हूं किताबुल्लाह, अगर उसको मजबूती से थामे रखा तुमने कभी गुमराह नहीं होगे। फस्तमसिक बिल्लज़ी हुया इलैक, मजबूती से थाम लीजिए, पकड़ लीजिए उस शय को कि जो आपकी तरफ वही की गई है। इन्नका अला सिरातिल मुस्तकीम, यकीनन आप सीधे रास्ते पर हैं। वइन्नहु लज़िक्रुन लका वलि कौमिक, और ये कुरान आपके लिए भी जिक्र है, आपका वजीफा है, आप पढ़ते रहिए इसको। वाले कौम एक, और आपकी कौम के लिए। वसौफ़त उसलून, और अनकरीब फिर आपसे सवाल भी होगा, आपसे पूछगछ भी होगी, सबसे होगी। वसलमन अरसलना मिन कबल कभी रसूल ना, और आप पूछ लीजिए आप हमने किस जिस जिसको भी भेजा है आपसे पहले नबी बनाकर। बहरहाल आलम अरवाह में तो हुजूर की मुलाकात होती ही थी, मेराज में हुई है, आपने इमामत कराई है तमाम अंबिया की यरूशलम में, तो इनसे आप पूछ लीजिए जिससे भी आप पूछे। अजालना मिन दूनिर रहमान आलिहतन युअबदून, कि क्या हमने क्या हमने रहमान के सिवा भी कोई ऐसे माबूद बनाए हैं कि जिनकी पूजा की जाए। किसी के पास से कोई गवाही नहीं मिलेगी, किसी नबी की तालीमात में इसका कोई सुराग नहीं मिलेगा। वलकद अरसलना मूसा बिआयातिना इला फिरौन व मलैही, और हमने भेजा था मूसा को अपनी निशानियों के साथ फिरौन और उसके सरदारों की जानिब। फकाल इन्नी रसूल रब्बिल आलमीन, तो उन्होंने फरमाया कि देखो मैं तमाम जहानों के परवरदिगार का भेजा हुआ हूं, रसूल हूं, एलची हूं। फलम्मा जाऊं बे आयातिना इज़ाहुम मिन्हा यधकून, तो जब वो आए उनके पास हमारी निशानियां लेकर तो वो उन पर हंसने लगे। वमा नुरीहिम मिन आयतिन इल्ला अकबर मिन उख्तिहा, और नहीं दिखाते थे हम उन्हें कोई निशानी मगर ये कि वो उसकी बहन से ज्यादा बड़ी होती थी। वो जो सात निशानियां और दिखाई गई कि कभी खून की बारिश हो रही है, कभी वो जो चिचड़ियां और खटमल जो है कुम्बल उनका इजाब आ गया है, कभी वो कहत पड़ गया है, वगैरह वगैरह। तो
तो बड़ी से बड़ी, एक के बाद उससे बड़ी, उसके बाद उससे बड़ी निशानी हम दिखाते रहे। वाखज़नाहुम बिलअज़ाब लअल्लहुम यरजिऊन, और हम उन्हें पकड़ते रहे इस अज़ाब के जरिए से। यह अज़ाबुल अदना जो सूरह सज्दा में हमने पढ़ा था, फलनुज़ीकन्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन, तो छोटे छोटे अज़ाब जो आते हैं, लअल्लहुम यरजिऊन, वही अल्फाज यहां भी आ गए ताकि वो बाज आ जाए। वक़ालू या अय्युहस साहिरु उद्उ लना रब्बका बिमा अहद इंदक, ये सूरह आराफ में ये पूरा वाक़िया आ चुका है। और वो कहते थे, ऐ जादूगर जरा पुकार तो सही अपने रब को, दुआ तो कर, जो तेरा उसके पास उसके साथ कोई अहद है तो उसके हवाले से, इन्ना ला मुहतदून, अगर तुम पुकारोगे और ये तकलीफ हमारी दूर करा दोगे तो फिर हम हिदायत पर आ जाएंगे। फलम्मा कशफना अनहुमुल अज़ाब इज़ा हुम यनकुसून, जब वो तकलीफ और वो अज़ाब हम उनसे खोल देते थे, दूर कर देते थे, तो वो अपने उस अहद से, अपने वादे से को तोड़ डालते थे और उससे मुड़ जाते थे। वनादा फिरौन फी कौमिही, और फिरौन ने फिर ये हांक लगाई, पुकार लगाई, ढंडोरा पिटवा दिया अपनी कौम में, या कौम काला या कौम अलैसली मुल्क मिस्र, उसने क्या ढंडोरा पिटवाया, ऐ मेरी कौम के लोगों, क्या मिस्र की हुकूमत मेरी नहीं है। यह है वो सियासी शिर्क, हाकिम अल्लाह है। अगर कोई और हाकमियत का मुद्दई हो, चाहे वह एक फर्द हो, चाहे पूरी कौम हो, चाहे पूरी इंसानियत हो, कुफर है, शिर्क है। और इसी मानी में फिरौन ने दावा किया था खुदा होने का। खुदा होने का वो ये मानी तो नहीं थे कि उसने जमीन आसमान पैदा किए, कौन बेवकूफ होगा जो ये मानता, क्या उसे पता नहीं था कि मैं भी माँ बाप से पैदा हुआ हूं जिस तरह लोग पैदा होते हैं, मेरा भी बचपन था जिसको लोगों ने देखा, उसके बड़े बूढ़े भी हो गए। खुदा कैसे, खुदाई का दावा असल में यही था, जिसको क्या यहां पर यूरोप की तारीख में आप पढ़ते हैं डिवाइन राइट्स ऑफ किंग्स, बादशाहों के इख्तियार जो है वो डिवाइन है, खुदाई है, और जो चाहे हुक्म दे उनकी मर्जी है, उनका इख्तियार मुतलक है, फाइनल लेजिस्लेशन लेजिस्लेटिव अथॉरिटी जो है वो है, जो चाहेंगे वो कानून बना देंगे। आज यही शय बस उन्होंने तकसीम करके तमाम इंसानों के ऊपर तकसीम कर दी है कि वो जो टनों गंदगी किसी एक फिरौन या नमरूद के सर पर रखी हुई थी, वो तोला तोला माशा माशा सब में तकसीम कर दो, एक एक वोट की पर्ची इनको देकर, और इन्हें यह धोखा दे दो कि अब तुम भी हाकिम बन गए हो, तुम भी हुकूमत के अंदर तुम्हारा भी हिस्सा हो गया है। इसी पर तो जो अल्लामा इकबाल की मशहूर नज़्म है इबलीस की मजलिस से शूरा, तो एक उनके उस इबलीस के एक मुशीर ने कहा दूसरे मुशीर से, खैर है सुल्तानी जमहूर का गौगा के शर, तू जहां के ताजा फितनों से नहीं है खबर बाखबर। बड़ा फितना उठ गया, जो मुरियत अब अवाम हाकिम हो जाएंगे तो हमारी इबलीसियत का कारोबार तो खत्म हो जाएगा, इबलीसियत के हमारे सारे हथकंडे तो इंसान तोड़ने पर तुल गया है, बादशाह को खत्म कर रहा है और वो डेमोक्रेसी का शोर मच गया है, तो ये तो हमारे लिए बड़ी परेशानी की बात है। दूसरा कहता है, हूं मैं बाखबर हूं मगर मेरी जहां बीनी बताती है मुझे, जो मुलूकियत का एक पर्दा हो क्या उससे खतर। ये तो मुलुकियत ही की एक बदली हुई शक्ल है, हमने खुद शाही को पहनाया है जमहूरी लिबास, जब जरा आदम हुआ है खुद शनासो खुद निगर, इंसान में जरा एहसास हो गया, अब मैं भी तो इंसान हूं, अच्छा भाई तो इस हाकमियत में से एक तोला एक माशा सबको दे दो, कुफर तो कुफर ही रहेगा, गंदगी तो गंदगी रहेगी, चाहे वो टनों किसी के एक शख्स के सर पर रखी हो और चाहे वो माशा माशा दे दी जाए, तो वो दर हकीकत गंदगी जो है, तू जहां के ताजा फितनों से नहीं है बाखबर, तो ये फितना वही पुराना फितना है जो चला आ रहा है। बहरहाल उसने क्या ढडोरा पिटवाया, काला या कौम अलैसली मुल्क मिस्र, क्या मिस्र की हुकूमत मेरी नहीं है, बादशाही मेरे हाथ में नहीं है, वहाजे लनहार और तजरी मिन ताहती, और ये तमाम जो नहरें हैं ये मेरे नीचे चल रही हैं। अब इसका हमारे यहां ये समझ लिया कि मेरे महल के नीचे चल रही है, मुराद असल में यह है कि ये मेरे इंतजाम में है, मेरे कंट्रोल में है, मैं जिसको चाहूं बोगा खोल दे दूं और जिसको चाहूं बंद कर दूं, जिसको चाहूं आप बाशी के लिए उसको पानी दूं, जिसको चाहूं ना दूं, जो कुछ होता है देहात में हमारे क्या होता है, बड़े जमींदार जो है चौधरी किस्म के, वो जो है उससे गलत तरीके से पानी अपने जमीनों को दिलवाते हैं, बेचारे दूसरे छोटे जो हैं उनकी जमीनें प्यासी रह जाती है, ये सारा मेरे हाथ में इख्तियार है। काला या कौम अलैसली मुल्क मिस्र हाजिर लनहार तजरीम इंतहती, मेरे इख्तियार में, मेरे कब्जे कुदरत में, अफला तुम सरून, तो क्या तुम देखते नहीं, आ माना खैरुन मिन हाजिर लजी हुआ मुहिम, क्या मैं बेहतर नहीं हूं इससे, ये मूसा ये तो बिल्कुल बाइज्जत आदमी नहीं है, ये तो हमारी महकूम कौम का फर्द है, वला यकादु युबीन, हाल तो इसका ये कि साफ बात नहीं कर सकता, लुकनत है इसके अंदर,
وَالْفَلَوْلَا الْقِيَ عَلَيْهِ أَسْوِرَةٌ مِّن ذَهَبٍ, تو کیوں نہیں اگر یہ واقعی اللہ نے اس کو رسول بنا کر بھیجا ہے تو اللہ تعالیٰ کم سے کم اس کو سونے کے کنگن تو دے دیتا, اتار دیتا, دنیا آسمان سے پھینک دیتا اوپر کہ یہ سن کنگن پہن کر آتا ہے میرے مقابلے میں. اور جا معه الملائکۃ مقترنین, یا اس کے ساتھ فرشتوں کی فوج چلی آ رہی ہوتی, صفے باندھے ہوئے فرشتے آ رہے ہوتے. فاستخف قومه فاطاعوه, یہ لفظ بہت اہم, اس نے مت مار دی اپنی قوم کی اور انہوں نے اسی کا کہنا مانا. اسی طریقے سے ڈیموگوگز آج جو ہیں وہ مت مارتے ہیں لوگوں کی, عوام کو کوئی ایک ڈگڈگی روٹی کپڑا مکان ڈگڈگی بجائی اور وہ جو اقبالی نے کہا ہے, کیا امامانِ سیاست کیا کلیسا کے شیوخ, سب کو دیوانی دیوانہ بنا سکتی ہے میری ایک ہو, وہ ایک ہو سے قوم جو دیوانہ. اسی طریقے سے فاستخف قومہ, پھر وہ بڑی بڑی چیزیں نہیں دیکھتے, بس اس وقت ایک نشہ چڑھ جاتا ہے تو یہ ساری جو اس کا جو اس نے جو ڈھنڈورا پٹوایا ہے, اب اس کو دوبارہ دیکھیے کہ کس طریقے سے ان تمام دلیلوں سے اس نے اپنی عوام کی مت مار دی. فاستخف, عقل کھو دی اس نے اپنی قوم کی. فاتاؤ ہو, اور وہ انہیں ان کی اسی کا کہنا مانا. انہم کانوا قوما فاسقین, یقیناً وہ لوگ خود بھی نافرمان ہی تھے. فلما آسفونا, جب انہوں نے ہمیں غصہ دلا دیا اس قوم نے, فرعون نے اور اس کی قوم نے, فلما آسفونا انتقمنا منہم, تو ہم نے انتقام لیا ان سے. فاغرقناہم اجمعین, اور ان سب کو غرق کر دیا. فجعلناہم سلفا, اب ہم نے انہیں بنا دیا ماضی کی داستان, گزری ہوئی بات. ومثلا للآخرین, اور پچھلوں کے لیے ایک نشان عبرت بنا دیا. ولما ضرب ابن مریم مثلا اذا قومک منہ یصدون, اور جب عیسیٰ ابن مریم کی کوئی بات بیان کی جاتی ہے قرآن مجید میں, تو اے نبی آپ کی قوم چلانے لگتی ہے. وہ کیوں چلاتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ اچھا اگر تو سارے جو بھی جتنے بھی معبود ہیں, جیسے کہ قرآن مجید میں آیا انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم, کہ یہ سب کے سب معبود جو ہے تمہارے ساتھ جہنم میں جائیں گے, تو پھر عیسیٰ بھی جائے گا کہ نہیں جائے گا؟ اس کو بھی تو معبود ہے, اس کو بھی تو لوگوں نے پوجا ہے. اب حالانکہ وہاں پر قرآن میں باتیں کرتا ہے, کچھ اولیاء اللہ ہیں, کچھ ان کو جنات کو پوجنا بنایا ہوا ہے, کچھ کو, تو ظاہر بات ہے کہ جو باطل ہیں انہی کو جہنم میں جھونکا جائے گا, ان کے بتوں کو جھونکا جائے گا, نہ کہ یہ کہ اولیاء اللہ کو معاذ اللہ یا اللہ کے نبیوں کو, لیکن چیختے ہیں. دوسرا اس کا مفہوم یہ بھی ہے کہ ان لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا تھا کہ یہ محمد جو ہے یہ نصرانیت کی تبلیغ کر رہے ہیں ہمارے اندر, عیسیٰ کی وہ شان بیان کر رہے ہیں, عیسیٰ کا تذکرہ کر رہے ہیں, عیسیٰ کے ماننے والے تو جو ہیں وہ عیسائی ہیں, تو ہماری روایات جو ہیں تو ہمارے اپنے معبود ہیں, ایک ان کا معبود ہے, اس کے معبود کا اتنا چرچا, اس کی یہ تعریف, تو در حقیقت یہ عیسائیت کی تبلیغ کر رہے ہیں. جیسے کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا تھا یہ سابی ہو گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور چونکہ نماز جو سابی قوم تھی عراق کے اندر آباد, ان کے ہاں نماز کا اہتمام کافی تھا, وہ بھی حضرت ابراہیم ہی کی کوئی ماننے والوں کی ایک بگڑی ہوئی شکل تھی, لیکن یہ کہ ان کے ہاں چونکہ نماز کا اہتمام زیادہ تھا, جب مسلمانوں کے ہاں انہوں نے دیکھا کہ نماز کا اس طرح اہتمام ہے, ان کا یہ سابی ہو گئے. تو یہ اس طرح کے الزامات لگتے ہیں. وقالوا آلہتنا خیر ام ہو, وہ کہنے لگے کیا ہمارے آلیہ بہتر ہیں یا وہ. ما ضربوہ الا جدلا, لکا الا جدلا, یہ سب آپ کے ساتھ جھگڑا کرنے کے لیے, کٹ حجتی کے لیے یہ باتیں بیان کر رہے ہیں. بل ہم قوم خصمون, حقیقت میں یہ جھگڑالو قوم ہے. ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ, وہ تو ایک بندہ تھا ہمارا جس پر ہم نے خاص انعام فرمایا. وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل, اور ہم نے اس کو ایک نشانی بنا دیا بنی اسرائیل کے لیے کہ بن باپ کے پیدا ہو رہے ہیں, بچپن میں باتیں کر رہے ہیں, پنگھوڑے میں انہوں نے باتیں کی ہے, خلق حیات اور معجزات ایسے ایسے دے دیے اللہ نے, تو ہم نے اسے ایک نشانی بنایا تھا بنی اسرائیل کے لیے. وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ, اور اگر ہم چاہیں تو تم سب کو بھی, جالنا من کو ملائکۃ فی الارض یخلفون, تمہاری جگہ بھی اس زمین میں فرشتوں کو لا کر آباد کر دیں. وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ, اور یہ جان لو کہ یہ تو در حقیقت جب دوسری مرتبہ آئیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو وہ نشانی ہوگی قیامت کی. ورود اول میں وہ بنی اسرائیل کے لیے ایک نشانی تھے, ایک آیت تھے, ایک معجزہ تھے, اپنا مجسم معجزہ. ورود ثانی جب ہوگا تو قیامت کے علامات قیامت میں سے ہے نزول حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام, یہ حضور کے احادیث میں تفصیل سے آیا ہے. فلا تمترن بہا, تو ان کے بارے میں ہرگز شک نہ کرو. وتبعونی, اور میرا اتباع کرو, میری پیروی کرو. ھذا صراط مستقیم, یہ سیدھا راستہ ہے. ولا یصدنکم الشیطان, دیکھو شیطان تمہیں روک نہ دے. انہ لکم عدو مبین, یقیناً وہ تمہارا دشمن ہے کھلا. ولما جاء عیسیٰ بالبینات قال قد جئتکم بالحکمت,
और जब आए ईसा वाज़े निशानियां और मौजज़े लेकर, तो उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारे पास हिकमत लेकर आया हूं। यह लफ्ज़ यहां बहुत अहम है, नोट कर लीजिए, जो मैंने बार बार आपको बताया है कि इंजील में सिर्फ हिकमत थी, किताब नहीं थी, अहकाम शरीयत नहीं थे। किताब तौरात है, उसमें हिकमत नहीं थी। उस वक्त तक अभी नस्ल नौ इंसानी इस काबिल नहीं थी कि उसे हिकमत की तलकीन की जा सके। हाँ, कमांडमेंट्स, डूज एंड डोंट्स, ये करो ये ना करो, अहकाम दे दिए गए। हिकमत इंजील में आई, और कुरान में किताब भी है, हिकमत भी है, वो गोया के जामे है इन तमाम की। قَجَّتُكُمْ بِالْحِكْمَةِ, मैं तुम्हारे पास हिकमत लेकर आया हूं। وَلِأُبَيِّنَ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ, और ताकि मैं वाज़े कर दूं तुम्हारे लिए बाज़ वो चीजें जिनमें तुम इख्तिलाफ कर रहे हो। فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ, बस अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और मेरा कहना मानो, मेरी इताअत करो। إِنَّ اللَّهَ هُوَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ, यकीनन अल्लाह ही है, वही है मेरा भी रब और तुम्हारा भी रब, बस उसी की बंदगी करो। هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ, यही सीधा रास्ता है। فاختلف الاحزاب من بينهم, तो फिर मुख्तलिफ ग्रोह जो है वो इख्तलाफात में मुब्तला हो गए उनके बारे में। अब जाहिर बात है कि यहूदियों ने कहा कि वो तो मुर्तद है और वो जादूगर है और वो वलदुज़्ज़िना है और वगैरह वगैरह, नकले कुफर कुफर ना बाशद। एक इंतहा को वो निकल गए, दूसरे इंतहा को ये जो है ईसाई चले गए, उन्होंने खुदा का बेटा बना दिया। जो इनको मान ले बस उसके तो निजात हो गई और उसकी तरफ से वो कफारा बन चुके हैं, गोया के अपने मानने वालों की तरफ से कुर्बानी का बकरा बनकर सूली चढ़ गए। दोनों चीजें बिल्कुल गलत। फवैलुल लिल्लज़ीन ज़लमू मिन अज़ाबि यौमिन अलीम, तो तबाही है और बर्बादी है इन जालिमों के लिए, इन गुनाहगारों के लिए उस दिन के अज़ाब से कि जो बहुत दर्दनाक है। हर यंज़ुरून इल्ला सा'अतन ताथियहुम बख़्ततन, ये किस चीज का इंतजार कर रहे हैं सिवाय क़यामत के कि वो आ जाए अचानक। वहुम ला यशुरून, और उन्हें इसका शऊर भी नहीं होगा। अल अख़िल्लाउ यौमइज़िन बाज़ुहुम लि बाज़िन उदुव्व, ये जो दोस्त हैं दुनिया में जो बड़े गहरे दोस्त हैं, ये उस दिन एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे। इल्लल मुत्तकीन, हाँ जो यहां मुत्तकी हैं, साहिब ईमान हैं, खुदा परस्त हैं, खुदा तरस हैं, उनकी दोस्तियां बरकरार रहेंगी, बाकी सारी दोस्तियां दुश्मनियों में तब्दील हो जाएंगी। या इबाद ला खौफुन अलैकुम, और उनसे कहा जाएगा मेरे बंदो तुम पर कोई खौफ नहीं। अल यौम वला अंतुम तहज़नून, ना आज तुम पर कोई खौफ है और ना तुम्हें किसी भी एतबार से रंजीदा होने की जरूरत है। अल्लज़ीन आमनू बिआयातिना व कानू मुस्लिमीन, यानी वो के जो हमारी आयात पर ईमान लाए और जो के फरमाबरदार थे। उदखुलुल जन्नत अंतुम व अज़वाजुकुम तुहबरून, दाखिल हो जाओ जन्नत में तुम भी और तुम्हारी बीवियां भी, कि तुम्हारी इज्जत की जाए, तुम्हारा एजाज और इकराम हो। युताफ़ो अलैहिम बिसहाफ़ मिन ज़हबिन, अब उन पर जो है खादिम जो है गर्दिश में होंगे, उनके रकाबियां होंगी सोने की, वाकवाबिन और आबखोरे होंगे। वफीहा मा तश्तहील अनफुसो, और वहां होगा उनके लिए वो सब कुछ जो जिसकी इश्तहा है, जो भी इंसान के अंदर है, उसके नफ्स के अंदर जिस जिस चीज की इश्तहा है, ख्वाहिश है, तलब है, वो सब का सब वहां फराहम कर दिया जाएगा। वह तलज़्ज़ुल आयुन, और जिससे कि निगाहें जो है वो लज्जत हासिल करें। हर शय नहायत हसीन होगी, फूल है तो नहायत हसीन है, और अगर बागात है नहायत हसीन है, मंजर नहायत हसीन है, और अल्लाह ताला ने जो उनको बीवियां दी होंगी वो भी नहायत हसीन होगी। वह तलज़्ज़ुल आयुन, वअंतुम फीहा खालिदून, और तुम अब इसमें हमेशा हमेशा रहोगे। वतिल्का जन्नतुल्लती ऊरिस्तुमुहा बिमा कुंतुम तामलून, और ये जन्नत है वो जिसके तुम वारिस बनाए गए हो उन कामों की बिना पर जो तुम करते रहे। अल्लाह की तरफ से हमेशा आता है, ये तुम्हारे आमाल का समर है। बंदा ये कहेगा अल्लाह नहीं, ये तेरा फजल है, तेरा करम है, हम यहां नहीं पहुंच सकते थे। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, लेकिन ये कि अल्लाह ताला की तरफ से कदर अफजाई के लिए, कदरदानी के लिए फरमाया जाएगा, ये तुम्हारे अपने आमाल का नतीजा है। लकुम फीहा फाकिहतुन कसीरतुन मिन्हा ताकुलून, अब इसमें तुम्हारे लिए बड़े कसीर मेवे हैं, उनमें से तुम खाते हो। इन्नल मुजरिमीन फी अज़ाब जहन्नम खालिदून, इसके बरक्स जो मुजरिम होंगे वो जहन्नम के अज़ाब में होंगे हमेशा हमेशा रहने वाले। ला युफत्तरु अन्हुम वहुम फीह मुबलिसून, उन पर कभी कोई हल्का कभी ना कोई वक्फा दिया जाएगा ना तख़फीफ़ की जाएगी, और वो रहेंगे उसके अंदर बिल्कुल नाउमीद होकर के, अब कोई शक्ल हमारी यहां से छुटकारे की नहीं है। वमा ज़लम ना हुम, हमने उन पर कोई जुल्म नहीं किया। वलाकिन कानू हुमुज़ ज़ालिमीन, ये वही लोग थे जिन्होंने जुल्म किया अपनी जानों पर। वकालू वना दो या मालिक, और वो निदा करेंगे, ये मालिक जो है ये जन्नत का दारोगा है, जहन्नम का दारोगा है। ए मालिक, या मालिक, ले यक़्ज़ी अलैना रब्बुक, अब तो तेरा रब को चाहिए कि अब हमारा फैसला चुका दे, खत्म कर दे हमें, अब ये अजाब की सख्ती मजीद झेली नहीं जा रही। किसी तरीके से तेरा रब जो है मालिक, हम पर आखिरी फैसला करके
और हमारा किस्सा चुका दे। قال انكم معكسون, वो जवाब देगा नहीं तुम्हें रहना है, हमेशा हमेशा रहना है। لقد جئناكم بالحق, हम तो तुम्हारे पास ले आए थे सच्चा दीन सच्ची तालीमात। ولكن اكثركم للحق كارهون, लेकिन तुम्हारी अक्सरियत जो है वो हक को नापसंद करती है। ام ابرموا امرا فإنا مبرمون, क्या इन्होंने कोई मामला तय कर लिया है, कोई फैसला कर लिया है? अब ये जो कशाकश हो रही थी कुरैश मक्का के और हुजूर के माबैन, अब उसमें है कि क्या इन्होंने कोई फैसला पुख्ता कर लिया है, यानी फैसला कर लिया कि नहीं मानेंगे, किसी सूरत नहीं मानेंगे। फैन्ना मुबरमियों, तो हम भी फिर फैसला किए लेते हैं। अम या समून अन्ना ला नस्वाओ सिर रहूं, क्या उनका यह ख्याल है कि हम सुनते नहीं है जो ये बैठकर खुफिया जो करते हैं तदबीरें और जो आपस में मशवरे करते हैं? वह नजवा हूं, और जो नजवा करते हैं बला क्यों नहीं? वह रसूलना लदैहिम यक्तुबून, हमारे तो एलची होते हैं उनके पास जो लिख रहे होते हैं, सारी रिपोर्ट हमारे पास आ जाती है, इंटेलिजेंस हमारी जो है वो बहुत चौकन्नी है। قل ان كان للرحمن ولد فانا اول العابدين, اے نبی کہہ دیجئے ان سے اگر رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں پوجتا اس کو, ظاہر بات ہے میں رحمان کو پوجنے کے لیے تیار ہوں, تو اس کا بیٹا ہوتا فی الواقع کوئی اولاد ہوتی اس کی کوئی واقع تو میں اس کو کیوں نہ پوجتا, ہے ہی نہیں۔ یہ ہے در حقیقت تعلیق بالمحال, ایک شے جو ہے ہی نہیں اس کو کہنا کہ اگر ایسا ہوتا تو میں پوجتا اس کو, ظاہر بات ہے کہ ہے ہی نہیں اور نہ اس کا امکان ہے تو پوجنے کا کوئی سوال نہیں۔ اس سے ایک واقعہ بھی ہے میری زندگی کا, ایک منکر حدیث کے ساتھ جو میری گفتگو ہو رہی تھی تو اس نے کہا مجھے بہت ہی, حالانکہ وہ بہت شریف انسان تھا, انجینئر تھا مونٹگومری میں, اور وہ وہاں کے جو کارپوریشن میونسپل کارپوریشن کے انجینئر تھا, سٹی انجینئر, اس نے کہا مجھے چیلنج کے انداز میں کہ مجھے کوئی ایک جگہ بتا دیجئے قرآن مجید کے اندر کہ جہاں پر آپ یہ ثابت کر سکیں کہ نماز صلاۃ سے مراد نماز نہیں ہے۔ نہیں, یہ واقعہ اصل میں اس سے متعلق نہیں, ایک دوسرا واقعہ ٹورنٹو کا تھا, وہ میرے ذہن میں آیا تھا لیکن اب میرا خیال ہے میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں۔ قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین, ہاں یہ میں سنا دوں آپ کو کہ یہ ٹورنٹو میں ایک قادیانی سے بحث ہوئی تھی, اس نے کہا کہ حضور نے فرمایا تھا کہ اگر ابراہیم میرے بیٹے زندہ رہتے تو یہ نبی ہوتے, لو عاش ابراہیم لکان نبیاً, وہ جو ماریا قبطیہ سے رضی اللہ عنہا جو آپ بیٹا دیا تھا اللہ نے, اس کے بارے میں حضور نے فرمایا اگر یہ زندہ رہتے تو نبی ہوتے, تو اس نے کہا اس کا مطلب یہ کہ نبوت ختم تو نہیں ہوئی۔ وہاں میں نے دلیل کے طور پر کہا کہ جب اس طرح کی شرط کی بات ہوتی ہے تو یہ تم دیکھو, امکان الرحمان ولد الفانا اول العابدین, اگر ہے کوئی بیٹا اللہ کا تو میں سب سے پہلے پوچھتا ہوں, تو یہ در حقیقت نفی کا انداز ہے, نہ ابراہیم نے زندہ رہنا تھا نہ نبوت جاری رہنی تھی, وہ تو حضور نے اس بات کے حوالے سے بالکل اسی طریقے سے تو اس کو مانا کہ واقعتاً آپ کی دلیل جو ہے وہ مضبوط ہے۔ سبحان ربی السماوات والارض رب العرش عما یصفون, پاک ہے تمام آسمانوں کا رب اور زمین کا رب, مالک اور آقا, رب العرش اور جو تخت کا رب ہے, تخت کا مالک ہے, عما یصفون ان تمام چیزوں سے جو یہ بیان کرتے ہیں, فذرہم یخوضوا ویلعبوا, تو اے نبی ان کو چھوڑیے یہ غور و خوض میں لگے رہیں, مین میخ نکالتے رہیں اور یلعبوا کھیل کود کرتے رہیں اور استہزاء کرتے رہیں تبصر کرتے رہیں, حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون, یہاں تک کہ پھر ان کی ملاقات ہو جائے ان کے اس دن سے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے۔ وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ, اور وہ اللہ جو ہے آسمان میں بھی وہی الہ ہے اور زمین میں بھی وہی الہ, ایک الہ ہے۔ یہاں اس سے بہت قریب آ جاتے ہیں وہ جو بائبل میں لارڈز پریئر ہے عیسائیوں کی, دائی کنگڈم کم دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز, اے اللہ تیری مملکہ تیری حکومت آئے تیری سلطنت آئے تیری حکومت اور حاکمیت قائم ہو جائے اور تیری مرضی جیسے آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے زمین پر بھی پوری ہو۔ تو وہ تو اللہ ہے الہ آسمانوں میں بھی زمین میں بھی, لیکن یہ کہ یہاں پہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے ذرا سی ایک دے رکھی ہے آزادی کہ اگر تم چاہو تو میرے اگر ناشکری کی روش اختیار کرنا چاہو تو تمہیں اختیار ہے, اس کی وجہ سے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, اس کی وجہ سے یہ سارا فساد ہے, ورنہ یہ کہ یہاں بھی حکومت اللہ ہی کی ہے۔ وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ وہو الحکیم العلیم, اور وہ الحکیم ہے العلیم ہے۔ وتبارک الذی لہ ملک السماوات والارض, بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں اور زمین کی, اس نے تو کہا تھا مصر کی حکومت میری ہے, تمام آسمانوں اور زمین کی حکومت صرف اللہ کی ہے, وما بینہما, اور جو ان دونوں کے مابین ہے, وعندہ علم الساعہ,
और उसके पास है क़यामत का इल्म कि वह कब आएगी। वइलैहि तुरजऊन, और उसी की तरफ तुम लौटा दिए जाओगे। वला यमलिकुल लज़ीना यदऊना मिन दूनिही शफ़ाअत इल्ला मन शहिदा बिल हक़ वहुम यअलमून, और कोई इख्तियार नहीं रखते वो कि जिनको ये पुकार रहे हैं अल्लाह के सिवा किसी शफ़ाअत का, सिवाय उसके कि जो गवाही दे सही और वो जानते हों। जाहिर बात है कि यह कि गवाही सही होगी, कोई गलत बात वहां नहीं कही जा सकती। वला इंसअलतहुम मन खलकहुम लयकूलुन्नल्लाह, और इनसे पूछेंगे कि उनको किसने बनाया जिन्हें ये पूज रहे हैं, कहें अल्लाह ने बनाया। फाना युफिकून, तो फिर ये कहां से फेर दिए जाते हैं, कहां से ये लौटा दिए जाते हैं। वकील ही, और कसम है नबी के इस कौल की, या रब इन्हा उलाए कौमुन ला युमिनून, ए मेरे रब, ये फरियाद का अंदाज है, ए परवरदिगार ये मेरी कौम ईमान नहीं ला रही, ये नहीं मान रहे, ये नहीं सुनकर दे रहे, ये नहीं तस्दीक कर रहे। वकील ही या रब इन्हा उलाए कौमुन ला युमिनून फसफान हम, तो ए नबी जरा दरगुजर कीजिए। अभी अगर ये सूरतें वाकईतन, जैसा कि मेरा ख्याल है कि ये वो जो दरमियानी अरसा है, चार साल से लेकर सन 490 से 890 तक की है, तो जाहिर बात है अभी तो थोड़ा बहुत गुजरा है। फसफा, अभी जरा आप इनसे दरगुजर कीजिए, आप अपना रुख फेर लीजिए। वकुल सलाम, और कहिए सलाम। वकालू सलामा, अगर ये आपके साथ उलझते हैं, उल्टी सीधी बातें करते हैं, इस्तेहज़ा और तबस्सुर करते हैं। वइज़ा ख़ातबहुम जाहिलून क़ालू सलामा, जो सूरह अल फुरक़ान में पढ़ चुके हैं। कुल सलाम फ़सौफ़ यालमून, ज्यादा देर नहीं गुजरेगी कि हकीकत इन पर मुनकशिफ हो जाएगी, हक का हक होना साबित हो जाएगा और बातिल का बातिल होना साबित हो जाएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين اللهم ربنا انس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين। इससे पहले कि हम दौरा तर्जुमा कुरान के सिलसिले को शुरू करें, आज जो हजरात एतिकाफ के लिए तशरीफ लाए हैं मस्जिद में, मैं उन्हें खुशामदीद कहता हूं। ये एक बहुत बड़ी इबादत है और इसकी जो असल रूह है वो अपनी तवज्जो का इर्तिकाज है अल्लाह की तरफ, अल्लाह की बात की तरफ, अल्लाह के कलाम की तरफ। हिंदुओं में दो लफ्ज मुस्तमल हैं, ज्ञान और ध्यान। ज्ञान ध्यान, ज्ञान ध्यान। ज्ञान है इल्म के लिए और ध्यान है तवज्जो को, ध्यान को, तवज्जो को मुर्तकिज करना। तो दो चीजें हैं, इल्म में सही इल्म हासिल हो इंसान को, और दूसरी तरफ यह कि वो अपनी तवज्जो को मरकूज करे। जैसे हम नमाज के लिए खड़े होते हैं तो इन्नी वज्जह तो वजह अलिल्लज़ी फतर अस्समावाति वल्अर्ध हनीफा, वहां भी असल से तवज्जो है, मैंने अपना चेहरा बिल्कुल सीधा कर लिया है उस हस्ती की तरफ कि जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया। तो चूंकि मामूलात होते हैं इंसानी जिंदगी के, हर शख्स के अपने अपने मामूलात हैं, तो उन मामूलात में इंसान इस तरह गुम सा हो जाता है कि उसकी तवज्जो फिर नहीं होती अल्लाह की तरफ। होती भी है तो बड़ी, यूं समझिए कि गंडेदार जैसे नमाज होती है, ऐसी तवज्जो कभी हो गई, कभी ख्याल आ गया, फिर किसी काम में मसरूफ हो गए।
फिर कभी कुछ होश आया, फिर कभी किसी और जरूरत ने अपनी तरफ मुतवज्जे कर लिया। तो इन रूटीन्स को और मामूलात को तोड़कर फिर ये 10 दिन 9 दिन इंसान यकसू हो जाए, अल्लाह के दर पर आकर डेरा लगाए। तो कानूनन तो इतिकाफ इसी का नाम है कि आप ये दिन यहां गुजार रहे हैं बगैर किसी शदीद जो जरूरत है तभी इंसान की जरूरियात जो है उसके सिवा आप मस्जिद से बाहर नहीं निकल सकते। कानूनन तो ये भाव पूरा कर देंगे तो बस उसका ये एक एहतिकाफ हो गया। एक उसकी रूह जो है वो तवज्जो है, इर्तिकाज। इस मस्जिद का जो एहतिकाफ है वो इस एतबार से एक दो आदशा उसे आप कह सकते हैं कि इसमें मोतकिफ हजरात जो हैं पिछली पहली 5 या 6 रातों में कुरान मजीद का 1/6 हिस्सा तर्जुमे के साथ सुनेंगे। ये बात शायद कहीं और किसी और एतकाफ में ये मैसर ना हो। तो अगरचे कुरान हकीम का ये दौरा तर्जुमा कुरान का बड़ा हिस्सा तो पूरा हो चुका, तकरीबन 25वें पारे की आखिरी सूरतें हैं जो आज हम पढ़ेंगे इब्तदा में, लेकिन इसके बावजूद आप समझ लीजिए इसी आज ही के हमारे सबक में सूरह अहकाफ में वादा एक जिक्र आएगा कि कुछ जिन्नात ने सिर्फ 1 मरतबा कुरान सुना हुजूर से और उसका नतीजा यह निकला कि वो ईमान भी ले आए और मुबल्लिग बन गए, दाई बन गए। तो अगर आप 5 दिन तक कुरान सुनेंगे तो आपकी जिंदगियों में हो सकता है, अल्लाह करे, कि अजीम इनकलाब बरपा हो जाए। आपके मकासिद जिंदगी में रुख क्या मैंने रखा हुआ है, किधर मैं जा रहा हूं, इसके बारे में सोचते हुए अपना तजिया करते हुए अपना एहतिसाब करते हुए इंसान अगर कुरान को पढ़े और सुने तो थोड़ा सा कुरान भी, चंद आयतें होती थी जिनसे लोगों की किस्मतें बदल जाती थी, तो आप तो 5 पारे सुनेंगे तर्जुमे के साथ। और अहम इसमें बड़ी अहम अहम सूरतें आ रही हैं और बड़ी बड़ी सूरतों के मजामीन के जो खुलासे अल्लाह ने, अल्लाह इंसानी फितरत से वाकिफ है तो बाज लोग होते हैं कि जो ज्यादा मेहनत कर सकते हैं, बाज चाहते हैं जरा हमें खुलासे मिल जाए, बाज लोग पूरी पूरी किताबें पढ़ते हैं इम्तहान के लिए अपने और बाज जो है खुलासों से काम चलाते हैं। तो अल्लाह ने सबके लिए रखा है कि बड़े बड़े अहम मजामीन जो बड़ी तवील मक्की सूरतों में आए हैं, मदनी सूरतों में, उनके खुलासे अल्लाह ने छोटी छोटी मदनी सूरतों के अंदर दे दिए हैं, वो हिस्सा हमें पढ़ना है, कल से शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। लेकिन इसमें कि नीयत जो है उसकी तस्हीह बहुत जरूरी है। नीयत यह है, कर लीजिए शऊरी तौर पर कि हमें कुरान सुनना है तो इस इरादे के साथ सुनना है कि जो बात समझ में आ जाए और दिल गवाही दे दे कि यह शख्स जो तर्जुमा कर रहा है यह तसन्नो नहीं कर रहा है, तकल्लुफ नहीं कर रहा है, यह खुद अपनी तरफ से कुछ नहीं मिला रहा है बल्कि वाकईतन जो अल्लाह का कलाम है उसी को पेश कर रहा है और दिल ये गवाही दे दे कि यह हक है, सही है, तो फिर इस पर अमल फिर लाजिम है। पहले से फैसला किया हो कि दुरमाल हक है सुदार, अब तुम फैसला कर लो कि जिधर हक मुझे मोड़ेगा मैं मुड़ जाऊंगा, ये नहीं कि अब पूरी जिंदगी तो इधर इस रुख पर गुजरी है, पूरी जिंदगी तो मैं इस काम में लगा रहा हूं, अब कैसे मैं आखिरी वक्त में आकर, या ये कि मैंने तो फलां रुख पर बड़ी तैयारी की है, बड़ी मेहनतें सर्फ की हैं, अब मैं कैसे उसको छोड़ दूं। नहीं, दुरमाल हक है सुदार, हक जिधर मुड़े तुम मुड़ जाओ, ये फैसला करके अगर सुनेंगे तो मैं समझता हूं कि इनकलाब अजीम भी बरपा हो सकता है, इंसानी जिंदगी का रुख बदल जाता है। इसके लिए यह है कि जहनों को तैयार कीजिए। जो बातें वाज तौर पर समझने की वो ये है कि पहले तो यह मालूम हो कि हमारा दीन है क्या, आया ये सिर्फ दूसरे मजाहिब की तरह एक मजहब है या कोई दीन पूरा मुकम्मल निजाम जिंदगी है, वो तो आज ही इंशाअल्लाह एक सूरत से हवाले से आपकी समझ में बात आ जाएगी। फिर यह कि वो दीन हमसे क्या चाहता है, आया नमाज रोजा हमने कर दिया तो बस तकाजे पूरे हो गए या ये कि इसके अलावा दीन का कोई तकाजा है। ये दो चीजें समझ में आनी चाहिए इंसान के, तो इंशाअल्लाह ताला इस हिस्से में कुरान मजीद के इन चीजों की बड़ी जामियत के साथ लेकिन बड़ी वजाहत के साथ जो उसका बयान होगा। बस इसी पर इक्तफा कर रहा हूं। हम सूरह दुखान शुरू कर रहे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन, इससे पहली सूरत सूरह ज़ुखरफ हम पढ़ चुके हैं और सूरह ज़ुखरफ में और सूरह दुखान में वही नस्बत ज़ौजियत है, ये दोनों सूरतें जोड़े की शक्ल में है। चुनाचे आगाज बिल्कुल वही है, हामीम वल किताबिल मुबीन। हामीम कसम है इस रोशन किताब की, वाज़े किताब की, और कसम के बाद मुकसब अलैहा यहां नहीं है, वो मैं बता चुका हूं,
इन तमाम सूरतों में गोया कि महजूफ है मुकसम अलैह। कसम किस बात पर खाई? यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नक लमिनल मुरसलीन। तो इन्नक लमिनल मुरसलीन यहां पर महजूफ मानिए। गवाह है ये कुरान, रोशन कुरान, कह मोहम्मद आप अल्लाह के रसूल हैं, ये आपकी रिसालत का सबूत है, कतई है। और दूसरी नस्बत जो है इन दोनों सूरतों में, वहां जिक्र था कि ये कुरान जो है हमारे पास है असल कुरान। व इन्नहु फी उम्मिल किताब लदैना लअलियुन हकीम। ये कुरान जो है असल तो हमारे पास है, लौह महफूज भी उसे कहा गया है आखिरी पारे में, और किताब मकदून भी कहा गया उसे सूरह वाकिया में। यहां उम्मुल किताब कहा गया था, वहां है असल कुरान। अब वहां से इसके नजूल का जो है वो इस सूरह मुबारका के शुरू में हो रहा है। तो गोया के मजामीन की ये मुशाबहत है। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका, हमने इसको नाजिल किया है एक मुबारक शब में, क्योंकि 21वीं तारीख है, ये 21वीं शब शुरू हो चुकी है। तो ये भी समझ लीजिए कि अशरा, जिसे कि हुजूर ने कहा है कि आखिरी अशरा जो है इत्कुम मिन नार, आग से छुटकारा पाने का है। जिसने ये अशरा पाया जिंदगी में और फिर भी इसकी असल कदर न की और आग से छुटकारा ना पाया, तो बड़ा ही बदनसीब हुआ। तो इसी में लैलतुल कद्र है, और लैलतुल कद्र पर एक मुकम्मल सूरत है आखिरी पारे में, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल कद्र। लेकिन कुरान मजीद में अहम मजामीन चूंकि कम अज कम दो मरतबा आते हैं, वही मजमून यहां भी है। लैला मुबारका और लैलतुल कद्र एक ही शय है, एक ही रात का नाम है। इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल मुबारकतिन, हमने इसको नाजिल किया एक बड़ी मुबारक शब में। इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन, हम हैं खबरदार कर देने वाले। रिसालत का असल मकसद, किताबों का असल मकसद इंजार, खबरदार करना। या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फांजिर, खड़े हो जाइए, कबर कसिए और खबरदार कर दीजिए लोगों को कि जिंदगी यही जिंदगी नहीं है, ये तो जिंदगी का बड़ा ही एक छोटा सा हकीर सा दीबाचा है। असल जिंदगी तो मौत के बाद है। वही नदार आखिरत अलहयान नौकानु या नमून फीहा युफरकु कुल्लु अम्रिन हकीम। इस लैला मुबारका में तमाम पुख्ता फैसले तय पा जाते हैं। हम सूरह सजदा में पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ताला की जो तदबीर है, इस कायनात की जो तदबीर फरमा रहा है, तो एक तो उसकी स्कीम्स बनती हैं, इसके मंसूबे बनते हैं, उसके नक्शे बनते हैं जो हजार साल के होते हैं। अल्लाह का एक दिन हजार साल का है। युदब्बिरुल अम्र मिन अस्समाई इलल अर्द सुम्मा याअ्रुजु इलैहि फी यौमिन काना मिक़दारुहु अल्फ सनतिन मिम्मा तअद्दून। लेकिन फिर हमारे हिसाब से जो हर साल का मामला आता है, तो ये भी एक रात ऐसी है साल की। ये उस यूं समझिए कि जो कॉस्मिक जो एक एम्पायर है अल्लाह ताला, उस ये बजट सेशन है साल का, और इसमें साल के अंदर होने वाले सारे वाकयात के जिम्मे में जो कुछ होना है वो फैसले तय पाकर, और युफरकों का सही मफहूम होगा इशू कर दिए जाते हैं, फर्क कहते हैं अलहदा कर देना, गोया कि इस रात वो फैसले इशू करके और मलाइका के हवाले कर दिए जाते। तो चूंकि ये रात वो अजीम रात है कि जिसमें तमाम साल के फैसले तय पाकर और मलाइका के हवाले कर दिए जाते हैं कि अब इनकी इंप्लीमेंटेशन करो, वो सिविल सर्विस है, वो ब्यूरोक्रेसी है इस कायनात की, कायनाती हुकूमत की। तो उसी रात को अल्लाह ने इस कुरान को लौह महफूज या उम्मिल किताब से उतार दिया समाए दुनिया तक। अमरम मिन इंदेना, और ये तमाम अहकाम जो हम तय कर लेते हैं इस शब में, वो हमारी तरफ से हुक्म होते हैं, तय पा चुके होते हैं। अमरम मिन इंदेना इन्ना कुन्ना मुरसलीन, हम ही हैं भेजने वाले। रहमतम मिन रब्बिक, और तमाम फैसले जो होते हैं अल्लाह ताला के रहमत ही पर मबनी होते हैं, और खास तौर पर इस किताब का भेजा जाना वो तो एक अजीम रहमत है नौ इंसानी के लिए। इन्नहु हुवा समीउल अलीम, यकीन वो सब कुछ वही है, सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला। रब समावाति वल अर्द ममा बैनहुमा, वही है आसमानों और जमीन और जो कुछ उनके माबैन है, उन सब का मालिक और रब। इन कुंतुम मोकिनीन, अगर तुम यकीन करो, यानी ये बात मान लेना तो शायद आसान हो, यकीन करना मुश्किल हो जाता है। हमें नफ्स धोखा देता है, इसका मालिक मैं हूं, ये चीज मेरी है, होना यह चाहिए कि हर शय अल्लाह की है। अमानत चंद रोजा निजास्त दर हकीकत मालिक हर शेख खुदास्त, मेरे पास तो ये चंद दिन के लिए अमानत के तौर पर, ये हाथ भी अल्लाह की अमानत है जिसने मुझे दिया है। अल्लाह पूछेगा कि तुमने गलत काम तो नहीं लिया इससे, और ये हाथ मेरे खिलाफ गवाही देंगे, हम पढ़ चुके हैं इसको, हमारे अपने आजा जो है, अपने हाथ, हमारे पांव, हमारी खाले हमारे खिलाफ गवाही देंगी।
ला इलाहा इल्लहु व युही व युमीत, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, वही जिंदा कर रखता है वही मारता है। रब्बुकुम व रब्बु आबाएकुम अल्अव्वलीन, तुम्हारा भी रब है आका है और तुम्हारे आबाओ अजदाद जो पिछले उनका भी वही रब और आका है। बल हुम फी शक्की यलअबून, लेकिन ये लोग जो है शक ही में पड़े हुए, यानी हुजूर जो कुरान पेश फरमा रहे थे तो जो मक्के में लोग थे उनकी अक्सरियत का हाल ये था कि वो शकूक व शुभात में थे, और या फिर यह कि हंसी मजाक बनाया हुआ था कि ये क्या है, क्या कह रहे हैं मोहम्मद के आसमान से मेरे पास वही आ रही है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरतकीब यौमताती समाओ बेदुखानी मुबीन, तो इंतजार करो जिस दिन के आसमान लाएगा धुआं, एक बड़े खुला रोशन धुआं। इस आयत के बारे में दो आज़िम रिजाल जो हैं उम्मत के, उनके माबेन बड़ा शरीर इख्तलाफ है। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा का कहना यह है कि इससे मुराद है क़यामत से कबल एक बहुत बड़ा धुआं आएगा, और वह अहादीस में भी है, हुज़ूर ने फरमाया है कि ये 10 निशानियां हैं क़यामत से फौरन कबल जो आएंगी, या के बाद दीगर उनमें दुखान भी है। लेकिन यह कि अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला, वो भी बड़े जलील कदर साहबा में से है, वो बड़ी शिद्दत के साथ ये राय रखते हैं कि नहीं, इससे मुराद मक्के में जो कहत पड़ा था वो है। जैसा कि हम पढ़ चुके हैं कि जब भी किसी रसूल को अल्लाह भेजता था तो कुछ ऐसी मुसीबतें भी साथ नाजिल करता था ताकि लोग जो है वो ऐश के अंदर, तो ज्यादा आदमी गाफिल होता है, तकलीफ में कुछ ना कुछ बेदार होकर अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होता है, तो ये मुतवज्जे हो जाए, सुने और गौर करें, तभी तो कोई बात समझ में आएगी। तो वहां मक्के में भी एक कहत आया था, और कहत में यह हुआ था कि जब बारिश बिल्कुल ना हो तो बिल्कुल सहरा के इलाके में, तो आप समझिए कि वो गर्दा ही गर्दा, वो धुआं सा पूरा जो है फिजा के अंदर अट जाता है। बहरहाल ये दोनों आरा हैं, और चूंकि दोनों साहबा हैं, जलील कदर साहबा हैं, लिहाजा इनमें फिर मुहाकमा करना कि हम ये कहें कि ये सही नहीं वो सही है, ये मेरे नजदीक दुरुस्त नहीं है, मैंने दोनों चीजें आपको आपके सामने रख दें। फरतकी जो मताती समाओ में दुखानी मुबीन यक्षन नाश, वो धुआं जो है ढांप लेगा लोगों को, हाजा आजाब अलीम, और वो बहुत बड़ा आजाब होगा। रब नक्शिफ अन्ना आजाब इन्ना मोमिनून, उस वक्त लोग कहेंगे कि अल्लाह जरा इस अदाब को हमसे खोल दे, दूर कर दे, हम ईमान ले आएंगे। अन्ना लहुम ज़िक्रा, कहां है इनके लिए याद दहानी और नसीहत अख़्ज़ करने की, कहां इनमें इस्तेदाद है। वक़द जाहुम रसूलुम मुबीन, जबकि इनके पास रसूल मुबीन आ चुके हैं, रोशन हर शेय की हर हकीकत को वादे कर देने वाले। सुम्मत वल्लाहु अन्हु, और फिर उन्होंने मुंह मोड़ा है, उनसे पीठ मोड़ी है। वकालू मुअल्लमुन मजनून, और कहा है नकले कुफर कुफर न बाशन माजल्ला, ये सिखाया पढ़ाया हुआ शख्स है, किसी ने सिखा पढ़ा दिया इनको मोहम्मद को, या ये कि मजनून है, इनका कोई दिमागी तवाजुन ठीक नहीं रहा है, या कोई आसेब का जिन्नात का साया हो गया है माजल्ला। इन्ना काशिफुल अजाब कलीलन, हम थोड़ी देर के लिए इस अजाब को दूर कर देंगे। इससे जो है अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला उन्होंने दलील पकड़ी है कि क़यामत से कबल वाला धुआं जब आएगा तो उसके खुलने का, उसके दूर होने का कोई सवाल नहीं। हाँ यह कि ये जो अज़ाब आते हैं, फला नुज़ीक़न्नहुम मिन अल-अज़ाब अल-अदना दून अल-अज़ाब अल-अकबर, उसमें इम्कान होता है। इन्नकुम आयदून, लेकिन तुम लोग फिर कोई कुछ करोगे जो पहले कर रहे थे, जैसे कौम मूसा को हम देख चुके हैं, सात इस किस्म की निशानियां उनके सामने आई, हर मरतबा उन्होंने कहा कि अगर तुम ऐ मूसा जरा इसको दूर करवा दो, अपने रब से दुआ करो, फिर हम ईमान ले आएंगे, लेकिन हर मरतबा फिर वो उससे मुनकिर हो गए। यौम नब्तशुल मफसद अल-कुबरा, जिस दिन के हम इन्हें पकड़ेंगे, बड़ी पकड़ यानी बड़ा अजाब जब आएगा, इन्ना मुंतकिमून, तब हम इनसे पूरा पूरा इंतकाम लेंगे। वलकद फतन्ना क़ब्लहुम कौम फिरौन, और हमने इनसे पहले फिरौन की कौम को भी आजमाया था। वजाअहुम रसूलुन करीम, उनके पास भी एक बहुत ही बाइज्जत रसूल आए थे, हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम, अन अद्दू इलैया इबाद अल्लाह, उन्होंने मतालबा किया था कि अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो, बनी इसराइल को मेरे साथ जाने दो। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, मैं तुम्हारे लिए हूं एक अमानतदार रसूल, मैं वही पैगाम लेकर आया हूं जो अल्लाह ने दिया है तुम्हारे रब ने। वल्लाह तआलू अलल्लाह, देखो अल्लाह के मुकाबले में सरकशी न करो, यानी मेरे मुखालफत करोगे, मैं अल्लाह का रसूल हूं, उसका नुमाइंदा हूं, तो गोया कि अल्लाह के मुकाबले में सरकशी है। इन्नी आतीकुम बिसुल्तानी मुबीन, मैं तुम्हारे पास लेकर आया हूं एक खुली सनद। वही उस तो मैं रब भी व रब कुम अंतर जुमून, और मैंने पनाह पकड़ ली है अपने रब की, जो तुम्हारा भी रब है, लेकिन तुम मानते नहीं हो उसको कि तुम मुझे संसार न कर सको। वही लम तू मैनू ली फाता दे लू, तो अगर तुम मेरी बात मानते नहीं हो तो कम से कम मुझसे दूर रहो, मुझ मेरे खिलाफ किसी इकदाम की कोशिश न करो।
फदा रब्बहु अन्न हाउलाए कौम मुजरिमून, फिर उन्होंने अपने रब से दुआ की कि परवरदिगार ये फिरौन और उसकी कौम तो ये तो जुर्म पर अड़े हुए हैं, मुजरिम है। फासले बेबादी, अल्लाह ने यह हुक्म दे दिया कि ठीक है मेरे बंदों को लेकर रातों रात निकल जाओ, लैलन इन्नकुम मुत्तबाउन, और देखो तुम्हारा पीछा किया जाएगा, ताकुब किया जाएगा। वतरुकिल बहर रहवा, और देखो जब तुम्हारे लिए हम समंदर को फाड़ देंगे, रास्ता बनाएंगे, तो उस समंदर को उसी तरह रुका हुआ रहने देना। वतरुकिल बहर रहवा इन्नहुम जुन्दुम मुग़रकून, इसलिए कि यह भी तुम्हारा ताकुब करते हुए वहां से गुजरने की कोशिश करेंगे और फिर ये गर्क हो जाएंगे। कम तरकू मिन जन्नातिन व उयून, कितने ही उन्होंने बागात छोड़े जो उन्होंने बनाए थे बड़ी मेहनत से, और उयून और चश्मे सब छोड़कर निकल आए और गर्क हो गए। बजरोइन, और खेतियां, व मकामिन करीम, और कितने आला घर, व नामतिन, और कैसे कैसे नाजो नाम का सामान, कानू फीहा फाकिहीन, जिसमें कि वो ऐश किया करते थे, कजालिक यूं ही हुआ, व और रसनाहा कौमन आखरीन, और फिर हमने उसका वारिस बना दिया इन तमाम चीजों का और लोगों को। फमा बकत अलैहिम अस्समाउ वल अर्द, तो न उन पर आसमान रोया और न जमीन, वमा कानू मुनजरीन, न फिर उन्हें कोई मोहलत मिली। वलकद नजैना बनी इसराइल मिन अज़ाबिल मुहीन, और हमने बनी इसराइल को उस जिल्लत आमेज अजाब से कि जिसमें कि कौम फिरौन ने उन्हें मुबतला किया, वह निजात दे दी, मिन फिरौन, फिरौन से। इन्नहु काना आलिया मिन अल मुसरिफीन, वो तो हद से बढ़ जाने वाला भी था और सरकश भी बहुत था। एक तो शख्स सिर्फ यह कि मासियत का इर्तिकाब करता है, गुनाहों का इर्तिकाब करता है, हद से गुजर जाता है, एक एक सरकश भी होता है, दोहरा दोहरा जुर्म। वलकद इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन, और हमने बनी इसराइल को इल्म के बावजूद हमने उन्हें पसंद किया था तमाम जहान की कौमों पर, यानी बनी इसराइल की जो भी खराबियां या कोताहियां वो भी हमारे इल्म में थी, लेकिन यह कि फिर भी हमने उन्हें कबूल किया। और वाकया यह कि बहुत बड़ी उनको अल्लाह ताला ने उनको बड़ी फजीलत दी। दो मरतबा सूरह बकरा में वायत हम पढ़ चुके हैं, या बनी इसराइल अस्कुरु रहमती अल्लति अनमतु अलैकुम व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, मैंने तुम्हें तमाम जहान की अकवाम पर फजीलत दी है, तो इसमें कोई शक नहीं। अगरचे इनके बड़े बड़े जराइम भी आए हैं जो कुरान मजीद में सूरह बकरा में खासतौर पर बयान हुए हैं, फिर भी तौहीद एक ऐसी शय है जिसके साथ ये चिमटे रहे हैं। इनके लिए इनकी जो यूं समझिए कि सवाद आजम जो है उसके यहां कोई मुशरिकाना जो है औहाम पैदा नहीं हुए। कोई अवाम में से कुछ मुबतला हो जाए, इन्हों में से एक ही तबका था एक जमाने में कि जिसने हजरत उज़ैर को खुदा का बेटा करार दे दिया था, लेकिन यह कि वो भी पूरी कौम ने नहीं। इस एतबार से अल्लाह ताला ने इनको एक फजीलत दी थी। वातैनाहु मिनल आयात माफी बलाउ मुबीन, और हमने इन्हें बहुत सी ऐसी निशानियां दी थी कि जिनमें इनके लिए बलान हसना जिसको कहते हैं, इनके लिए ऐसी आजमाइशें कि जो इंसान की भलाइयों को और अच्छाइयों को उभारें और निखार कर जाहिर करें। इन्नहाउलाए लयकुलून, लेकिन ये लोग जो है वो ये कह रहे हैं, यानी ये मक्के वाले, अब जिक्र करके बनी इसराइल का चूंकि मक्की सूरतें हैं, अब आहाउला ये लोग जो है लयकुलून वो ये कहते हैं, इन ही अल्लाह मौतुल्ला व मा नहनु बिमुनशरीन, बस ये एक ही मौत होगी हमारी की जो होने वाली थी, बाकी ये कि हम अब उठने वाले नहीं हैं, दोबारा हमें नहीं उठाया जाएगा और हमारा बासे बादल मौत पर हम अकीदा नहीं है। फातू बे आबाइना इनको तुम सादिकीन, अगर तुम कहते ही हो कि मरने के बाद ये उठना है तो अच्छा फिर हमारे आबाओ अजदाद को जिंदा करके ला के दिखाओ, हम मान लेंगे। अहम खैरुन अम कौम तुब्बा, क्या वो बेहतर है या तुब्बा की कौम। ये तुब्बा जो है ये लकब था यमन के बादशाहों का, जैसे मिस्र के बादशाहों का लकब था फिरौन और इराक के बादशाहों का था नमरूद, इसी तरीके से ये तुब्बा कहलाते थे कि जो यमन के बादशाह होते थे। वल्लदीन मिन कब्लिहिम, और वो लोग जो उनसे पहले थे, अहलकनाहुम इन्नहुम कानू मुजरिमीन, हमने उन सबको हलाक किया, वो सब मुजरिम थे, गुनाहगार थे। वमा खलक ने समावा वल्लत वमा बैन हुमा लाइबीन, और आसमानों को और जमीन को और जो कुछ उनके माबैन है कोई खेल के तौर पर तो तखलीक नहीं फरमाया। मा खलक ना हुमा इल्ला बिल हक, हमने नहीं बनाया उनको मगर हक के साथ। वलाकिन अक्सर हम ला आलमून, लेकिन उनकी अक्सरियत इल्म नहीं रखती। इन यौमुल फसल मीकात हूं अजमाइन, यकीनन वो फैसले का दिन ये इनके वक्त मुअय्यन है इन सब के लिए। यौम ला युग्नी मौलन अन मौलन शैया, जबकि कोई साथी दोस्त रफीक हिमायती किसी दूसरे के काम नहीं आ सकेगा।
वला हुम युनसरून, ना उनकी कोई मदद की जाएगी। इल्ला मन रहम अल्लाह, सिवा इसके कि जिस पर अल्लाह रहम फरमा दे। इन्नहु हुवल अज़ीज़ुर रहीम, यकीनन वो जबरदस्त है रहम फरमाने वाला। इन्ना शजरत अज़्ज़क़ूम, इसका पहले भी जिक्र हो चुका है, ज़क़ूम का जो दरख्त है, तआमुल असीम, वो गुनाहगारों का खाना है, जो उन्हें राशन मिलेगा जहन्नम में। कल मोहल यगली फिल बुतून, और वो जब भूख के मारे खाएंगे, हालांकि निहायत बदशक्ल होगा, बदजेब होगा, बदजायका होगा, बदबूदार होगा, लेकिन यह कि भूख की शिद्दत से बेताब होकर खाएंगे, लेकिन जब वो अपने पेटों को भरेंगे उससे, तो वो जाकर खौलेगा अंदर, जैसे कि पानी खौलता है उबलता हुआ, इस तरह उनके पेटों के अंदर जाकर वो खौलेगा, जैसे कि पिघला हुआ तांबा खौलता है। कगलियल हमीम, जैसे कि पानी खौलता है, जबकि खुजू हो फातिलू हो इला सवाई जहीम, फिर कहा जाएगा पकड़ो इसको अब और धकेल कर इसे ले जाओ ऐन बीचों बीच जहन्नम के। सुब्बू फौकरा से बिन अजाबिल हमीम, फिर इसके सर के ऊपर जरा खोलते पानी के तरेड़ों का अजाब दो। रुक चखो, इन्नका अंतल अज़ीज़ुल करीम, यकीनन तुम तो बड़े जबरदस्त हो, बड़े बाइज्जत हो। अब अबू जहल से कहा जाएगा ना, तुम्हें तो बड़ा फख्र था, तुम तो बहुत अकड़ते थे। ए वलीद बिन मुग़ीरा, तुम्हें अपनी दौलत पर, जायदाद पर बड़ा फख्र था, अब चखो ये मजा। रुक इन्नका अंतल अज़ीज़ुल करीम, इन नहादा माकुन तुम भी तम तरून, ये वो चीज है जिसके बारे में तुम धोखे में पड़े हुए थे या शक कर रहे थे। इन मुत्तकीन फी मकानिन अमीन, इसके बरक्स जो मुत्तकी होंगे अल्लाह के बंदे, वो होंगे बड़े अमन वाली जगह पर, पुरसकून, फी जन्नातिन व उयून, बागात में और चश्मों में। यलबसून मिन सुंदसिन व इस्तबरकिन मुतकाबिलीन, लिबास उन्होंने पहना होगा जो बारीक रेशम का भी होगा और गाढ़े का भी। यानी ये कि इंसान का जो नीचे का हिस्सा लिबास होता है वो गाढ़ा होता है, गाढ़ा रेशम, और ऊपर जो है वो बारीक रेशम। मुतकाबिलीन, एक दूसरे के सामने रुख करके बैठे होंगे, कज़ालिक ऐसे ही होगा। वज़व्वजनाहुम बिहूरिन, और हम उनकी शादी कर देंगे, उनको ब्याह देंगे हूरों से कि जो बड़ी बड़ी आंखों वाली होंगी। यदऊन फीहा बिकुल्लि फाकिहतिन आमिनीन, फिर वो ऑर्डर करेंगे, बनाएंगे, तलब करेंगे उसमें हर तरह की चीज, बड़े इत्मीनान के साथ जो फल चाहेंगे ऑर्डर देंगे। ला यज़ूकून फ़ीहा الموت إلا الموتة الأولى, अब उन्हें मौत नहीं आएगी, वो मौत जो आ चुकी बस उसके बाद अब कोई मौत नहीं, अब जन्नत में हमेशा हमेशा का क़याम होगा। ववक़ाहुम अज़ाब الجحيم, और अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया है अजाब जहन्नम से। अल्लाहुम रब्बना जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमें भी उनमें शामिल करे। फ़ज़लन मिन रब्बिक, और यह फजल होगा तेरे रब की तरफ से। यकीनन उनके अमाल भी होंगे, उनकी अपनी मेहनतें भी होंगी, लेकिन यह कि सिर्फ मेहनत और सिर्फ अमल नहीं, अल्लाह का फजल, उसका करम, उसकी रहमत भी जरूरी है। ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम, यकीनन ये बहुत बड़ी कामयाबी है। फ़इन्नमा यस्सरनाहु बिलिसानिका लअल्लहुम यतज़क्करून, तो हम ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कुरान को आपकी जबान पर आसान कर दिया है। यह बड़ी फसीह जबान है कुरान की, अरबी जबान जो है कोई शकील नहीं है। आप मकामात हरीरी किताब पढ़कर देखिए, एक एक हर्फ के ऊपर जो है इतने भारी भरकम अल्फाज, जो यूं समझिए कि जो बहुत ही नामानूस अल्फाज हो इस्तेमाल करता है, एक शख्स अपना दिखाना चाहता है कि मेरी वोकैबुलरी इतनी है, लेकिन अल्लाह के सामने तो मकसद ये है कि लोग समझ जाएं। अल्लाह को अपने इल्म का मुजाहरा मकसूद नहीं है, बल्कि यह कि ताकि लोग समझें। तो बहुत सादा, सहले मुमतना जिसको कहा जाता है अरबी जबान में, सहले मुमतना, फसाहत और बलागत की मेराज, लेकिन बहुत आसान। फ़इन्नमा यस्सरनाहु बिलिसानिका लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि वो इसे नसीहत अखज करें, इसको समझ सकें। फरतकीब इन्नहुम मुर्तकिबून, तो है ना भी, आप भी इंतजार कीजिए, ये भी इंतजार कर रहे हैं। फरतकीब उसी के आगे है, वो दुखान मुबीन जो आने वाला है, गोया कि उसकी पेश की खबर दे दी गई कि अब वो अजाब तुम पर जो आएगा, वो अजाब की जिसकी अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला के नजदीक वो कहत का अजाब था। सूरतुल जासिया, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, हामीम, तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, यह सूरह मुबारक, और फिर इसके बाद आएगी सूरह अहकाफ, ये आपस में जोड़ा है। चुनांचे इन दोनों का शुरू इसी आयत से होगा, तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, जो इससे हो रहा है। उतारा जाना है इस किताब का उस अल्लाह की तरफ से जो जबरदस्त है और कमाल हिकमत वाला। इन फिस समावात वल अर्ज़ लआयातिल मोमिनीन, यकीन आसमानों और जमीन में निशानियां हैं मानने वालों के लिए। वफी खल्क़िकुम, और तुम्हारी तखलीक में। वमा यबुस्सु मिन दाब्बतिन, और जो अल्लाह ने फैला दिए हैं तमाम जानदार। आयातुल लिक़ौमिन यूक़िनून, निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो यकीन करें।
واختلاف الليل والنهار وما انزل الله من السماء من رزق فاحيا به الارض بعد موتها وتصريف الرياح آیات لقوم يعقلون. اور یہ جو اللہ نے اور آسمان دن اور رات کا اختلاف اور جو اللہ نے اتارا ہے آسمان سے رزق یعنی رزق روزی پانی اتارا ہے, پانی ذریعہ بنتا ہے زمین سے روزی کے نکلنے کا, تو گویا کہ پانی جو آ رہا ہے یہی رزق ہے, یہ ذریعہ بنا ہے. فاہیا بھی لگا بعد موت, پانی کو یہاں رزق کہا گیا ہے, پھر زندہ کر دیا اس کو, اس نے زمین کو اس کی موت کے بعد, یعنی اس میں بے آب و گیا تھی, کوئی ہریاول تھی نہیں, اور اب وہاں فصل آ گئی ہے. وہ تصریف الریاح ہے, اور اسی طرح ہواؤں کے چلنے میں آیات لقوم یعقلون, یہ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں. یہاں لوگوں نے نوٹ کر لیا ہوگا کہ جس کو میں نے سورہ بقرہ میں آیت الآیات کہا تھا, 21ویں رکوع کی پہلی آیت, اس میں ایک آیت میں جو جمع تھی وہ یہاں تین چار آیتوں کے اندر آ کر اللہ نے ان کو بیان کیا. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. بلکہ یہاں ابھی ان میں سے بات آئی بھی نہیں ہے, اسی لیے میں نے اس کو عنوان دیا آیات الآیات. تلک آیات اللہ نتلوها علیك بالحق, اللہ کی نشانیاں ہیں جو ہم پڑھ کر سنا رہے ہیں آپ کو حق کے ساتھ. فبأي حدیث بعد الله وآياته يؤمنون. تو اب یہ اللہ کی اس بات پر جو اللہ نے اتار دیا قرآن کو اور اس کی آیات کے بعد, اب کس چیز پر یہ ایمان لائیں گے؟ اگر اس پر ایمان نہیں لائے تو کوئی بڑے سے بڑا معجزہ دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے. اس لیے کہ ایمان لانے کی شرط تو یہ ہے کہ آدمی خود طالب حق ہو, طالب ہدایت ہو. طالب ہدایت کے لیے یہ بہت بڑا معجزہ ہے قرآن, اور یہ ہدایت کا بہت بڑا منبع ہے, چراغ ہے, سراج منیر ہے. اور کو طالب حق نہیں ہے وہ بڑے سے بڑا معجزہ دیکھ کر بھی نہیں مانے گا. ویل لکل افاق نسیم, تباہی ہے, بربادی ہے ہر اس شخص کے لیے جو جھوٹا ہے, باتیں گھڑنے والا, اسیم گناہگار ہے. یسمع آیات اللہ تتلا علیہ, وہ سنتا ہے اللہ کی آیات جو اسے پڑھ کر سنائی جاتی ہیں. ثم یصر مستکبرا کأن لم یسمعہا, پھر وہ اڑا رہتا ہے ضد پر, اصرار سواد سے جب ہوتا ہے ضد کرنا. ثم یصر مستکبرا, اور تکبر کرتا ہے, اڑا رہتا ہے کأن لم یسمعہا, ایسے جیسے انہوں نے سنا ہی نہیں اس کو. فبشر ہو بے عذاب علیم, یہ اکثر و بیشتر جو قریش کے سردار تھے ان کا حال یہی تھا. تو اے نبی ان کو بشارت دے دیجئے بہت بڑے عذاب کی, بہت دردناک عذاب کی. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا, اور جب اس کے علم میں ہماری آیات میں سے کوئی بات آ جاتی ہے تو بجائے اس پر غور کرنے کے اس کا مذاق اڑاتا ہے. اولئک لہم عذاب مہین, یہ لوگ وہ ہیں کہ جن کے لیے اہانت آمیز عذاب ہوگا. من ورائهم جہنم, اور ان کے اس کے پیچھے, ان کے پیچھے ان کے پرے دوزخ ہے, یعنی منتظر ہے ان کی. ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا, جو کمائی انہوں نے دنیا میں کی ہوگی, مال و دولت جمع کیا ہوگا, وہ انہیں کچھ نہ بچا سکے گا اس دوزخ سے. ولا اتخذوا من دون اللہ اولیاء, نہ ہی وہ جو جن کو انہوں نے اللہ کے سوا اپنا اولیاء بنایا ہوا ہے, سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری سفارش کریں گے, یہ ان کے جو بھی معبود تھے جھوٹے معبود, وہ بھی نہیں بچا سکیں گے. ولہم عذاب عظیم, اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہوگا. ھذا ھدن, یہ قرآن ہے ہدایت. والذین کفروا بآیات ربی, اور جو لوگ اپنے رب کی آیات کا کفر کریں گے, لہم عذاب من رجز علیم, ان کے لیے تو ایک بڑے دردناک بلا کا عذاب ہوگا. اللہ الذی سخر لکم البحر لتجری الفلک فیہ بامرہ, اللہ ہی ہے وہ کہ جس نے تمہارے لیے سمندر کو اور دریاؤں کو مسخر کر دیا ہے, تمہاری خدمت میں لگا دیا ہے تاکہ اس میں کشتیاں چلیں اس کے حکم سے. بلے تب تغو من فضل ہی, اور تاکہ تم فضل تلاش کرو اللہ کا. کشتیوں کے ذریعے سے ہی سامان تجارت ادھر سے ادھر جاتا تھا. ولعلکم تشکرون, اور تاکہ تم شکر کرو. وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا منہ, اور اللہ نے تو تمہارے لیے مسخر کر دیا, تمہارے لیے کام میں لگا دیا وہ سب کچھ جو آسمانوں میں ہے اور وہ سب کچھ جو زمین میں, کل کا کل اپنی طرف سے. یہ جو آیات آتی ہیں کہ آسمان اور زمین میں جو شہر اللہ نے تمہارے لیے مسخر کر دی ہے, اس میں یقیناً اشارہ تھا کہ انسان اپنی علمی ترقی اور اپنی ٹیکنالوجی کی ترقی کے ذریعے سے ان چیزوں تک رسائی حاصل کر سکتا ہے. اللہ نے تو مسخر کیا ہوا انہیں, گویا کہ انسان کی جو ریچ ہے, جہاں تک کہ اس کی رسائی ہے, وہ ہے, اور اللہ تعالیٰ نہ معلوم کہاں کہاں تک انسان کو پہنچا دے گا. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, اس میں آیات ہیں, نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ,
اے نبی ذرا اہل ایمان سے کہہ دیجئے کہ کچھ دیر کے لیے ابھی ذرا معاف کرتے رہیں ان لوگوں کو کہ جنہیں اللہ کے دنوں کا انتظار نہیں ہے، جو نہیں سمجھتے کہ وہ عذاب والا دن ان پر بھی آ سکتا ہے، یعنی یہ بھٹکے ہوئے، کیونکہ یہ ابھی یوں سمجھیے کہ وسط ہے مکی دور کا، تو اس میں ابھی وہی تلقین کی جا رہی ہے کہ جلدی نہ کریں مسلمان کہ اللہ کب تک انہیں چھوٹ دے گا، وہ عذاب ان پر آ جانا چاہیے، نہیں ابھی ذرا ان سے درگزر کرو۔ قل للذین آمنوا، اے نبی کہہ دیجئے اہل ایمان سے، یغفروا، ذرا درگزر کریں، للذین لا یرجون ایام اللہ، اب یہ وہ ایام اللہ کے لفظ آ گئے، از تذکیر بے ایام اللہ، یہ انہیں امید نہیں ہے، انہیں کوئی کھٹکا نہیں ہے، یہ بھولے ہوئے ہیں اللہ کے وہ دن کے جن میں بڑی بڑی قوموں کو ہلاک کر دیا گیا، انہیں کوئی اندیشہ نہیں ہے۔ لیجزی قوموں میں ماں کانو یکسبون، تاکہ اللہ تعالیٰ بدلہ دے ہر قوم کو ان کی اپنی کمائی کے مطابق، من عمل صالحا فلنفسہ، جس کس نے اچھے کام کیے تو اپنے لیے کیے، اپنے بھلے کے لیے کیے، اپنے فائدے کے لیے کیے، ومن اساء فعلیہا، جس نے برا کام کیا وہ اس کا وبال اسی پر ہوگا، ثم الی ربکم ترجعون، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي اسرائیل الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ، اور ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب بھی دی اور حکومت بھی دی اور نبوت بھی دی، وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ہم نے انہیں بہت سی طیبات، بڑی پاکیزہ چیزوں سے نوازا، وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور انہیں تمام جہان کی قوموں پر فضیلت دی۔ یہ فضیلت تو اب بھی ان کی قائم ہے، کسی اور قوم میں اتنے نبی نہیں آئے ہیں دنیا میں جتنے کہ حضرت اسحاق یا یوں کہیے حضرت یعقوب کی نسل میں آئے، ویسے تو نسل جو ہے حضرت ابراہیم کی ہے، لیکن بنی اسرائیل چونکہ حضرت یعقوب سے اپنے آپ کو منسوب کرتے ہیں، حضرت یعقوب کا لقب تھا اسرائیل، اور ان کے 12 بیٹے تھے، اسے 12 قبیلے، اور یہ بڑی قوم بنی۔ تو جتنے نبی ان میں آئے ہیں، 1400 برس تک تو نبوت کا تار ٹوٹا ہی نہیں، یوں سمجھیے کہ ایک زنجیر چلی آ رہی ہے اور کڑی سے کڑی جڑی ہوئی ہے، نبوت کی کڑی ٹوٹی نہیں، اور زنجیر شروع ہوئی ہے دو رسولوں سے، حضرت موسیٰ ہارون دو بیک وقت موجود تھے، اگر ختم بھی ہوئی ہے تو دو، حضرت عیسیٰ اور یحییٰ، اور ان دونوں کے مابین 1400 برس کا فصل ہے اور کبھی زنجیر ٹوٹی نہیں۔ وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ الْأَمْرِ، لیکن دیکھ لیجئے بات سمجھنے کی وہ کیا ہے کہ پھر ان کے عمل کی وجہ سے، بدعملی کی وجہ سے، انہوں نے جب دین کو پشت دکھا دی، دین کی طرف پیٹھ کر لی، دنیا میں منہمک ہو گئے، آخرت کو بھول گئے، عیاشیوں میں، بدماشیوں میں لگ گئے، تو پھر وہی قوم ہے جس کے بارے میں دو مرتبہ آ چکا ہے سورہ بقرہ میں، پھر سورہ آل عمران میں، ضربت علیہم الذلت والمسکنہ، ان پر ذلت اور مسکنہ تھوپ دی گئی، اور وہی حال ہمارا ہے۔ اللہ نے ہمیں محمد رسول اللہ کی امت میں بنایا، پیدا کیا، بہت بڑا احسان، لیکن یہ کہ آج ہمارا حال کیا ہے، 150 کروڑ ہیں دنیا میں تقریباً، 1.5 ارب، لیکن دنیا میں کوئی عزت نہیں ہے ہماری، کوئی حیثیت نہیں، بین الاقوامی معاملات میں کوئی ہماری رائے لیتا ہی نہیں، پوچھتا ہی نہیں، کسنمی پرست کے بھیا کی استھی تو وہ کون، تمہاری بھی کوئی رائے ہے کہ نہیں، بلکہ ہمارے فیصلے ان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں۔ زیادہ وقت نہیں ہے، اس پہ میری انگریزی میں بھی ایک ویڈیو ہے، دی ٹرموائل ان دی مسلم امہ، باقی یہ کہ اردو میں تقاریر ہے۔ ہم نے ان کو دیا، وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ الْأَمْرِ، ہم نے کھلی کھلی باتیں اپنے امر کی ان کو عطا کر دی، اسے مراد ہے دین، ہم نے ان کو وحی بھیجی، ان کے اوپر کتنے نبی تھے جن پہ وحی آتی رہی، کتابیں دی، تورات دی، زبور دی، انجیل دی، فمختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، لیکن یہ کہ انہوں نے اختلاف جو کیا بعد میں، اور وہ جو ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، وہ یہودی علیحدہ ہو گئے، نصارہ علیحدہ ہو گئے، یہودیوں میں کتنے فرقے بن گئے، نصارہ میں کتنے فرقے بن گئے، یہ اختلاف انہوں نے کیا اس کے بعد کہ ان کے پاس العلم آ چکا تھا، اور بغيا بينهم، زدم زدہ، دی ارج ٹو ڈومینیٹ، یہ اصل سبب ہے اس اختلاف کی جو تفرقے پر منتج ہوتا ہے۔ ان ربک یقضی بینہم یوم القیامت فیما کانوا فیہ یختلفون، یقیناً آپ کا رب فیصلہ کرے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام باتوں کا جس میں یہ اختلاف کرتے رہے۔ ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر، پھر اے نبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو بنا دیا، کھڑا کر دیا امر کی ایک شریعت پر، امر تو وہی ہے، دین تو ایک ہی چلا آ رہا ہے، امر اللہ ایک ہی ہے، دین اللہ کا ایک ہی ہے، سورہ شورہ میں ہم تفصیل سے دیکھ چکے، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، دین تو ایک ہے لیکن شریعتیں مختلف ہیں، شریعت موسوی، شریعت محمدی، یہاں وہ لفظ آ گیا۔ پھر ان کے بعد، بنی اسرائیل کے بعد، ہم نے آپ کو اے نبی ایک ہمارے دین کا ایک خاص جو ایک ایڈیشن سمجھیے، فائنل اینڈ کمپلیٹ ایڈیشن، وہ ہے کہ جو شریعت محمدی ہے، الیوم اکملت لکم دینکم
واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا من الامر فتبع ہا. تو اب یہ شریعت ہے، اس کی آپ کو پیروی کرنی ہے. ولا تتبع احوا الذین لا یعلمون، اور ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے کہ ان کے پاس کوئی علم ہی نہیں ہے. انہم لن یغنو عنک من اللہ شیئا، اے نبی یہ آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچا نہیں سکیں گے، کیونکہ کئی مرتبہ یہ مضمون آ چکا ہے. اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کے اندر ہماری اس بات کو جو ہے کہیں پیچھے ڈال دیا یا کہیں کوئی کمپرومائز کر لیا، تو پھر کوئی آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچانے والا نہیں ہوگا. سورہ بنی اسرائیل کی جو آیات ہیں، وَإِن قَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ، اے نبی یہ لوگ تو تلے ہوئے ہیں اس پر کہ آپ کو مجبور کر دیں کہ آپ اس قرآن کو کچھ بدلے اور اپنی طرف سے کچھ قرآن گھڑ کر اب پیش اس میں شامل کر دیں. لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ اِذًا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا، اگر آپ ایسا کر دیں تو آپ کو دوست بنا لیں گے، کمپرومائز ہو جائے گا. وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا، اگر ہم نے آپ کو جمائے نہ رکھا ہوتا تو عین ممکن تھا کہ آپ ان دباؤ کے تحت کچھ نہ کچھ ان کی طرف جھکنے کی بارے میں خیال آپ کے دل میں آ جاتا. اِذَا لَّذَقْنَاكَ ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَضِعْفَ الْمَمَاتِ، اگر ایسا ہو جاتا تو پھر ہم آپ کو مزہ چکھاتے، دنیا میں بھی دوہرا عذاب، آخرت میں دوہرا عذاب. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم لا تجد لك علينا نصيرا، اور پھر آپ کو کوئی مددگار نہ ملتا ہم سے چھڑانے والا. تو اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے کہ جو آپ کو دیا گیا اس پر ڈٹے رہیے. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ، اور یہ ظالم لوگ ہیں، مشرک ہیں، کافر ہیں، یہ ایک دوسرے کے پشت پناہ ہیں، مددگار ہیں. وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ، جبکہ اللہ ولی ہے، پشت پناہ ہے، حمایتی ہے، مددگار ہے متقیوں کا. هَذَا بَصَائِرُ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، یہ ہے سوج کی باتیں، آنکھیں کھولنے والی باتیں لوگوں کے لیے، اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جو ان پر یقین کریں. ام حسب الذین اشتروا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات، کیا ان لوگوں نے کہ جو یہ بری باتوں کا ارتکاب کر رہے ہیں انہوں نے یہ سمجھا ہے کہ ہم انہیں ان لوگوں کی طرح منا دیں گے کہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے؟ سوام محیاہم و مماتہم، ان کی برابری ان کی زندگی ہو جائے گی اور ان جیسی ان کی موت ہو جائے گی. سا ما یحکمون، کیا برا فیصلہ ہے جو یہ کر رہے ہیں. یعنی یہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے ہو رہا ہے، لیکن یہ کہ آخرت میں تو اللہ تعالیٰ نیکوکاروں کو وہ اجر و ثواب دے گا، وہ ان کے درجے ہوں گے، ان کے لیے وہ انعام و اکرام ہوں گے کہ جن کا یہ تصور نہیں کر سکتے، اور مجرموں کے لیے وہ سزا ہوگی جس کا اس وقت تصور نہیں کر سکتے. اگر آخرت نہ ہو تو پھر تو معاملہ تلپٹ ہو گیا. یہ دنیا میں جنہوں نے عیش کیے، صحیح اور غلط کا فرق رکھا ہی نہیں، جائز اور ناجائز کا سوچا ہی نہیں، وہ تو پھر عیش میں رہے، انہوں نے یہاں عیش کیے، اور وہ بیچارے کہ جو ڈر ڈر کر وہ پھونک پھونک کر قدم رکھتے رہے، یہ کام تو غلط ہے، یہ میں نہیں کرنا، چاہے مجھ سے نفع ہو سکتا ہے لیکن حرام ہے، میں نہیں کروں گا. اب وہ بیچارے دنیا کے اندر بھی انہوں نے فرض کیجئے فاقے کیے یا روکھی سوکھی کھا کر گزارا کیا، آخرت میں بھی انہیں کچھ نہ ملا. اگر زندگی صرف یہی زندگی ہے تو پھر بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑا ظلم ہے. اس لیے کہ جو بھی نیکوکار ہے پھر اس پر تو بہت بڑا ظلم ہے. اس حوالے سے قرآن کہتا ہے کہ جو آخرت کو نہیں مانتا وہ در حقیقت ہمارے عدل کا منکر ہے. وخلق اللہ السماوات والارض بالحق، جبکہ اللہ نے آسمان اور زمین بنائے حق کے ساتھ، عدل کے ساتھ، حکمت کے ساتھ. ولتجزى كل نفس بما كسبت، تاکہ پورا پورا بدلہ دیا جائے ہر جان کو جو کچھ اس نے کمایا ہو. وهم لا يظلمون، اور ان پر کوئی ظلم نہ ہو. افرأيت من اتخذ الهه هواه، یہ آیت اس سے پہلے بھی آ چکی ہے، اب پھر آ گئی ہے. کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنایا ہوا ہے؟ بہت اہم ہے یہ. دیکھیے میں نے گنوائی تھی آپ کو اس آٹھ سورتوں کے مجموعے میں، چار تو وہ ہیں جو بڑی ایک ترتیب کے ساتھ جو توحید عملی کو بیان کیا. توحید عملی کیا ہے؟ اللہ کی بندگی، اپنی اطاعت کو اس کو خالص کرتے ہوئے، صرف اسی کی اطاعت، اس کی اطاعت سے منہ موڑ کر کسی اور کی اطاعت یا مخلوق میں سے کسی کی اطاعت، ایسے معاملے میں جس میں خالق کی معصیت لازم آ رہی ہے، یہ شرک ہے. توحید یہ ہے کہ تم ان عبد اللہ مخلصا لہ الدین، اللہ کی بندگی کرو، عبادت کرو، اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہیں. اسی کا ایک داخلی رخ ہے، دعا اللہ سے کرو لیکن مخلصین لہ الدین، پہلی بات سورہ زمر میں، دوسری سورہ مومن میں. اب اللہ ہی کی دعوت، توحید کی دعوت لوگوں تک پہنچاؤ. ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین، اور اس کا جو ذریعہ ہے، میڈیم ہے اس دعوت کا، وہ قرآن ہے. لہذا سورہ حمیم سجدہ میں چھ جگہ قرآن کی عظمت کا بیان، اور یہ کہ دعوت جو ہے اس کی مرکزی مضمون.
इस दावत के नतीजे में जो लोग आए, मिले, जुड़े, जमा हो, ताकत बने और फिर वो बातिल के गलबे को खत्म करके अल्लाह के दीन को गालिब करें। यह है इकामतुद्दीन, यह मरकजी मजमून है सूरह शूरा का। तो तौहीद अमली फर्ज से लेकर और पूरे इज्तिमाई निजाम तक उन चार सूरतों मुकम्मल हो गई। अब दो सूरतों में, सूरह ज़ुख़रुफ़ में और यहां सूरह जासिया में, यह जो इताअत में जो शिर्क हो रहा है उसकी दो इंतहाई शक्लों को बयान कर दिया। एक शिर्क फिल इताअत क्या है? इंसानी हाकमियत का तसव्वुर, हाकिम तो अल्लाह है सिर्फ, यानी हुक्म इल्ला लिल्लाह, ला युश्रिक फी हुक्म ही अहदा, लम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क, सूरह यूसुफ में और सूरह बनी इसराइल में और सूरह कहफ में सारे मजामीन पढ़े। लेकिन कोई भी हाकमियत का अगर दावा करता, मैं हाकिम हूं यहां का, जो चाहूं करूं, तो उसने खुदाई का दावा किया। ये तो शिर्क की बदतरीन शक्ल हो गई। यही दावा फिरौन का था, यही नमरूद का था। इसी तरीके से इंफिरादी सतह पर शिर्क फिल इताअत क्या है? नफ्स आपका जो है अंदर एक तकाजा करता है, मुझे इस वक्त ये चीज चाहिए, और आपको मालूम है कि वो हराम है, अल्लाह ने उसे हराम ठहराया है। नफ्स में फर्ज कीजिए जिनसी ख्वाहिश उभरी है, हलाल जरिया इस वक्त आपके पास कोई नहीं है, बीवी मौजूद नहीं है या शादी नहीं हुई आपकी, नफ्स जोर लगा रहा है, आपने को हराम रास्ता इख्तियार कर लिया, क्या मानी हुए कि आपने नफ्स की इताअत की एक ऐसे काम में जो अल्लाह ने मना किया हुआ, तो आपका माबूद कौन हुआ? नफ्स। चाहे आप ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द कर रहे हो, लेकिन अगर ख्वाहिश नफ्स की इताअत कर रहे हैं उस चीज में कि जो अल्लाह ने हराम कर दी, हां ख्वाहिश नफ्स, भूख लगी है खाओ हलाल चीज खाओ, बिल्कुल जान पर बन गई है तो ठीक है, सिर्फ जान बचाने के लिए हराम से भी खा सकते हो, लेकिन वो जब के जान पर बन गई वरना नहीं, आम हालात में नहीं। अब यह कि अल्लाह ताला ने जो ख्वाहिश है, जिनसी ख्वाहिश है, शादी करो, निकाह करो, लेकिन हराम जरिए से नफ्स का कोई तकाजा पूरा किया, तो उसके मान क्या हुए? तुम्हारा माबूद अब नफ्स है। इससे भी आगे बढ़कर हुजूर ने सरा वादे कर दिया, पैसा और सूरह ज़ुख़रुफ़ में शिर्क फिल इताअत उसकी जो बुलंद तरीन शक्ल है रियासत की सतह पर, हाकमियत गैरुल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी की हाकमियत का इकरार, इन दोनों के बाबे जो है अब फिल इन द गैप्स इसमें मुख्तलिफ जो है वो आप खुद भी कयास करके उनको पुर कर सकते हैं। क्या तुमने गौर किया उस शख्स की हालत पर कि जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना माबूद बना रखा है और अल्लाह ने उसे गुमराह कर दिया है उसके इल्म के बावजूद। आलिम बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा साइंसदान है, लेकिन यह कि उस सारी साइंसदानियत जो है उसकी, उसके नतीजे में ईमान उसे नहीं मिल रहा है। गया गोया के खत्म अल्लाह वाला कुलूब ही वाला सम ही वाला अफसारे, अल्लाह ने वो मोहर लगा दी है उनके ऊपर कि पूरी कायनात देख ली, छान ली, फटक ली, फिर भी अल्लाह नजर नहीं आया। यह है मोहर अला इल्मिन, बड़े बड़े साइंसदान, बड़े बड़े और, लेकिन यह कि अल्लाह नजर नहीं आता हूं। वह खत्म, देखिए वही अल्फाज आगे आ गए, वह खत्म अला समय ही वकल भी ही वजाल आला बफर ही लिशा, अल्लाह ने उसके दिल पर मोहर लगा दी, उसके दिल पर, उसके समाज पर और उसके आंखों पर पर्दा डाल दिया है। फमन यहदी है मिम्बाद अल्लाह, तो अब अल्लाह के इस फैसले के बाद अब कौन उसे हिदायत दे सकता है? अफला तदक करूं, तो क्या तुम नसीहत हासिल नहीं करते? वकालू माहिया इल्ला हयातुन दुनिया नमूत व नहया, वो ये कहते हैं कि नहीं है हमारी बस दुनिया की जिंदगी के सिवा और कोई जिंदगी नहीं, हम खुद ही मरते हैं, खुद ही जीते हैं। ये एक आयत में या एक जुमला कह लीजिए यहां पर पूरा मेटेरियलिज्म, मेटेरियलिज्म भी एक मजहब है कि हम किसी और शय को नहीं मानते, मैटर, मैटर ही मैटर है, बस मैटर ही की सिफात है, प्रॉपर्टीज ऑफ द मैटर है, इस मैटर ही का इंटरेक्शन है, इसी से कुछ चीज बदल गई, इधर हो गई, उधर हो गई,
फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस के लॉज हैं, उससे कायनात खुद ब खुद चल रही, कोई चलाने वाला नहीं, आप ही बनी थी, कोई बनाने वाला नहीं, और चलती रहेगी। और हम भी इसी चक्कर के अंदर जीते भी हैं मरते भी हैं, ना कोई मारने वाला ना जलाने वाला, और ना फिर कोई मरने के बाद और जिंदगी। यह है मेटीरियलिज्म। इसकी बहुत से फिर समझिए शेड्स है, एम्पिरिसिज्म है, लॉजिकल पॉजिटिविज्म है, ये सब फलसफे इस मेटीरियलिज्म की शाखें हैं। वो क्या कहते हैं, वकालू माही अल्लाह दुनिया नमू तो नाहिया वबाई दहर, हमें हलाक करती है सिर्फ ये दहर की गर्दिश, जमाने की गर्दिश से हलाक होते हैं, वो हलाक करने वाला अल्लाह नहीं है, कोई फरिश्ता नहीं है जो आकर जान कब्ज करता हो। वमा लहुम बिज़ालिका मिन इल्म, हालांकि इनके पास कोई इल्म नहीं है, कोई जरिया नहीं है कि जिससे इन बातों को ये जान सके। इन्हुम इल्ला यज़ुन्नून, वो तो सिर्फ जन से काम ले रहे हैं, गुमान है, अटकल पच्चू है। वैज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन, और जब इन्हें पढ़कर सुनाई जाती है हमारी रोशन आयात, मा काना हुज्जतहुम इल्ला अन क़ालू तू बे आबाइना इन कुंतुम सादिकीन, तो उनकी दलील तो बस यही होती है एक, अच्छा अगर कहते हो कि बाद से बादल मौत हो तो हमारे आबा अजदाद को जिंदा करके हमें दिखा दो, हम जान मान लेंगे कि हम भी उठा लिया जाए। इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो, कुल इल्लाहु युहयीकुम, कहिए कि मैंने कभी दावा नहीं किया कि मैं जिंदा कर दूंगा, अल्लाह जिंदा करेगा तुम्हें। सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम, उसी ने तुम्हें जिंदा रखा है और उसी ने तुम्हें जिंदा किया है, पहले भी तुम्हें, अब ये जो हजरात आए हैं उनकी समझ में ये बात नहीं आएगी कि पहले भी एक जिंदगी और एक मौत हम गुजार कर इस दुनिया में आए हैं। अल्लाह युहयीकुम सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो तुम्हें मारेगा, सुम्मा यजमाउकुम इला यौमिल क़ियामा, फिर तुम्हें जमा करेगा क़यामत के दिन, ला रैब फीह, जिसमें कोई शक नहीं, वलाकिन अक्सर अन्नास ला यालमून, लेकिन सर लोग जानते नहीं है। वलिल्लाह मुल्कु समावात वल अर्द, अल्लाह ही के लिए है आसमान और जमीन की बादशाही। वह यौम तकूम साह, जिस दिन क़यामत खड़ी हो जाएगी, यौम अज़ीन यख़सरुल मुब्तिलून, उस रोज बड़े खिसारे में होंगे जो इन चीजों को झूठ करार दे रहे हैं या जो झूठ गढ़ रहे हैं। वह तरा कुल्ल उम्मतिन जासिया, तुम देखोगे तमाम उम्मतें घुटनों के बल पड़ी होंगी। कुल्ल उम्मतिन तुदा इला किताब, हर उम्मत को बुलाया जाएगा उसके आमाल नामे की तरफ, फलां कौम को ले आया जाए और उनका आमाल नामा। अल यौम तुजज़ौना मा कुंतुम तअमलून, आज तुम्हें बदला मिलेगा उसका जो अमल तुम करते रहे हो। हादा किताबुना यंतिकु अलैकुम बिलहक, ये हमारी किताब है, हमारा रिकॉर्ड है, ये हमारा वो आमाल नामा है जो हमने, जिसमें तुम्हारे आमाल को महफूज रखा हुआ है, ये तुम पर बोलता है। यंतिकु, अब ये तुम्हें जो कुछ बताएगा बिलहक, हक के साथ। इन्ना कुन्ना नस्तंसिखु मा कुंतुम तअमलून, और जो कुछ तुम कर किया करते थे हम उसे लिखते जाते थे। अब लिखना जो है एक तो वो है जो हम कभी लिखा करते थे कलम से, अब भी कभी कभी लिखते हैं, एक लिखना ये जो अभी लिखा जा रहा है टेप के ऊपर, और वो पिक्चर के साथ भी लिखा जा रहा है। अल्लाह ताला ने किस तरीके से महफूज किया है ये अभी तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि बस एक बटन दबेगा और ये कि एक इंसान की पूरी जिंदगी का एक एक लम्हे का जो कुछ उसने कहा होगा जो कुछ किया होगा तस्वीर सामने आ जाएगी। फ़ामल्लज़ीन आमनू वअमिलुस सालिहात, जो लोग ईमान लाए होंगे और जिन्होंने अमल नेक अमल किए होंगे, फ़युद्खिलुहुम रब्बुहुम फी रहमतिही, तो उन्हें तो दाखिल करेगा उनका परवरदिगार अपनी रहमत में। ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल मुबीन, और ये बहुत रोशन और वाज़ह कामयाबी होगी। वअम्मल्लज़ीन कफ़रू, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया था, फ़लम तकुन आयाती तुतला अलैकुम, उनसे अल्लाह पूछेगा क्या आप लोगों को मेरी आयात पढ़कर नहीं सुनाई गई। खासतौर पर गौर कीजिए, आज आप या जो लोग भी आज पहली मरतबा आए, आप अल्लाह की आयात सुन रहे हैं, कोई आपको अल्लाह की आयात पढ़कर सुना रहा है। अलम तकुन आयाती तुतला अलैकुम फस्तकबरतुम वकुंतुम कौमुन मुजरिमीन, तुमने इस्तकबार किया बजाय इसके कि हमारी आयात को इख्तियार करते, कबूल करते, उनके आगे सर झुका देते, तुमने इस्तकबार किया तो तुम तो बड़े मुजरिम हो। वैज़ा क़ीला इन्न वअद अल्लाह हक़ुन वस्साअत ला रैब फ़ीहा, और जब कहा गया कि अल्लाह का वादा सच है और कयामत उसमें कोई शक नहीं, कुल तुम मा नदरी मस्सा, तुमने कहा था हम नहीं जानते क्या सात वात की डट तुमने लगा रखी है, किसे कहते हैं सात, कौन सी कयामत आने वाली है। इन नज़ुन्नु इल्ला ज़न्नन, कभी कभी हमें भी गुमान सा तो होता है कि जो बात तुम कह रहे हो वजनी है, आखिर मुजरिम और मुस्लिम एक जैसे तो नहीं हो जाने चाहिए, जालिम और मजलूम वो तो फिर एक जैसे हो गए, बल्कि जालिम नफे में रहा, उसने जुल्म किया, और मजलूम का तो बड़ा घाटा है, यहां पर भी उसका जुल्म हुआ और आगे उसकी कोई दाद नसीब भी नहीं। तो कभी कभी तुम्हारी दलील हमारे
दिल में अपील करती है कि हाँ इन नजुन्नो इल्ला जन्नन, गुमान सा तो होता है, वमा नहनो बे मुस्तैकिनीन, लेकिन हमें यकीन हासिल नहीं होता। और वाकया यह है कि जब तक बासे बादल मौत और आखिरत का यकीन न हो, इंसान का किरदार सही नहीं हो सकता। यही वजह है कि सूरह बकरा में शुरू ही में बाकी सब चीजों के लिए लफ्ज ईमान आया था, हुदल लिलमुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैब व युकीमूना सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून, आखिरत पर यकीन। अगर हम अपने गरीबानों में झांके तो हमारा हाल भी इससे कुछ मुख्तलिफ नहीं है। एक अकीदे के दर्जे में तो यकीनन बहरहाल मुसलमान है, मां बाप ने जो भी तालीमात हमें दी, सिखाए, कलमे सिखा दिए, कुछ और हमने पढ़ा, हां आखरत है, जी उठना है, लेकिन क्या इसका यकीन है? हर शख्स जो है अपने गरीबान भी झांके, अपने कल्ब की गहराइयों का खुद जायजा ले। यकीन वमा नहनु बिमुस्तैकिनीन, और यकीन जब तक नहीं होगा कुछ नहीं होगा। अब ये यकीन कहां से लिया जाए, ये एक अलग मसला है, आएगा सूरह हदीद में आ जाएगा। वह बदा लहुम सैयात मा अमलू, और उनके सामने आ जाएंगे वो तमाम उनके बुरे आमाल जो उन्होंने किए थे। वह हाक बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, और वो तमाम उन चीजों की शामत उनको घेरे में ले लेगी जिसका कि वो इस्तेहज़ा किया करते थे, वो जहन्नुम का मजाक उड़ाते थे। अब वो जहन्नुम आ जाएगी उन्हें अपनी गोद में लेने के लिए। वकील अल्यौम ननसाकुम कमा नसी तुमने कहा यौमिकुम हाज़ा, उनसे कह दिया जाएगा अब नाला और शैवन से काम न लो, शोर मत करो, चिल्लाओ नहीं, आज हम तुम्हें इसी तरह नजरअंदाज कर देंगे जैसे कि तुमने इस दिन को नजरअंदाज किया था। वमा वाकुम अन्नार, तुम्हारा ठिकाना अब आग है, वमा लकुम मिन नासिरीन, और अब तुम्हारे लिए कोई मददगार नहीं है। सालिकुम बिअन्नकुम उत्तखज़्तुम आयातिल्लाहि हुज़ुवन, इसलिए कि तुमने अल्लाह की आयात को तो मजाक बनाया था, बना लिया था। वगरतकुम अल-हयातु दुनिया, और दुनिया की जिंदगी ने तुम्हें धोखे में डाले रखा। फल यौम ला युखरजून मिन्हा, तो आज वो नहीं निकाला उनका, नहीं निकाले जाएंगे उससे। वला हुम युस्तअज़बून, और न ही यह कि उन्हें यह मौका दिया जाएगा कि अच्छा अगर तौबा कर लो तो हम तुम्हें माफ कर देंगे, नहीं, वो बात खत्म हुई, तौबा का मौका दुनिया में था। फलिल्लाहिल हम्द रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्ज़ि रब्बिल आलमीन, तो कुल तारीफ और कुल हम्द कुल शुक्र उस अल्लाह के लिए है जो तमाम आसमानों का रब है, जमीन का रब है, और तमाम जहानों का रब है। वलहुल किब्रिया फिस समावाति वल अर्ज़, आसमानों और जमीन में बड़ाई उसी के लिए है। अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, वह आसमानों में भी सबसे बड़ा है, जमीन में भी सबसे बड़ा है, लेकिन जमीन में उसके खिलाफ बगावत हो गई, इंसानों का नहीं, हम बड़े। अल्लाह का कानून पीछे, हमारा कानून आगे रहेगा, हमारी मर्जी से हम कानून बनाएंगे। वी हैव द सॉवरेंटी, ये क्लेम ऑफ सॉवरेंटी का इंडिविजुअल का हो या पूरी कौम का हो, पॉपुलर सॉवरेंटी हो या इंडिविजुअल हो, यही कुफ्र है, यही शिर्क है। लेकिन इसीलिए वो लॉर्ड्स प्रेयर के अंदर जो अल्फाज हैं, मैंने कई दफा आपको सुनाए हैं कि अल्लाह से खिताब करके वो इंजील में, दाई किंगडम कम, अल्लाह तेरी हुकूमत कायम हो, दाई विल बी डन ऑन अर्थ एज इट इज इन हेवंस, तेरी मर्जी जैसे आसमानों में पूरी हो रही है। सूरज तो तेरा हुक्म मान रहा है, चांद तेरा हुक्म मान रहा है, ये सारे कुर्रे, ये सारी गैलेक्सीज, ये तो सब तेरे हुक्म पर चल रही है। ये जमीन में फसाद हो गया, ज़हर अल फसाद फिल बर्र वल बहर, तो अल्लाह तेरी हुकूमत यहां भी इसी तरह कायम हो जाए, तेरी मर्जी यहां भी उसी तरह पूरी हो जैसे कि आसमानों में पूरी हो रही है। यही है जिसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं, इकामत दीन इसी का नाम तो है कि इस जमीन पर भी अल्लाह की हुकूमत हो और अल्लाह का कानून नाफिज हो, अल्लाह की मर्जी और उसकी शरीयत के मुताबिक फैसले हो।